أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلاتهم يحافظون أولئك هم الوارثون ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين ثم إنكم بعد ذلك لميتون ثم القيامة تبعثون ولقد خلقنا فوقكم سبع طرائق وما كنا عن الخلق غافلين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته क्या हाल है आप लोगों के अल्लाह के नाम से 18वां पारा आज हम शुरू करते हैं नहमदुहू व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फअऊजु बिललाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि शराहली सदरी व यस्सिरली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हु क़ौली अल्लाहुम्मा अरिनल हक़्क़ हक़्क़न वरज़ुक़ना इत्तिबाअ وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه آمين يا رب العالمين سورة المؤمنون بسم الله الرحمن الرحيم
قد افلح المؤمنون یقینا فلاح پائی ہے ایمان لانے والوں نے. ہم سب کا دعویٰ یا کم از کم تمنا ہے کہ ہم ایمان والے ہوں, اور اگر ہم یہ جاننا چاہتے ہیں کہ حقیقت میں ہم ایمان لانے والے ہیں, حقیقت میں ہم مومن ہیں, اس لیے کہ ہم جانتے ہیں کہ جنت مومنوں کے لیے ہے, انہی کے لیے مخصوص ہے, تو ہم چاہتے ہیں کہ ہم براہ راست جنت میں چلے جائیں اور جہنم میں جا کر اپنے گناہوں کی سزا بھگت کر ہم کو جنت میں داخلہ اگر چاہیے تو وہ اور بات ہے, لیکن جو ڈائریکٹ جنت میں داخل ہونا چاہتے ہیں, اور نہ صرف جنت میں بلکہ اعلیٰ ترین جنت میں جو جانا چاہتے ہیں, جن کی یہ ایمبیشن ہے کہ ہمیں فردوس العلیٰ سے کم تر اور نہیں کوئی چاہیے, تو پھر وہ دیکھ لیں کہ یہ ریکوائرمنٹس ہیں. کسی جگہ کے داخلے کے لیے ہم فارم خریدتے ہیں اور اس کے اندر پھر شروط ہوتی ہیں, کنڈیشنز ہوتی ہیں کہ یہ کنڈیشنز آپ کو میٹ کرنی ہیں. آپ کا مثال کے طور پہ ایس اے ٹی کا اسکور اتنا ہونا چاہیے, یا جی میٹ کا اتنا, یا جی آر ای اتنا ہونا چاہیے, آپ کے ایکسٹرا کریکولر یہ ہونی چاہیے, تو وہ تمام چیزیں اس میں لکھی ہوتی ہیں, اور پھر بھرپور کوشش کی جاتی ہے کہ ان ریکوائرمنٹس کو فل کر دیں. تو بس یہ سمجھیں کہ یہ جو یہاں شرائط آ رہی ہیں یہ فردوس کا ایڈمیشن فارم ہے کہ آپ اس کو فل کر کے دے دیں, اللہ کے پاس جمع کرا دیں, اور پھر یہ اللہ تعالیٰ کا فیصلہ ہوگا کہ اللہ تعالیٰ کیا معاملہ فرماتا ہے. تو پہلی شرط کیا ہے؟ الذین هم فی صلاتهم خاشعون, اپنی نماز میں خشوع اختیار کرتے ہیں, یعنی اللہ تعالیٰ کو اللہ کا حق دے دیتے ہیں. نماز پڑھنا اور نماز اچھی طرح سے پڑھنا اللہ کا حق ہے, جیسا انسان ہے ویسے ہی نماز ہے. کس طرح انسان کا ایک جسم اور ایک روح ہے, اسی طرح نماز کا ایک جسم اور ایک اس کی روح ہے. تو ظاہری آداب کا بھی خیال رکھنا چاہیے, اس کا آگے ذکر آئے گا, اس پہ بات کریں گے. یہ ابھی بات کی جا رہی ہے نماز کی روح کی, کہ یہ خشوع کیا چیز ہے. یہ اللہ کے آگے جھک جانا, عاجزی اور انکساری, کس کی؟ دل کی, دل کا متوجہ ہونا. اور سب سے زیادہ ہمیں سٹرگل یہیں پر پیش آتی, سچی بات ہے, ہم سب ایک ہی کشتی کے مسافر ہیں. بعض دفعہ ہم نماز پڑھ جاتے ہیں اور نماز سے جو ہم سلام پھیر لیتے ہیں ایک خالی پن کا احساس ہوتا ہے, لگتا ہے کہ ہم نے نماز جیسے پڑھی ہی نہیں ہے, اس لیے کہ ہمارا دل, ہمارا ذہن اللہ کی طرف متوجہ ہی نہیں ہوتا. سارے دین کی اصلاح کا دار و مدار نماز کے خشوع کے اوپر ہے. اگر نماز کے اندر ہم خشوع پیدا کرنے میں کامیاب ہو گئے, سمجھیں کہ ہم نے اپنے دین کی اصلاح کا عمل شروع کر دیا, حقیقت میں ہم مومن بن گئے. تو جانماز پر کھڑے ہونے سے پہلے اپنے دل کو اللہ کی طرف کانشیسلی راغب کر لیا کریں کہ جب اللہ اکبر میں کہوں تو واقعی پھر اللہ ہی اکبر ہو اور دنیا بہت اصغر ہو چکی ہو, کوئی اور خیال میرے دل میں نہ ہو. اور یہ انشاءاللہ پریکٹس کرتے کرتے ہو جاتا ہے. صحابہ کی نمازیں ایسی ہی ہوا کرتی تھیں, وہ بھی انسان تھے, جب وہ کر سکتے تھے تو ہم بھی کر سکتے ہیں. تو لہٰذا اللہ کے آگے جھک جانا, اور بس کم سے کم ثنا اور سورہ فاتحہ اس کو پوری توجہ کے ساتھ پڑھ لیں, ٹھہر ٹھہر کے پڑھیں. دیکھیں جلد بازی میں خشوع کبھی بھی نہیں آئے گا. پیچھے بھی ہم نے پڑھا تھا خلق الانسان من عجل, اگر ہم نماز میں جلد بازی کریں گے کہ ہم آ کر کھڑے ہوئے جلدی سے جانماز ہم نے بچھائی, اللہ اکبر سبحانک اللہم وبحمدک تبارک اسمک, کبھی خشوع نہیں آئے گا, نیور. کیسے آئے گا بتائیے؟ اور یہ خوف کی کیفیت کو آپ دیکھیں, خوف انسان کو کانشیس کر دیتا ہے, الرٹ کر دیتا ہے. ہم اپنے سرکمسٹانسز جو ہیں ان کو بہت زیادہ, جو ہماری سراؤنڈنگز ہیں ہم ان کے بارے میں اویئر ہو جاتے ہیں. جن لوگوں پہ کوئی بہت بڑی بڑی مشکلات پڑتی ہیں, جب وہ بعد میں ان کو بیان کرتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ ہم کو لگ رہا تھا کہ ٹائم سلو موشن میں گزر رہا ہے جب ہم پہ وہ مشکل پڑی ہوئی تھی. تو سلو کر لیں اپنے آپ کو, بالکل آہستہ آہستہ شروع کریں. اللہ اکبر, سبحانک اللہم, سبحانک پاک ہے تو اللہم, وبحمدک اور اللہ تیری ہی تعریف ہے, وتبارک بہت بلند ہے اسموں کا تیرا نام, وتعالی امیجن کریں اونچا کتنا بلند ہے میرا رب, کتنا بلند ہے ذات میں صفات میں, اکبر ہے اعلیٰ تعالی, کتنی میں خوش قسمت ہوں کہ اس کے آگے کھڑی ہوں, تو میں پوری طرح توجہ کو اس کی طرف متوجہ رکھوں. وتعالی کتنی اعلیٰ ہے, جدو کا تیری بزرگی, ولا الہ غیرو کا اور تیرے علاوہ اللہ کوئی معبود نہیں, نہ دنیا نہ خواہش نہ کوئی اور, بس. اور اس کے بعد سورہ فاتحہ اسی طرح سے پڑھ لیں انشاءاللہ. سورہ فاتحہ کی ہر آیت پہ اللہ کی طرف سے جواب آتا ہے, ٹھہر ٹھہر کے پڑھیں اور یہ کنیکشن فیل کریں, اور یاد رکھیں کہ اللہ نماز میں ہماری طرف متوجہ ہوتا ہے جب ہم جانماز پر کھڑے ہوتے ہیں. اب یہ نہ ہو کہ اللہ ہماری طرف متوجہ ہے اور ہم اللہ کی طرف نہیں,
एक और चीज जिससे कि हम खुशु पैदा कर सकते हैं ये है कि हम नमाज में अल्लाह ताला से कसरत से दुआएं करें, रुकों में भी दुआएं करें, सजदे में भी दुआएं करें। इसके बारे में कई सवालात उठते हैं कि क्या हम फर्ज नमाजों में दुआ मांग सकते हैं, क्या अरबी ही में मांगे या अपनी जबान में मांगे। तो अब उलमा अक्सर उलमा यही बात हमसे कह रहे हैं कि हम रुकों में सजदे में हम अपनी जबान में अल्लाह ताला से दुआ मांग सकते हैं। दिली दिल में मांग लें, सजदे में गए दिल में मांग लें, रुकों में गए दिल में मांग लें, या अगर अपनी जबान में छोटी सी दुआ मांग लेते हैं तो ठीक है, कोई हरज नहीं इसके अंदर। इसलिए कि नमाज का एक हिस्सा फिक्स्ड है जो अरबिक में है और एक हिस्सा नमाज का वो है जिसमें कि हम अपनी दुआएं मांगते हैं, वो हम अपने हिसाब से मांग सकते हैं। तशहुद के बाद भी दुआएं खूब मांगनी चाहिए अपने रब से, हम अल्लाह के दरबार में हैं। आमतौर पर हम सलाम फेरने के बाद दुआएं मांगते हैं, वो भी ठीक है, लेकिन जब अल्लाह के दरबार में खड़े हैं तो कबूलियत के इम्कान ज़ाहिर है बहुत ज्यादा है। खासतौर पर सजदा, ये तो हर सजदा इंसान को अल्लाह ताला से करीब कर देता है। तब ये ना हो कि सर अल्लाह के आगे झुका हो और जहन इंसान का कहीं और भटक रहा हो, ये मुनासिब नहीं। अपनी अकल को, अपने दिल को, हर चीज को अल्लाह के आगे झुका दे कि अल्लाह मैं तो मुस्लिम हूँ, अल्लाह मैं तेरी फरमा बरदार। और इसका सिंबल नमाज है। हम कोई हरकत ऐसी नहीं करते जिससे कि अल्लाह ने हमें मना कर दिया, हमने हलाल को अपने लिए हराम कर लिया नमाज में। तो नमाज से जब हम बाहर उठेंगे, जब सलाम फेर लेंगे, हालत नमाज से बाहर आ जाएंगे, लेकिन कैफियत नमाज से फिर तो बाहर नहीं आना चाहिए हमको। वो कैफियत अल्लाह के आगे खड़े होने का एहसास, अल्लाह के अकबर होने का एहसास, ये हमारे साथ साथ रहना चाहिए। तो ये उनकी एक खूबी है। दूसरी क्या चीज है, वल्लज़ीना हुम अनिल लघ्वी मोरेदून, लघ्वियात से दूर रहते हैं। ये दरअसल हमारा अपना हक है हमारे अपने ऊपर कि अल्लाह ने जो सबसे कीमती दौलत दी है हमें और हर इंसान को बराबर दी है 24 घंटे दिन के, उनको हम अकलमंदी से इन्वेस्ट करें। अल्लाह ताला ने फरमाया है कि तेजी से गुजरते हुए जमाने की कसम, वल असर, इसी महदूद जमाने के अंदर, महदूद वक्त में हमको ला महदूद जिंदगी कमानी है। तो मोमिन के पास तो फ्री टाइम है ही नहीं, देयर इज नो टाइम टू किल, इज ऑल टाइम टू इन्वेस्ट। एक एक लम्हा इन्वेस्ट कर दें अपने रब के पास आला दर्जा और आला जन्नत हासिल करने के लिए। तो लख चीजों के अंदर, यूजलेस चीजों में, यूजलेस डिस्कशंस, यूजलेस चीजें आजकल जहां हम देखते हैं कि मीडिया के बहुत सारे फायदे हैं, इंटरनेट वगैरह के बहुत सारे फायदे हैं, लेकिन ये वक्त जाया करने का भी सबब बन गई हैं। और बिला वजह के गेम्स खेले जा रहे हैं और टाइम उस पर जाया किया जा रहा है, चैटिंग पे चैटिंग कर रहे हैं, कमेंट्स पे कमेंट्स, कोई पॉलिटिकल सिचुएशन डेवलप हो रही है दुनिया में कहीं, उस पर तबसरों पे तबसरे करेंगे, उसमें झूठ भी होगा, उसमें बोहतान भी होगा, उसमें जन का भी दखल होगा। और मुझे बताएं नेट रिजल्ट क्या है, लख का मतलब क्या है कि इन दी एंड ही बताएं फायदा कितना हुआ, कोई दुनिया का फायदा, कोई दीन का फायदा, कोई तामीर शख्सियत, कोई तामीर किरदार, कुछ भी तो नहीं। तो रहने दें, छोड़ दें फिर उन चीजों को। हाँ, कभी कभार अपने आप को रिलैक्स करने के लिए इंसान कोई रिलैक्सिंग चीज ऐसी कर सकता है, उसमें कोई हर्ज नहीं, लेकिन ये एक रूटीन नहीं होना चाहिए। तो अगर अपने आप को रिलैक्स करने के लिए कोई डॉक्यूमेंट्री देख लेते हैं, कुछ चीज हमने कर ली अल्हम्दुलिल्लाह, अव्वल तो अल्लाह से दुआ करें कि अल्लाह ताला अपनी इबादत में मेरी एंटरटेनमेंट डाल दे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कुर्रतु आईनी अस्सलात, मेरी आंखों की ठंडक नमाज है। अल्लाह ताला बस हमारी दिल की ठंडक, आंखों की ठंडक नमाज को और इबादत को बना दे। और ये दुआ में भी आता है कि अल्लाह जब तो दुनिया वालों की आंखों की ठंडक दुनिया में रखे, फ अखरिर आईनी मिन इबादते, अल्लाह ताला मेरी आंखों की ठंडक अपनी इबादत में रख दे। तो मोमिन तो फ्री टाइम के अंदर भी पूरी तरह अपने रब ही की तरफ मुतवज्जे रहता है। प्रैक्टिस मेक्स परफेक्ट, सुनने में बाज़ दफा चीजें बड़ी मुश्किल इम्पॉसिबल लगती हैं, वक्त के साथ साथ हो जाती हैं। तो कभी एंटरटेनमेंट का भी अगर जैसे दिल चाहे, हलाल एंटरटेनमेंट के बहुत से जराए हैं, कितनी होनी चाहिए, आटे में नमक के बराबर, आटे में नमक के बराबर। कभी कभार वंस इन अ ब्लू मून इंसान ने अपने आप को एंटरटेन कर लिया। और साथ साथ क्या करते हैं, वल्लज़ीना हुम लिज़्ज़कात फ़ाइलून, ज़कात के तरीके पर आमिल होते हैं। ये भी सेल्फ रिस्पेक्ट जिनके अंदर होती है वो ये काम करते हैं, उनको घटियापन अच्छा नहीं लगता। बिल्कुल जैसे हम अपनी जिस्म से गंदगी को दूर करते रहते हैं और हमें अच्छा नहीं लगता हम किसी के आगे गंदी हालत में जाएं और लोग हमसे घिन खाएं, इसी तरह मोमिन पसंद नहीं करता कि अल्लाह के आगे वो गंदा जाए। तो लिहाजा वो अपने आप को अंदरूनी तौर पे बिल्कुल पाक साफ करता रहता है, अखलाक को, किरदार को, सोच को, इरादों को। तो वो अपने अंदर से गंदगी दूर करते हैं और अपनी खूबियों को परवान चढ़ाते रहते हैं। वल्लज़ीना हुम लिफुरूजिहिम हाफिज़ून, अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करते हैं सिवाय अपनी बीवियों के और उन औरतों के जो उनके मिलके यमीन हो,
कि उन पर महफूज ना रखने में वो काबिल मलामत नहीं, अलबत्ता जो इसके अलावा कुछ और चाहें वही ज़ाती करने वाले हैं। ये उनकी फितरत का तकाजा है। क्या तकाजा है फितरत का? कि वो हया का दामन थाम के रखें। बेहयाई इंतहाई बड़ी गंदगी है, जैसे कि सूरह नूर अभी आने वाली है उसमें भी ये बात और खुलकर आ जाएगी। और फितरत के अंदर अल्लाह ने हमारे हया गूंध दी है। हमारे अबू आदम अलैहिस्सलाम बहुत बाहया थे, हमारी अम्मी हवा अलैहिस्सलाम बड़ी बाहया थी, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बड़े ही बाहया थे। लिहाजा शादी के रिश्ते के अलावा और ये जिस्मानी ताल्लुक किसी से कायम नहीं हो सकता, किसी से, हत्ता के गैर महरम को टच भी नहीं करना चाहिए, गैर महरम को लस्ट की नजर से, हविस की नजर से देखना भी नहीं चाहिए। इतना अपने आप को महफूज और बचा के रखना चाहिए, इसलिए कि ये जज्बा अल्लाह ताला ने इंसान के अंदर रखा है और जरूरी है। इसके बगैर तो फिर क्रिएशन नहीं हो सकती थी, बच्चे कैसे पैदा होते? अगर अल्लाह ताला मर्द और औरत के अंदर ये कशिश ना रखता तो ये तो एक नेसेसिटी है। तो ये लेकिन सेक्स डिसिप्लिन बेहद जरूरी है। जो जज्बा जितना पोटेंट होता है उसको उतना ही फिर संभालना होता है। जो घोड़ा जितना मुंहजोर होता है उतनी ही सख्त उस पर कस के लगाम डालनी होती है, उसको रेन इन करना होता है। तो इसको एक प्रॉपर शरीयत के तरीके से इसको रेन इन करने की जरूरत है, सेक्स डिसिप्लिन की जरूरत है। और टच भी नहीं करना, टेम्पटेशन में ना डाले इंसान अपने आप को। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी कभी किसी गैर महरम को हाथ नहीं लगाया। हदीस में यह आता है कि किसी इंसान के लिए बेहतर है कि उसके सर में लोहे की सलाख ठोंक दी जाए बजाय इसके कि वो गैर महरम को हाथ लगाए, इल्ला ये कि कोई शरई उजर हो। तो इन चीजों में बहुत मोहतात होने की जरूरत है। वल्लज़ीना हुम ली अमानातिहिम व अहदिहिम राऊन, अपनी अमानतों और अपने अहदो पैमान का पास रखते हैं। ये किस चीज की तरफ इशारा है? अदल की तरफ। अदल कहां पर है? फितरत के अंदर। वो तीन चीजें याद कर लें, हमारी फितरत में क्या तीन चीजें हैं? तौहीद, हया, अदल। तो वो अदल का ख्याल रखते हैं, हर काम जो अपने जिम्मे लेते हैं उसको मुकम्मल करते हैं। कल भी हमने क्लोजर की बात करी थी, जो काम शुरू कर दिया, कम हेल कम स्टॉर्म, आंधी आए तूफान आए, कोविड आए कोविड जाए, वो काम मुकम्मल करके छोड़ते हैं। ये है मजबूत ठुकी हुई शख्सियत, बीमार थुड़दली शख्सियत नहीं कि दो कदम आगे चले तो फिर एक कदम पीछे हट गए, फिर एक कदम आगे चले फिर दो कदम पीछे हट गए। ऐसी शख्सियत मोमिन की नहीं होती। और ये तो हम आम दुनिया की मंजिल पर नहीं पहुंच पाएंगे, और फिर दोस्त फिर बहुत आला मंजिल है। और क्या करते हैं? वल्लज़ीना हुम अला सलावातिहिम युहाफिज़ून, और वो अपनी नमाजों की मुहाफिजत करते हैं। फिर शुरू में भी अल्लाह का जिक्र, आखिर में भी अल्लाह का जिक्र आ गया। क्या नमाज की हिफाजत जिसने कर ली उसने अल्लाह के हुकूक की, अपने दीन की हिफाजत कर ली, अरकान की, वुजू की, औकात की, इन तमाम चीजों की शरायत पता होनी चाहिए। और पूरी जो फिक्र है नमाज की वो इल्म में होनी चाहिए। सिखर आलिफ आकिल बालिग पे नमाज फर्ज है, तो उसको पता होना चाहिए कि इसकी क्या शरायत है, वुजू कैसे टूटता है, वुजू की कंडीशंस क्या है। तो अपनी नमाजों की भरपूर वो हिफाजत करते हैं। फरमाया उलाएका हुमुल वारिसून अल्लज़ीना यरिसूनल फिरदौसहुम फीहा खालिदून, यही लोग हैं जो वारिस हैं, जो कि मीरास में फिरदौस पाएंगे और उसमें हमेशा हमेशा रहेंगे। अल्लाह ताला हमें इन लोगों में शामिल फरमा दे, अल्लाह हमें ये खूबियां पैदा कर दे। जितना भी रमजान अब बच गया है बस अब इस प्रोग्राम पर अमल शुरू कर दें। ये दरअसल यही तकवा हासिल करने का तरीका है, यही रमजान का हमारा प्रोग्राम होना चाहिए। हर रमजान शुरू होने से पहले इन आयात की तिलावत कर लें। तो ये एक मोमिन की शख्सियत है, तामीर किरदार है उसका। अब आगे इंसान का अल्लाह ताला मामला बयान कर रहा है कि देखो तुम क्या थे, क्या तुम मामूली एक हकीर पानी की बूंद थे, क्या तुमको मिट्टी से बनाया और फर्श से उठाकर कहां अल्लाह अर्श पर तुम्हारा मकाम रख रहा है, तो क्या तुम अल्लाह का शुक्र अदा ना करोगे, क्या अपने आप को नर्चर ना करोगे, किस चीज से बने हो? वलकद खलकनल इंसान मिन सुलालतिन मिन तीन, हमने इंसान को मिट्टी की सत से बनाया, फिर उसको एक महफूज जगह टपकी हुई बूंद में तब्दील किया, फिर उस बूंद को लोथड़ी की शक्ल दी, फिर लोथड़े को बोटी बनाया, फिर बोटी की हड्डियां बनाई, फिर हड्डियों पर गोश्त चढ़ाया, फिर उसको एक और दूसरी ही मखलूक बनाकर खड़ा कर दिया। इमेजिन करें अपने आप को, इन तमाम मराहल से हम गुजरे हैं, मैं और आप। कौन कर सकता था? कोई नहीं कर सकता था कि पानी की बूंद पर नक्शागिरी की है उसने, हमारे रब ने। कितना उसका एहसान अदा करें। फतबारकल्लाहु अहसनुल खालिकीन, बस बड़ा ही बाबरकत है अल्लाह सब कारीगरों से अच्छा कारीगर। फिर उसके बाद तुमको जरूर मरना है, फिर तुम क़यामत के रोज जरूर उठाए जाओगे।
और तुम्हारे ऊपर हमने 7 रास्ते बनाए। तखलीक के काम से हम कुछ ना बलद न थे और आसमान से हमने ठीक अंदाजे के मुताबिक एक खास मकदार में पानी उतारा और उसको जमीन में ठहरा दिया। हम उसको जिस तरह चाहें गायब कर सकते हैं। फिर इस पानी के जरिए से हमने तुम्हारे लिए खजूर और अंगूर के बाग पैदा किए। तुम्हारे लिए उन बागों में बहुत से लजीज फल हैं और उनसे तुम रोजी हासिल करते हो। और वो दरख भी हमने पैदा किया जो तूर सीना से निकलता है, तेल भी लिए हुए उगता है और खाने वालों के लिए सालन भी। यहाँ पर इशारा है जैतून के तेल की तरफ। हदीस में जैतून और जैतून के तेल की बड़ी तारीफ आती है, ऑलिव ऑयल। और अब तो हम देखते हैं कि उसको कॉन्डिमेंट के तौर पे बहुत ही ज्यादा प्रमोट किया जा रहा है। ऑलिव्स के भी बहुत सारे फायदे हैं, लेकिन हमारी चूंकि स्टेपल डाइट नहीं है इस इलाके में रहने वालों की, तो हम इतने फेमिलियर नहीं है। लेकिन ऑलिव ऑयल से, जैतून के तेल से तो हम फेमिलियर हैं ही। उसकी मालिश भी करनी चाहिए और उसको गजा में भी इस्तेमाल करना चाहिए। सिबगिल लिल आकिलीन, खाने वालों के लिए सालन भी है। और हकीकत यह है तुम्हारे लिए मवेशियों में भी एक सबक है। उनके पेटों में जो कुछ है उसी में से एक चीज हम तुम्हें पिलाते हैं और तुम्हारे लिए इनमें बहुत से दूसरे फायदे भी हैं। उनको तुम खाते हो और उन पर और कश्तियों पर सवार भी किए जाते हो। तो हम कुरान में देखते हैं कई गजाओं का जिक्र आया है। अंगूर का जिक्र आता है, जैसे यहाँ जैतून का जिक्र आया है, खजूर का जिक्र आया है, जैतून के तेल का, दूध का जिक्र है। फिर हमने सूरह नहल के अंदर जूसेस का भी जिक्र पढ़ा था। ये तमाम चीजें इंसान के लिए कैसी हैं, ये सेहत के लिए मुफीद हैं। लेकिन जाहिर है इस्लाम खुद मॉडरेशन का दीन है। हर चीज मॉडरेशन में खाना, जिसको आजकल पोर्शन कंट्रोल कहते हैं, यही बात हमको सुन्नत से भी पता चलती है। तो खाएं, वो तमाम गजाएं इस्तेमाल करें, खास तौर पे कॉन्शियसली जो कुरान में जिनका जिक्र आया, और कितनी खाएं जितना कि हमें नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत से पता चलता है। अब जिक्र आ रहा है नूह अलैहि सलाम का। वलकद अरसलना नूहन इला कौमिही फकाल या कौम इबुदुल्लाह मा लकुम मिन इलाहिन गैरु अफला तत्तकून। हमने नूह अलैहि सलाम को उसकी कौम की तरफ भेजा। उसने कहा, ए मेरी कौम के लोगों, अल्लाह की बंदगी करो, उसके सिवा तुम्हारे लिए कोई और माबूद नहीं है, क्या तुम तकवा इख्तियार ना करोगे? उसकी कौम के जिन सरदारों ने बात मानने से इनकार किया, वो कहने लगे, ये शख्स कुछ भी नहीं मगर एक बशर ही तो है तुम जैसा। इसकी गर्ज ये है तुम पर बर्तरी हासिल करे। अगर अल्लाह को भेजना होता तो फरिश्ते भेजता। ये बात तो हमने कभी अपने बाप दादा के वक्तों में सुनी ही नहीं कि बशर रसूल बनकर आए। कुछ नहीं, बस इस आदमी को जरा सा जुनून लाहक हो गया है, कुछ मुद्दत और देख लो, शायद के इफाका हो जाए। नूह अलैहिस्सलाम ने कहा, परवरदगार, इन लोगों ने जो मेरी तकजीब की है इस पर अब तू ही मेरी नुसरत फरमा। थक हार के 950 बरस के बाद नूह अलैहिस्सलाम ने फिर अल्लाह ताला को पुकारा कि अल्लाह अब तू ही मदद फरमा, ये तो मेरी बात मानते नहीं। तो अल्लाह ताला ने वही फरमाई, फअवहीना इलैह, हमने उस पर वही की कि हमारी निगरानी में और हमारी वही के मुताबिक कश्ती तैयार कर, फिर जब हमारा हुक्म आ जाए और तनूर उबल पड़े तो हर किस्म के जानवरों में से एक एक जोड़ा लेकर उसमें सवार हो जा और अपने अहलो अयाल को भी साथ ले, सिवाय उनके जिनके खिलाफ पहले फैसला हो चुका है, और जालिमों के मामले में मुझसे कुछ ना कहना, ये अब गर्क होने वाले हैं। और जब तू अपने साथियों से मैं कश्ती पर सवार हो जाए तो कह, क्या कह? अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी नज़्जाना मिनल क़ौमिल ज़ालिमीन, शुक्र है उस अल्लाह का जिसने हमें जालिम लोगों से निजात दी। वक़ुर रब्बी अंज़िलनी मुनज़लन मुबारकन वअंता ख़ैरुल मुनज़िलीन, और कह, परवरदगार मुझको बरकत वाली जगह उतार और तू बेहतरीन जगह देने वाला है। बहुत प्यारी ये दुआ है। दुआओं को खास तौर पे नोट कर लें जो कुरान में आती हैं, और इनका कसरत से अहतमाम करें। पढ़ पढ़ के इंशाल्लाह आपको हिफ्ज हो जाएंगी। कहीं गाड़ी से उतर रहे हैं, सवारी से उतर रहे हैं, बस हो, साइकिल हो, जहाज हो, कोई भी हो, बस ये कर लें, अल्लाह ताला मुझको बरकत के साथ उतार और बरकत वाली जगह अल्लाह मुझको उतार के मैं खैर ही खैर यहां से लेके जाऊं, कोई शर मुझको ना छुए। इन्ना फी ज़ालिका लआयातिन व इन कुन्ना लमुबतलीन, इस किस्से में बड़ी निशानियां हैं और आजमाइश तो हम कर ही रहते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हम 18वां पारा शुरू कर रहे हैं और पूरे कुरान में हमने आजमाइशों के 100 फायदे अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ लिए। बगैर आजमाइश के, बगैर मुसीबत से गुजरे, परेशानियों से गुजरे बगैर इंसान का खैर निकलता नहीं। अगर बीज बंद का बंद रह जाए क्या खैर निकलेगा बताइए? वो फटता है,
पे कितनी मेहनत करता है, तनु मट्टी को फाड़ता है, उसके बाद वो मट्टी को फाड़ता हुआ कमजोर सी कोंपल बाहर निकलती है, तब कहीं जाकर उसमें से खैर फूटती है। तो हमारा मामला भी ये है कि हम अपने ऊपर मुशक्कत उठाते हैं, कोई मुश्किलात से गुजरते हैं, तो जो हमारे अंदर छुपा हुआ खैर है वो निकल आता है। जैसे काने नहीं होती और उनको फिर माइन किया जाता है, हीरे जो है वो ऊपर नहीं बिखरे हुए होते, सोना सरफेस पे नहीं बिखरा हुआ, हम भी ऐसे कान हैं। अन्नासु कल माआदिन, इंसान भी माइंस की तरह होते हैं, हमें खोदना होता है अपने अंदर। फल्लाह कहते हैं किसान को, शुरू में क्या कहा था, कद अफलहल मोमिनून, कि फलाह पाली मोमिनों ने, यानी कि उन्होंने अपने जाहरी जिस्म को खोदा, अपनी रूह तक उन्होंने रसाई हासिल करी, और जो अंदर का असल इंसान है उसको उन्होंने परवान चढ़ाया और उसको नर्चर किया और उसको उन्होंने खूबसूरत बनाया और वो खैर उन्होंने हासिल कर ली। तो ये मुख्तलिफ मुख्तलिफ हालात में अल्लाह ताला हमें डालता है, कभी खुशी के मौके आते हैं, कभी गम के मौके आते हैं, तो लिहाजा इसमें मोमिन बेहतर से बेहतर होता चला जाता है। ثُمَّ أَنشَأْنَا مِن بَعْدِهِمْ قَرْنًا آخَرِينَ, उनके बाद हमने दूसरे दौर की कौम उठाई, फिर उन्हीं में से खुद उनका एक रसूल भेजा, उसी कौम में एक रसूल अल्लाह ने भेजा जिसने उनको दावत दी कि अल्लाह की बंदगी करो, तुम्हारे लिए उसके सिवा कोई और माबूद नहीं है, क्या तुम तकवा इख्तियार नहीं करते। तो जब ये सवाल आए अफला तत्तकून, तो इस सवाल को खाली उस पिछली कौम के लिए ना समझें, उन्होंने तकवा नहीं इख्तियार किया तभी तो हलाक की गई। अगर वो हाँ कह देते इस पर कि जी हम तकवा इख्तियार करते हैं तो बच जाते। तो जब भी सवाल आए अफला तत्तकून, जरूर अपने आप से कहें कि जी मैं तकवा करती हूँ, अल्लाह ताला से कि अल्लाह मुझको तकवा अता फरमा दे, अल्लाहुम्मा आते नफ्सी तकवा, अल्लाह मेरे नफ्स को मेरा तकवा अता फरमा दे, वह जक्की, और अल्लाह मेरे नफ्स को पाक कर दे। तो फौरन इकरार करें कि जी मुझको चाहिए, अल्लाह से मांगे अल्लाह मुझे तकवा इनायत फरमा दे। तो क्या हुआ, कौम कहाँ मानने वाली थी, वकाल अलमलाउ मिन कौमिल्लज़ीना कफरू, उसकी कौम के जिन सरदारों ने मानने से इनकार किया और आखिरत की पेशी को झुटलाया, जिनको हमने दुनिया की जिंदगी में आसूदा कर रखा था, वो कहने लगे ये शख्स कुछ नहीं मगर एक बशर तुम ही जैसा, जो कुछ तुम खाते हो वही ये खाता है, जो तुम पीते हो वही ये पीता है, अब अगर तुम अपने ही जैसे एक बशर की इताअत कबूल कर लोगे तो तुम तो घाटे में रहोगे। ये तुमको इत्तला देता है कि तुम मरकर मट्टी हो जाओगे और हड्डियों का पिंजर बनकर रह जाओगे, उस वक्त तुम कब्रों से निकाले जाओगे, बईद बिल्कुल बईद है ये वादा जो तुमसे किया जा रहा है। और दुनिया की अक्सरियत किस चीज में मुबतला है, इसमें मुबतला है, हालांकि जो ईमान का दावा करते हैं उनके भी दिल इनकारी हैं, दरअसल वो भी समझते यही हैं, क्या इन हिया इल्ला हयातुना दुनिया नमूत व नहया व मा नहनु बिमबऊसीन, जिंदगी कुछ नहीं मगर बस यही दुनिया की जिंदगी, यही हमको मरना और जीना है और हम हरगिज उठाए जाने वाले नहीं हैं। यह वाकई शैतान इसी धोखे में डाल देता है, तभी तो इस कदर टूट के दुनिया के पीछे दौड़ते हैं, इस कदर हम ललकार के इसके पीछे भागते हैं और किस कदर ललकते हैं इसके लिए, कितनी लालच करते हैं, कितना रोते पीटते हैं हम इसके पीछे, कितना खुश होते हैं इसके मिलने पर, हालांकि पता है कि मट्टी से आए हैं और मट्टी के अंदर जाना है। इतनी मुख्तसर जिंदगी है, रोज लोगों को मरता देखते हैं या खबरें सुनते हैं उनके बारे में, तो इबरत क्यों नहीं होती हमको, ये क्यों समझते हैं कि ये इतनी अहम है, कुछ भी नहीं एक स्पेक है सिर्फ, इटर्निटी का सोचे ना, खालिदीना फीहा कितना आता है कुरान के अंदर, एक ग्राफ अगर ड्रॉ करके देखें, इटर्निटी का ग्राफ किसने ड्रॉ किया, किसी ने भी नहीं किया, और उसमें दुनिया की जिंदगी को देखें, एक डॉट जितनी जगह भी ले ले तो बड़ी बात है, कुछ हैसियत नहीं इसकी, और यहाँ तो सभी कुछ खत्म हो जाना है, आंख बंद होने की देर है, यहाँ की खुशियां यहाँ के गम सब बेमायने होके रह जाएंगे। हाँ उन खुशियों गमों से क्या कमाया अगली जिंदगी के लिए, कितना सबर कमा लिया, कितना शुक्र, कितना तखवा, कितना अल्लाह का कुर्ब, और कौन सी जन्नत का दर्जा, और जहन्नम से कितनी दूरी तुमने हासिल कर ली कमा ली, वो है असल बात। और जिसने भी कौमों को ये बात बताई तो उनको कौमों ने रिजेक्ट कर दिया, इन हुआ इल्ला रजुलुन इफ्तरा अलल्लाही कज़िबन वमा नहनु लहू बिमुमिनीन, ये शख्स अल्लाह के नाम पर महज झूठ घड़ रहा है और हम कभी इसकी बात मानने वाले नहीं हैं। रसूल ने कहा परवरदिगार इन लोगों ने जो मेरी तकज़ीब की है उस पर अब तू ही मेरी नुसरत फरमा। जवाब में इरशाद हुआ करीब है वो वक्त जब ये अपने किए पर पछताएंगे। आखिरकार ठीक ठीक हक के मुताबिक एक हंगामा अजीम ने उनको आ लिया, तो फिर क्या हुआ, हमने उनको कचरा बनाकर फेंक दिया। दूर हो जालिम कौम, बद्दुआ का नफरत का कलमा है।
پھر اس کے بعد ہم نے دوسری قومیں اٹھائیں, کوئی قوم نہ اپنے وقت سے پہلے ختم ہوئی اور نہ اس کے بعد ٹھہر سکی. پھر ہم نے پہ در پہ اپنے رسول بھیجے, جس قوم کے پاس بھی اس کا رسول آیا اس نے اسے جھٹلا دیا, اور ہم ایک کے بعد ایک قوم کو ہلاک کرتے چلے گئے. وجعلناہم احادیث, ہم نے ان کو افسانہ بنا دیا. اب تاریخ کی کتابوں میں ان کے قصے ملتے ہیں, اور بعض تو ایسی مٹی ہیں, ایسی زمین کے اندر دفن ہوئی ہیں کہ تاریخ کے اوراق نے بھی ان کو یاد نہیں رکھا, ان کے کھنڈر بھی نہیں بچے, آثار قدیمہ بھی نہیں ہیں. فبودل لقوم لا یؤمنون, پھٹکار ان لوگوں پر جو ایمان نہیں لاتے. تو پھٹکار سے بچنے کا طریقہ کیا ہے؟ اللہ پر ایمان لانا, اللہ کے احکامات کے لیے اپنی زندگیوں کو, دلوں دماغوں کو کھول دینا کہ بس سمعنا و اطعنا, اللہ میں نے, ہم نے سنا, ہم نے مانا. نہ رائٹ دیکھنا, نہ لیفٹ دیکھنا, نہ لوگوں کے چہرے دیکھنا, نہ مستقبل کا خوف کرنا, نہ گھبرانا, نہ پریشان ہونا, بلکہ کیا, فنعم المولا و نعم النصیر, اللہ بہترین مولا بہترین مددگار ہے. حسبی اللہ و نعم الوکیل, اللہ کافی ہے میرے لیے بہترین کارساز ہے. بس یہ ارادہ کر کے, اور جو ہمارے پاس دیکھیں رسول تو نہیں آ رہے پے در پہ, لیکن ہمارے پاس اللہ کی آیات تو پے در پہ آ رہی ہیں. روز آ کے ہم سینکڑوں آیات پڑھتے ہیں اللہ کے فضل سے, اب تک سینکڑوں پڑھ چکے, بلکہ ہزاروں پڑھ چکے اب تک جب سے رمضان شروع ہوا. تو یہ نیت کر لیں کہ اللہ میں ایمان لائی, بس مجھے عمل کی توفیق عطا فرما دے. ثم ارسلنا موسى واخاه هارون بآياتنا وسلطان مبين, پھر ہم نے موسیٰ علیہ السلام اور ان کے بھائی ہارون علیہ السلام کو اپنی نشانیوں اور کھلی سند کے ساتھ فرعون اور اس کے ایان سلطنت کی طرف بھیجا, مگر انہوں نے تکبر کیا اور بڑے دوؤں کی لی, یعنی بہت اترائے, بہت اونچے بنے, کہنے لگے کیا ہم اپنے ہی جیسے دو آدمیوں پر ایمان لے آئیں, اور آدمی بھی وہ جن کی قوم ہماری بندی ہے. بس انہوں نے تو دونوں کو جھٹلا دیا, تو پھر کیا ہوا؟ فکانو من المہلکین, ہسٹری ریپیٹڈ اٹسیلف, ہلاک کرنے والوں میں جا ملے. تو مجھے بتائیں کہ کیا وجہ ہے کہ پچھلی قومیں رسولوں کی تعلیمات کا انکار کر کے ہلاک ہو گئیں, اور کیا وجہ ہے کہ آج ہم مسلمان ہوتے ہوئے اللہ رسول کی بات نہ مانیں اور ہم ہلاک نہ ہوں؟ کیا ریزن ہے؟ کوئی ریزن نہیں ہے. اور ہلاک اگر نہ بھی ہوں تو ذلت اور اللہ کا غضب کیوں نہ برسے ہم پہ؟ کیوں نہ وہ معاملہ ہو کہ ضربت علیہم الذلت والمسکنہ وباءوا بغضب من اللہ, کہ دے ماری گئی ان پر ذلت اور مسکنت اور وہ اللہ کے غضب میں گھر گئے. یہ کیوں نہ ہو, اور جو ہو رہا ہے کیسے نکلیں گے؟ اسی طرح نکلیں گے جس طرح کہ اللہ نے طریقہ بتایا ہے. اللہ کی اطاعت کریں گے, پکے مومن بنیں گے, وہ جو شروع کی چند صفات ہیں وہ اپنے اندر کلٹیویٹ کریں گے اور معاشرے میں پھیلائیں گے, انشاءاللہ تعالی پھر ہم رسوائی سے نکل آئیں گے. وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ لَعَلَّهُمْ يَهْتَدُونَ, اور موسیٰ کو ہم نے کتاب عطا کی تاکہ لوگ اس سے رہنمائی حاصل کریں. ہم نے کیا بنایا کتاب کو بتائیں, کتنے لوگ رہنمائی کے لیے پڑھتے ہیں بتائیں, عیسیٰ علیہ ثواب کے لیے پڑھوا لو, پھر بھوت پریت بھگانے کے لیے پڑھوا لو, پھر برکت کے لیے پڑھوا لو, اور اپنے ثواب کے لیے پڑھوا لو. بس دماغ کے اندر میٹر چلتا رہتا ہے, اتنا اجر, ایک لفظ پتہ نہیں ہوتا کہ ہم نے کیا پڑھا اور کیا کہا گیا. عذاب کی آیات پر سے ہنستے کھیلتے گزر جاتے ہیں, احکامات پر سے ہنستے کھیلتے گزر جاتے ہیں, بیسیوں دفعہ وہ آیات پڑھ لیں لیکن وہ عمل اب تک نہ ہو پایا. تو کتاب ہدایت کے لیے آتی ہے, یہ بنیادی مقصد ہوتا ہے. وَجَعَلْنَا ابْنَ مَرْيَمَ وَأُمَّهُ آيَةً وَآوَيْنَاهُمَا إِلَى رَبْوَةٍ ذَاتِ قَرَارٍ وَمَعِينٍ, اور ابن مریم اور اس کی ماں کو ہم نے ایک نشان بنایا اور ان کو ایک اونچی جگہ پر رکھا جو اطمینان کی جگہ تھی اور چشمے ان میں جاری تھے. اے پیغمبرو, کھاؤ پاکیزہ چیزیں اور عمل کرو صالح, جو بھی کچھ تم کرتے ہو میں اس کو خوب جانتا ہوں. تو یہاں پر دیکھیں حلال کا ذکر نہیں آیا, انبیاء کے لیے ناممکن تھا کہ وہ حرام کھاتے. طیب کھانا چاہیے, طیب کیا ہوتا ہے؟ جو انسان کی اپنی صحت اپنے جسم کے حساب سے مناسب ہو. ہر غذا ہر ایک کو سوٹ نہیں کرتی, اگر کوئی غذا کھا کے محسوس ہوتا ہے کہ طبیعت خراب ہوتی ہے یا بیماری ہے کوئی اس میں اضافہ ہوتا ہے تو وہ حلال ہونے کے باوجود طیب نہیں ہوگی. مثال کے طور پہ کوئی شوگر کا پیشنٹ ہے, چینی حلال ہے لیکن وہ اس کے لیے وہ طیب نہیں ہے. کیوں؟ اس لیے کہ شوگر کھانے سے اس کی بیماری میں اضافہ ہو رہا ہے. تو لہٰذا غذا کا تعلق عمل سے ہے. دیکھیں نمازیں بعض دفعہ نہیں پڑھی جاتی اس لیے کہ وضو کے ایشوز ہوتے ہیں کہ وضو بار بار ٹوٹتا ہے. تو آئیڈینٹیفائی کر لیں ایسی غذاؤں کو جو کہ وضو کے اندر ہینڈرنس بن رہی ہوتی ہیں, اس لیے کہ جب ہم وضو کو سنبھالنے کی بہت زیادہ محنت کرتے ہیں نماز میں خشوع نہیں آتا,
डर लगा रहता है, अब वजू टूटा, अब वजू टूटा, अब क्या होगा, हाय ऐसा ना वजू टूट जाए। तो फिर गजा के बारे में मोहतात हो जाइए और वो दवा इस्तेमाल कीजिए जो कि हमें सेहत की तरफ ले जाए। अल्लाह ताला फरमाता है कि मैं खूब जानता हूँ जो तुम अमल करते हो और ये तुम्हारी उम्मत एक ही उम्मत है और मैं तुम्हारा रब हूँ, बस मुझे से डरो। मगर बाद में लोगों ने अपने दीन को आपस में टुकड़े टुकड़े कर लिया, हर गुरोह के पास जो कुछ है उसी में वो मगन है। अच्छा तो छोड़ो इन्हें, डूबे रहें अपनी गफलत में एक वक्त खास तक। क्या ये समझते हैं हम जो इनको माल और औलाद से मदद दिए जा रहे हैं तो गोया इन्हें भलाइयां देने में सरगर्म हैं? नहीं, असल मामले का इनको शऊर नहीं। अब ये देखें, ये आगे आयात आ रही हैं आयत नंबर 57 से, इनको ज्वाइन कर लीजिए शुरू के मजमून के साथ। तो कुरान में अब यहां से हम देखेंगे कि तामीर किरदार, तामीर सीरत, कैरेक्टर बिल्डिंग के ऊपर बड़े जामे मकामात आते रहेंगे। ये सूरह मोमिनून में दो जगह आ रहे हैं, आगे सूरह फुरकान में आएंगे, वहां भी इंशाल्लाह हम देखेंगे। तब देखें वो खूबियां पैदा करनी है और क्या, इन लदीना हम मिन खशियत रब्बिहिम मुशफिकून, और वो लोग जो अपने रब की खशियत में डरते रहते हैं, अल्लाह का खौफ पैदा करें, इस रमजान में गिड़गिड़ा के मांगे अल्लाह ताला से कि अल्लाह अपना खौफ मुझको अता फरमा दे। अल्लाह की आयात पढ़ के, अजाब का पढ़ के इंसान का दिल कांप जाना चाहिए। अल्लाह की अजमत, अल्लाह की मोहब्बत से इंसान की आंखें बह पड़नी चाहिए। हमेशा नहीं होगा, हकीकत है, कभी कभी तो होना चाहिए। कभी मजलिस महफिल में ऐसी कैफियत तारी हो जाती है, कभी तन्हाई में तारी हो जाती है, कभी नमाज पढ़ते हो जाती है, कभी कुरान पढ़ते हो जाती है, कभी बाय द वे हो जाती है, कोई वजह नहीं होती, एकदम आंसू बह पड़ते हैं। कभी सिर्फ फूल को देखकर इंसान की आंखों में आंसू आ जाते हैं कि सुभान अल्लाह कितना बेऐब है मेरा रब, कितना हसीन वो बनाने वाला है चीजों का। तो बस अल्लाह का एहसास, दिल को अल्लाह के साथ अटैच कर लें। और उसका क्या तरीका इख्तियार किया हमने बताया इस दफा, जिक्र करना, जिक्र की कसरत, उससे होगा इंशाल्लाह। वल्लज़ीना हुम बि आयाति रब्बिहिम युमिनून, जो अपने रब की आयात पर ईमान रखते हैं। क्या क्या ईमान लाते और रखते हैं कि लोग करें या ना करें, हमें दाएं बाएं नहीं देखना कि कोई और करेगा तो मैं करूंगी, लोग पसंद करेंगे तो मैं करूंगी, नहीं, बस हुक्म सामने आ गया, हमारा ईमान है कि मेरे रब की तरफ से आया, फायदा है तो भी अमल करना है, इमीडिएट फायदा नहीं मिल रहा बल्कि नुकसान मिल रहा है तब भी करना है। नमाज के लिए हम कहें कि अच्छा सजदा करेंगे तो बहुत से मेडिकल वो फायदे बताते हैं कि नमाज पढ़ने के कितने फायदे हैं, वुजू के भी कितने जिस्मानी फायदे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, यकीनन है। मिसाल के तौर पर समझाने को एक बात कही जा रही है, अगर नमाज पढ़ने का कोई जिस्मानी फायदा ना होता, उल्टा नुकसान होता, हम तब भी पढ़ते क्यों? इसलिए कि हमारे रब ने कहा है। हम ये नहीं देख रहे कि हुक्म छोटा है या बड़ा, हम ये देखेंगे आया किसकी तरफ से है, हम लोगों को नहीं देखेंगे वो कबूल कर रहे हैं कि नहीं। अल्लाह ने दास्तान पे दास्तान सुनाई है कि अल्लाह की आयात, अल्लाह के अहकाम को कबूल ना करने वालों का कितना भयानक अंजाम हुआ। हम इबरत लेने वाले हैं, हम उनके अंजाम से इबरत लेंगे, हम वो गलती नहीं दोहराएंगे जो उन्होंने गलतियां दोहराई। वो अपने माशरे के करता धरता लोगों के पीछे, जो उनके ओपिनियंस पे असर अंदाज हो रहे थे, उन स्लोगन्स बनाने वालों के पीछे चल पड़े, अल्लाह को छोड़ दिया तो स्लोगन बनाने वाले भी बर्बाद हुए, अल्लाह की आयात का मजाक उड़ाने वाले भी बर्बाद हुए, और जो उनकी बातों में आ गए वो भी बर्बाद हो गए। तो बर्बादी से बचने का, हलाकत से बचने का क्या तरीका, कि अल्लाह की आयात पर ईमान ले आते हैं। बस समय ना वाताना, ना दाएं ना बाएं, ना नफा ना नुकसान, कुछ नहीं देखना। वल्लज़ीना हुम बिरब्बिहिम ला युशरिकून, अपने रब के साथ किसी को शरीक नहीं करते। सबसे छुपा खुफिया शिर्क नफ्स का शिर्क होता है। एक दफा नफ्स को मोमिन बना लें, ये अंदर की रुकावट दूर कर दें, ये अंदर की लड़ाई जो है वो जीत लें, फिर बाहर की लड़ाइयां तो आसान है, कोई मसला नहीं, बाहर की रुकावटें कोई रुकावटें नहीं है, असल तो मसला नफ्स का है। बस इससे एक दफा दोस्ती कर ले इंसान, इसको अल्लाह का पाबंद बना दे। और तरीका क्या है, नमाज के अंदर खुशू, जब हम सजदे में जाएं, अपनी अना को, अपनी ख्वाहिश को, अपनी मर्जी को झुका दिया हमने, अपनी पसंद को झुका दिया हमने अल्लाह के आगे। क्यों? हम तो बिके हुए हैं ना, अल्लाह ने खरीदा है हमारी जानों मालों को जन्नत के बदले, और जो चीज खरीद लेता है उस पर फिर उसी का हुक्म चलता है, फिर तो वो उसी की पसंद की होती है। फिर हमने ये भी पढ़ा था कि अल्लाह ताला ने कैसे मूसा अलैहि सलाम को अपनी पसंद का बनाया था, हमने भी दुआ की थी अल्लाह मुझे अपनी पसंद का बना ले। तो बस जो अल्लाह की पसंद का बनना चाहता है, फिर किसी और को शरीक थोड़ी बनाता है, किसी और की तरफ से ऑर्डर नहीं लेता, फिर वो
चाहे माश्ता उसको अहकाम दे या मशवरे दे या नफ्स बरगलाए, वो कहते हैं नहीं बस मैं तो बिक गई, मैं तो बिकाऊ माल हूँ, मैं बिक गई अल्लाह के हाथों, मैं नहीं अल्लाह की मर्जी के साथ किसी और को शरीक कर सकती। वल्लदीना यूतूना मा आतौ, और वो देते हैं जो कुछ देते हैं। वजलत वकुलूबुहुम वजलतुन अन्नहुम इला रब्बिहिम राजिऊन, और उनके दिल इस ख्याल से कांपते रहते हैं कि हमें अपने रब की तरफ पलटना है। ये कौन लोग हैं? इसके बारे में एक हदीस हमको मिलती है कि आयशा रदियल्लाहु अन्हा उन्होंने फरमाया, और ये नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या इसका मतलब ये है कि एक शख्स चोरी और जिना और शराब नोशी करते हुए अल्लाह से डरे? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नहीं ऐ सिद्दीक की बेटी, इससे मुराद वो शख्स है जो नमाज पढ़ता है, रोजे रखता है, ज़कात देता है, फिर अल्लाह अज़्ज़ा व जल से डरता है, यानी नेकियां करके अल्लाह से डरता है। गुनाह करके तो बहुत दूर की बात, हमारी नेकियां किस काबिल हैं कि कबूल हों? सोचें जरा, खुद अपनी नमाजों की हालत देख लें। तो बस वो करते हैं, नेकियां करते हैं, उनको पता है कि इस क्वालिटी जो है, ये हमारी नेकियों की क्वालिटी, ये अल्लाह के शायान शान तो नहीं है, वो आला है, अकबर है, ताला है, तबारक तवा तआलै हम कहते हैं उसको। तो फिर डरते डरते नेकियां पेश करते हैं और नेकियों पर इस्तग़फ़ार करते हैं। किसी ने कहा ना, हमारी तो नमाज इस काबिल है कि हम उस पर अल्लाह ताला से माफी मांगा करें। तो ये इस तरह उनके दिल डरते रहते हैं कि पता नहीं क्या क्वालिटी है, अल्लाह ने कबूल की भी नहीं कि नहीं कबूल करी। याद रखें, हर नेकी अपने जात से ये कोई समझे कि कोई हक नहीं रखती कि कबूल की जाए, ये तो अल्लाह की शान है। हम अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला रब्बना तकब्बल मिन्ना। इब्राहिम अलैहिस्सलाम अल्लाह का घर बना रहे थे बैतुल्ला, और फिर आजजी के साथ दुआ किए जाते थे कि अल्लाह ताला तू कबूल फरमा ले। तो ये है दरअसल कबूल। और बात यह है कि हो सकता है कि कोई दुनिया में बहुत मशहूर हो, अल्लाह के यहाँ मकबूल ना हो, ऐन मुमकिन है। हो सकता है कि कोई अल्लाह के यहाँ मकबूल हो और दुनिया में लोगों का नापसंदीदा हो, और अल्लाह के यहाँ उसके अमाल मकबूल हों और दुनिया में बिल्कुल भी मशहूर ना हो, ऐन मुमकिन है। तो दुनिया के धोखे में नहीं आना चाहिए, अल्लाह के आगे झुक के गिड़गिड़ाएं, अल्लाह कबूल कर ले। अब जिनके अंदर ये खौफ होता है कि नेकियां पता नहीं काफी थी या नहीं, तो वो क्या करेंगे? ये सिक्योरिटी होती है ना, और ये एक प्यास ऐसी है नेकी की कि जितनी इंसान नेकियां करता है ये प्यास और भड़कती चली जाती है कि अभी और करनी चाहिए, अभी और करनी चाहिए। आखिरत के लिए शदीद एम्बिशियस हो जाएं, बहुत ज्यादा मेहनत करें उसके लिए। तो फिर जब उनके अंदर इनसिक्योरिटी आती है तो फिर वो और नेकियां जमा करते हैं, उनको लगता है कि वक्त कम है, मुकाबला सख्त। तो क्या होता है? ओला का युसारे ओना फिल खैरात, यही लोग हैं जो कि नेकियों में सबकत करते हैं, जल्दी करते हैं, वह हम लहा साबिकून, और आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं। अल्लाह हमें इस किरदार का हामिल बना ले, ये हमारी तरजीहात, हमारी प्रायोरिटीज बन जाएं। और जो इबादत है, कौन सी मुश्किल है? नेकियां कोई मुश्किल नहीं। वला नुकल्लिफु नफ्सन इल्ला वुसअहा, हम किसी शख्स को उसकी मकदर से ज्यादा तकलीफ नहीं देते। और हमारे पास एक किताब है जो हर एक का हाल ठीक ठीक बताने वाली है, और लोगों पर जुल्म बहरहाल नहीं किया जाएगा, मगर ये लोग हैं कि इस मामले से बेखबर हैं और उनके आमाल भी उस तरीके से मुख्तलिफ हैं जिनका ऊपर जिक्र किया गया है। वो अपने ये करतूत किए चले जाएंगे, यहाँ तक कि जब हम उनके अय्याशों को अजाब में पकड़ लेंगे तो फिर वो चीखना चिल्लाना शुरू कर देंगे। अब बंद करो अपनी फरियाद और फुगां, हमारी तरफ से अब कोई मदद तुमको नहीं मिलनी। मेरी आयात सुनाई जाती थी तो तुम रसूल की आवाज सुनते ही उल्टे पांव भाग निकलते थे, मुस्तकबिरीन भी तकबर करते थे, सामिरन बातें जड़ते थे, ताहजुरून बेकार की बातें किया करते थे, बातें बनाते थे कि हाँ आप तो एप्लीकेबल नहीं है, उस जमाने की बातें थी, इस जमाने की नहीं है, मिडीवियल है, आउटडेटेड है, अब तो जमाना कहीं चला गया, अब तो ये हालात बदल गए और मॉरल वैल्यूज भी चेंज हो गई हैं, और नथिंग इज गुड और बैड, ओनली थिंकिंग मेक्स इट सो, ऐसी बातें करते थे तुम, अल्लाह से ज्यादा अकलमंद बनते थे तुम, तो देख लो फिर अब क्या तुम्हारा अंजाम होगा। फरमाया, तो क्या इन लोगों ने कभी इस कलाम पर गौर नहीं किया, हकीकतें नहीं किया? जो नहीं मानते उन्होंने तो गौर ही नहीं किया, और जो मानते हैं उनमें से भी कितने नसीब वाले हैं जिन्होंने गौर किया। तो फिर इंशाल्लाह हमें तदब्बुर करना है। क्या इन लोगों ने कभी इस कलाम पर गौर नहीं किया? क्या वो कोई ऐसी बात लाया है जो कभी इनके असलाफ के पास ना आई थी, या ये अपने रसूल से वाकिफ ना थे? ये क्या वो को इनके लिए अनजाने आदमी थे कि उससे बिदकते हैं?
या ये इस बात के कायल है कि वो मजनू है? नहीं, बल्कि वो हक लाया है और हक ही इनकी अक्सरियत को नागवार है। ये है दरअसल बात। यहाँ मरता है पानी, ये है 100 मसाइल का एक मसला। ख्वाहिशात के खिलाफ नफ्स नहीं मानता, शरीयत तो पाबंदियां लगाती है, वो पाबंदियां बर्दाश्त नहीं। तो क्या तरीका निकाला कि सब हक लाने वालों को गलत और पागल और झूठा करार दे दो और अपने नफ्स और शैतान को तुम रहनुमा बना लो? तो हक नहीं अच्छा लगता। और मामला क्या था? और हक कहीं इनकी ख्वाहिशात के पीछे चलता तो जमीन और आसमान और उनकी सारी आबादी का निजाम दरहम बरहम हो जाता। नहीं, बल्कि हम उनका अपना ही जिक्र उनके पास लाए हैं और वो अपने ही जिक्र से मुंह मोड़ रहे हैं। तो लिहाजा बात क्या बताई गई यहाँ पर कि अगर ख्वाहिश को रूल बना लिया जाए तो कोई तरक्की नहीं हो सकती। लिहाजा डिसिप्लिन जरूरी होता है हर चीज के लिए। मुल्क कौन से अच्छे होते हैं, किन मुल्कों की तारीफ करते हैं जहां के रूल ऑफ द लॉ होता है, हम बहुत पसंद करते हैं। तो लिहाजा एक चीज है इंसान की फितरत के अंदर है और ये भी साइकोलॉजिस्ट ने इसके ऊपर तहकीक की है कि इंसान चाहता है कि उसको रूल्स एंड रेगुलेशंस दिए जाएं, वो चीजों को ओबे करना चाहता है। ये हम अपनी फितरत के अंदर लेकर आए हैं, चीज एम्बेडेड है हमारी जीन्स के अंदर। तो इस्लाम भी तो यही करता है, रूल्स एंड रेगुलेशंस देता है। हर चीज हमारी ख्वाहिश के पीछे चलने लग जाए तो हम अपने आप को तबाह और बर्बाद कर बैठे हैं। अगर बच्चों से पूछा जाए तुम्हारी क्या ख्वाहिश है, तो क्या ख्याल है आपका, कितने स्कूल खुले रहेंगे, कितने बच्चों के मुंह में दांत बाकी रहेंगे, या कितने बच्चे हैं जो कि हेल्दी फूड खाएंगे, और कितने हैं जो कोक और कोल्ड ड्रिंक्स और चॉकलेट्स खा खा के अपनी सेहत का सत्यानाश नहीं कर बैठेंगे और कल पछताएंगे कि अम्मी आपने हमको रूल्स पर क्यों नहीं चलाया। तो अल्लाह तो उससे भी ज्यादा मेहरबान है, तभी उसने हमको शरीयत दी है ताकि हम अपने आप को तबाह ना कर लें ख्वाहिशात के पीछे चल चल के। तो इसे मुंह ना मोड़ें। और क्यों मुंह मोड़ते हैं? अम तसअलुहुम खर्जा, ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या आप इनसे कुछ मांग रहे हैं? आपके लिए आपके रब का दिया हुआ ही बेहतर है और वो बेहतरीन राज़िक है। आप तो इनको सीधे रास्ते की तरफ बुला रहे हैं, मगर जो लोग आखिरत को नहीं मानते वो राह रास्त से हटकर चलना चाहते हैं। अगर हम इन पर रहम करें और वो तकलीफ जिसमें आजकल ये मुब्तला हैं दूर कर दें तो ये अपनी सरकशी में बिल्कुल ही बहक जाएंगे। इनका हाल तो ये है, हमने इन्हें तकलीफ में मुब्तला किया फिर भी ये अपने रब के आगे ना झुके और ना आजिज़ी इख्तियार करी। अलबत्ता जब नौबत यहाँ तक पहुँच जाएगी कि हम इन पर सख्त अजाब का दरवाजा खोल दें तो यकायक तुम देखोगे कि उस हालत में वो हर खैर से महरूम हैं। वो अल्लाह ही तो है जिसने तुम्हें सुनने और देखने की कुव्वतें दी और सोचने को दिल दिए, मगर तुम लोग कमी शुक्रगुजार होते हो। तो क्या करना है मुझको और आपको? ज्यादा शुक्र करना है, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, दिल का तसव्वुर करके और अपने कानों का तसव्वुर करके और अपनी आंखों का तसव्वुर करके शुक्र शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का शुक्र अदा किया करें। वहुवल्लज़ी ज़रअकुम फिल अर्दि व इलैही तुहशरून, वही तो है जिसने तुमको जमीन में फैलाया और उसी की तरफ तुम समेटे जाओगे। वही जिंदगी बख्शता है और वही मौत देता है, गर्दिश लैलो नहार उसी के कब्जे कुदरत में है, क्या तुम्हारी समझ में ये बात नहीं आती? अफला ताकिलून, तो क्या जवाब है? हम क्या कहेंगे कि जी अल्लाह हम समझ गए, अल्लाह हमें समझ आ गया। लेकिन नहीं, जिनको नहीं समझना था वो ना समझे। बल कालू मिसलमा कौल अलून, बल्कि ये लोग तो वही कुछ कहते हैं जो इनके पेशरो कह चुके। ये कहते हैं क्या जब हम मर कर मट्टी हो जाएंगे और हड्डियों का पिंजर बन के रह जाएंगे तो क्या हमको फिर जिंदा करके उठाया जाएगा? हमने भी ये वादे बहुत सुने हैं और हमसे पहले हमारे बाप दादा भी सुनते रहे। इन हाजा इल्ला असातीरुल अव्वलीन, ये तो बस पुरानी कहानियां हैं। इनसे कहो बताओ अगर तुम जानते हो कि ये जमीन और इसकी सारी आबादी किसकी है, ये जरूर कहेंगे अल्लाह की। अफला तज़क्करून, तो तुम होश में नहीं आते? क्या जवाब है हमारा? अल्लाह हम आ गए होश के अंदर, जाग गए हम, हमारी स्पिरिचुअल रीअवेकनिंग हो गई है, अपनी फितरत से हम कनेक्ट हो गए हैं, हमें सारी शरीयत समझ में आने लग गई है अल्हम्दुलिल्लाह। कुल, पूछिए इनसे, सातों आसमानों अर्श अजीम का मालिक कौन है? ये जरूर कहेंगे अल्लाह। कुल, कहिए इनसे, अफला तत्तकून, क्या तुम तकवा इख्तियार नहीं करते? क्या जवाब है हमारा? जी अल्लाह, हमने तकवा इख्तियार किया।
قل ان سے کہیے بتاؤ اگر تم جانتے ہو کہ ہر چیز پر اقتدار کس کا ہے اور کون ہے وہ جو پناہ دیتا ہے اور اس کے مقابلے میں کوئی پناہ نہیں دے سکتا. سیقولون للہ, یہ ضرور کہیں گے یہ بات تو اللہ ہی کے لیے ہے. کہو پھر کہاں سے تم دھوکہ کھا رہے ہو, یہ امر حق ہے اور وہ ہم ان کے سامنے لے آئے ہیں اور کوئی شک نہیں یہ لوگ جھوٹے ہیں. اللہ نے کسی کو اپنی اولاد نہیں بنایا اور کوئی دوسرا خدا اس کے ساتھ نہیں, اگر ایسا ہوتا تو ہر خدا اپنی خلق کو لے کر الگ ہو چکا ہوتا اور پھر وہ دوسرے پر چڑھ دوڑتے, یعنی کئی کو گاڈز ہوتے تو آپس میں خوب جنگیں کرتے, دو ممالک جیسے لڑتے ہیں, ایک خطے پر ایک ملک کی ایک کی حکمرانی, دوسرے خطے پر دوسرے کی حکمرانی, پھر کیسے لڑتے ہیں دیکھیں, ورلڈ وارز کے اندر کیا تباہیاں ہوئی ہیں, تو دنیا تو کائنات تو برباد ہو جاتی. یہ خود سب سے بڑا ثبوت ہے کہ ایک ہی اس کا مالک ہے اور ایک سے زیادہ کوئی الہ نہیں. سبحان اللہ عما یصفون, پاک ہے اللہ ان باتوں سے جو یہ بناتے ہیں. کھلے اور چھپے کا جاننے والا وہ بالا تر ہے اس شرک سے جو یہ تجویز کر رہے ہیں. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم دعا کیجئے, پروردگار جس عذاب کی ان کو دھمکی دی جا رہی ہے وہ اگر میری موجودگی میں تو لے آئے تو اے میرے رب مجھ کو ان ظالم لوگوں میں شامل نہ کیجو. اور حقیقت یہ ہے ہم تمہاری آنکھوں کے سامنے ہی وہ چیز لے آنے کی پوری قدرت رکھتے ہیں جس کی ان کو دھمکی دی جا رہی ہے. ادفع باللتی ہی احسن السیئہ نحن اعلم بما یصفون, اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم برائی کو اس طریقے سے دور کیجئے جو بہترین ہو, جو باتیں وہ آپ پر بناتے ہیں وہ ہمیں خوب معلوم ہیں. تبلیغ کا طریقہ کہ برائی کو بھلائی سے دور کرنا ہے, یہ بڑا پتا مارنا ہوتا ہے, یہ بڑا صبر آزما مرحلہ ہوتا ہے لیکن اس کے بغیر ہو نہیں سکتا. تو لہٰذا اگر ہم تبلیغ کرنا چاہتے ہیں اور دل کے اندر غصہ محسوس کرتے ہیں یا انتقام لینے کا دل چاہتا ہے یا بد دعا دینے کا دل چاہتا ہے تو اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ ہمیں قلب سلیم عطا کرے اور پھر محنت کر کے اپنے دل کا تزکیہ کریں. لزکات فاعلون, کس کس چیز سے نکالیں, غصے سے نکال دیں, پاک کر لیں غصے سے, انتقام اس سے نکالیں اور دل کے اندر اس کو کس سے ریپلیس کریں, ہمدردی سے. کوئی عمل نہیں کرتا, آپ نے کوئی بات بتائی, اگلے سے اگلے نے انکار کر دیا یا سنی انسنی کر دی, چاہے وہ اولاد ہو چاہے کوئی غیر ہو, جب غصہ آنے لگ جائے تو غصے کو ہمدردی سے ریپلیس کریں. اللہ سے دعا کریں کہ اللہ میرا دل نرم کر دے, یہی تو انسٹرکشنز دی گئی ہیں. انبیاء رسول کن قوموں کی طرف بھیجے جاتے تھے, انتہائی متقی قوموں کی طرف نہیں, انتہائی گناہگار قوموں کی طرف. کتنے پیار سے بات کرتے تھے اور یہ کیے ہی جانا ہے ہم کو, یہی کام کرنا ہے ہم کو, ہم تبلیغ کرنے والے ہیں. ہمارے بس میں, ہمارے اختیار میں حکومت نہیں ہے, ہم زور کے ساتھ اسلام کے قوانین نافذ نہیں کر سکتے, ہم صرف پیار سے لوگوں کو بلا سکتے ہیں. اور نرمی پر اللہ جتنا دیتا ہے اللہ اتنا سختی پہ نہیں دیتا. اس کو کس سے ریپلیس کر دیں, ہمدردی سے. کبھی کسی کے بارے میں فتوے نہیں دیں کہ یہ تو کبھی ٹھیک ہوں گے نہیں, یہ تو جہنم میں جائیں گے, یہ تو منافق ہیں, یہ ہم کو زیب نہیں دیتا. لیکن پتہ نہیں معاملہ کیا ہوتا ہے کہ ادھر دین زندگی میں داخل ہوتا نہیں اور وہاں نرمی رخصت ہوتی نہیں. ہم نے دین کی مضبوطی کو سمجھا کہ شاید یہ مزاج کی سختی ہی کا دوسرا نام ہے. مزاج کی سختی یہ اخلاق نبوت میں سے ہرگز بھی نہیں. تو نرم اخلاق, جتنی نماز میں خشوع ہوگا, جتنا خشوع نماز کے اندر ہوگا اتنی زبان نرم ہوگی, اتنا اخلاق بہتر ہوگا. اور اگر اخلاق اچھا نہیں ہو رہا, معاملات درست نہیں ہو رہے, بد مزاج سے بد مزاج ہوتے چلے جا رہے ہیں, تو پھر جائیں بیک ٹو اسکوائر ون, جائیں بیک ٹو دا بیسکس, جائیں اور نماز کی کیفیت پر غور کریں, کہیں وہ نماز اور تہجد تکبر میں تو اضافہ نہیں کر رہی, اپنے آپ کو ہولیئر دین داو تو نہیں سمجھ رہے کہیں ہم, کہ مجھ سے اچھا تو کوئی ہے ہی نہیں, ہم سا ہو تو سامنے آئے, یہ تو نہیں سمجھتے. تو خوب گناہوں کو یاد کر کر کے رویا کریں اللہ کے آگے کہ اللہ بس تو ہی پردہ ڈالنے والا ہے, اللہ تو نہیں چھپا لیا, ورنہ تو پتہ نہیں کیا حال ہوتا میرا. تو اپنے گناہوں کا احساس ہوتا ہے, اپنی کمزوریوں خرابیوں پہ نظر ہم رکھتے ہیں, لزکات فاعلون والے رہتے ہیں, تو ہم دوسروں کے لیے بھی نرم دل رکھتے ہیں کہ سب کچھ پڑھ سن کے جب میں غلطیاں کرتی گناہ کرتی ہوں تو اوروں کو کیا کہوں, میرا اپنا حال کون سا اچھا ہے. لیکن بہرحال اپنے تزکیے کی فکر اوروں کے اصلاح سے غافل نہ کر دے انسان کو, اس لیے کہ پیور تو کبھی بھی نہیں ہوں گے. تو یہ دو طرفہ پروسیس چلتا رہے گا, اپنا تزکیہ اور دوسروں کی اصلاح, دوسروں کی اصلاح سے اپنا تزکیہ, تو ایک مبارک سرکل ہے جو کہ انشاءاللہ کریٹ ہو جائے گا. تو لہٰذا
दूर करें, अच्छी बात, अच्छी चीज से बुरी बात को दूर करें। आग से आग नहीं बुझती, लेकिन पानी आग को बुझा देती है। और कभी शैतान अगर आग भड़काए गुस्से के इंतकाम की, तो फौरन अल्लाह की पनाह ले लें। वक़ुर रब्बी अऊज़ु बिका मिन हमज़ाति शयातीन व अऊज़ु बिका रब्बी अन यहज़ुरून। और दुआ करो, परवरदिगार मैं शयातीन की उकसाहटों से तेरी पनाह मांगता हूँ, बल्कि ए मेरे रब मैं तो इससे भी तेरी पनाह में आता हूँ कि वो मेरे पास आए, ये लोग अपनी करनी से बाज ना आएंगे, यहाँ तक कि जब इनमें से किसी की मौत आ जाएगी तो कहना शुरू करेगा ऐ मेरे रब मुझे फिर उसी दुनिया में वापस भेज दे जिसे मैं छोड़ आया हूँ। उम्मीद है कि अब मैं नेक अमल करूंगा। क्या जवाब मिलेगा? कल्ला, जोर की डांट हरगिज नहीं, बस ये तो एक बात है जो कि ये कह रहा है। अब इन सब मरने वालों के पीछे एक बरज़ख हायल है, दूसरी जिंदगी के दिन तक जूही के सूर फूंक दिया गया, उनके दरमियान कोई रिश्ता ना रहेगा और ना एक दूसरे को पूछेंगे। फमन सकुलत मवाज़ीनुहु फऊलाइक हुमुल मुफ्लिहून। उस वक्त जिनके पलड़े भारी होंगे वही फलाह पाएंगे। बस अल्लाह से दुआ करें कि अल्लाह मेरे मीजान हसनात मेरे सैयाआत के मुकाबले में थोड़े से भी ज्यादा हो जाए, लिटिल बिट मोर, बस इंशाल्लाह निजात हमारी इसमें अल्लाह ने चाहा तो हो जाएगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तहारत निस ईमान है। अल्हम्दुलिल्लाह कहना मीजान को भर देता है। सुभान अल्लाह और अल्हम्दुलिल्लाह कहने से जमीन और आसमान की दरमियानी फिजा भर जाती है। नमाज नूर है, सदका दलील है, सबक रोशनी है, और कुरान तेरे हक में हुज्जत होगा या तेरे खिलाफ। हर शख्स सुबह को उठता है तो अपने नफ्स का सौदा करता है, फिर या तो उसको आजाद करता है या हलाक करता है। तो हमने भी सुबह की है, देखते हैं कि अब शाम हम किस हाल में करते हैं। और क्या चीज है जो कि आमाल नामे को भारी करेगी? अच्छा अखलाक। हदीस में आता है कि मोमिन के मीजान अमल में हुस्न अखलाक से भारी और कोई चीज नहीं है। तो अल्लाह ताला से दुआ करें कि अल्लाह ताला मेरा अखलाक बहुत अच्छा, बहुत आला उमदा कर दे। وَمَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ فَأُولَئِكَ الَّذِينَ خَسِرُوا أَنفُسَهُمْ فِي جَهَنَّمَ خَالِدُونَ। और जिनके पलड़े हल्के होंगे वही लोग होंगे जिन्होंने अपने आप को घाटे में डाल दिया, वो जहन्नम में हमेशा रहेंगे। आग उनके चेहरों की खाल चाट जाएगी और उनके जबड़े बाहर निकल आएंगे। क्या तुम वही लोग नहीं हो कि हमारी आयात तुमको सुनाई जाती थी, तुम उनको झुटलाते थे? वो कहेंगे ऐ हमारे रब हमारी बदबख्ती हम पर छा गई थी, हम वाकई गुमराह थे, ऐ परवरदिगार अब हमको यहाँ से निकाल दे, फिर अगर हम ऐसा करें तो जालिम होंगे। अल्लाह जवाब देगा दूर हो मेरे सामने से, पड़े रहो इसी में और मत जबान खोलो। तुम वही लोग तो हो ना कि जब मेरे कुछ बंदे कहते थे ऐ हमारे परवरदिगार हम ईमान लाए, हमको माफ कर दे, हम पर रहम कर, तू सब रहीमों से अच्छा रहीम है, तो तुमने उनका मजाक उड़ा लिया था। यहाँ तक कि उनकी जिद ने तुमको ये भी भुला दिया कि मैं भी कोई हूँ। यानी ये बताने वाले को देखते रह गए और जिसकी बात बताई जा रही थी उसकी तरफ तवज्जो नहीं गई। मत देखें कौन कह रहा है, ये देखें क्या कह रहा है, किसका कलाम पेश किया जा रहा है। उस हस्ती को पहचाने अल्लाह अल्लाह, ये अल्लाह का कलाम है कुरान, किसी इंसान की तस्नीफ नहीं है, किसी की अपनी ख्वाहिश नहीं है, किसी इंसान के बनाए गए अहकाम नहीं है, रसूल की अपनी मर्जी का एक हर्फ इसके अंदर नहीं है, ना जिब्रील की मर्जी का, सरासर अल्लाह ने इसको नाजिल किया। लेकिन बताने वाले से बात सफा चिड़ हो जाती है ना, उससे दुश्मनी बना लेते हैं। अम्मी ने बात बताई, अम्मी से जिद पकड़ ली, सास ने अच्छी बात बताई, सास से जिद पकड़ ली, किसी आलिम किसी स्कॉलर से जिद पकड़ ली और उसी जिद में अपनी नाक कटवा बैठे, अपने पांव पे कुल्हाड़ी मार बैठे। तो यही बात अल्लाह पूछेगा कि तुमको पता नहीं था कि ये मैं हूं, अनसाउकुम जिक्री मेरी याद भुला दी और तुम उन पर हंसते रहे, आज उनके इस सबर का मैंने ये फल दिया कि वो ही कामयाब हैं। फिर अल्लाह ताला उनसे पूछेगा बताओ जमीन में कितने साल रहे। अब मैं आपसे ही सवाल इस वक्त पूछूं कितने साल रहे, कोई कहेगा कि 20, कोई कहेगा 30, कोई कहेगा 50, कोई 70, कोई कुछ। क़यामत के दिन जब पूछा जाएगा तो क्या कहेंगे? लबिथना यौमन औ बादा यौम, हम एक दिन या दिन का कुछ हिस्सा रहे। जितनी देर आके यहाँ बैठते हैं ना हम सब, थोड़ी सी देर, कहेंगे पूरा दिन भी नहीं। सालों की बात आप कर रहे हैं, कैसी बातें कर रहे हैं आप, कितने साल, क्या महीने भी नहीं, हफ्ते भी नहीं, दिन भी नहीं, पूरा दिन भी नहीं रहे, नॉट इवन 24 आवर्स, हम तो दिन का कुछ हिस्सा रहकर आ गए, कुछ याद नहीं आ रहा। यानी अभी क्या है, अभी तो बरज़ख की जिंदगी गुजारी है और अभी हशर के मैदान में खड़े हैं,
उसके मुकाबले में दुनिया की जिंदगी इतनी छोटी लग रही है। अभी तो वो हमेशा की जन्नत और दोजा खानी बाकी है, वो तो अभी आई नहीं है सामने, उसके मुकाबले में इतनी मुख्तसर है। खुद क्यामत का दिन हशर के मैदान में खड़ा होना ये 50,000 साल का होगा। तो मुझे बताएं ये ब्लिप ऑफ अवर लाइफ टाइम क्या लगेगा? क्यों बर्बाद करते हैं अपने आप को हम इसके पीछे? क्यों ख्वाहिश को खुदा बनाकर जीते हैं? क्यों हम गॉड कॉन्शियस नहीं होते? और क्यों पीपल कॉन्शियस होके अपने आप को हम परेशानी और तकलीफ में डालते हैं? अगर पता हो ना कि अभी दोपहर को क्यामत आने वाली, कैसा अमल करेंगे बताएं ना मुझको? अभी आने वाली है, बाद यौम ना जिंदगी खत्म हो गई। अभी जैसे मिसाल के तौर पे 11 बजने वाले, कोई अभी से आके ऐलान कर दे कि 11:30 क्यामत आ रही है, 12 बजे क्यामत आ रही है, शाम 6 बजे क्यामत आ रही है, क्या करेंगे? इस तरह अमल करें, ऐसे अमल करें कि जैसे बस इतनी सी देर का अमल है, हमेशा हमेशा अपनी ख्वाहिशात पूरी करने के लिए जन्नत अल्लाह ने बना दी है। क्यों अपने आप को हम शैतान के धोखे का शिकार होने देते हैं? तो कहेंगे हमें तो समझ ही नहीं आ रहा कि कितना रहे। फस अलिल आदीन, आप शुमार करने वालों से पूछ लीजिए, قال ان لبثتم الا قليلا, अल्लाह कहेगा नहीं रहे तो मगर बहुत थोड़ा। لو انكم كنتم تعلمون, काश के तुमको पता होता, काश तुमने जाना होता तो तुम दुनिया के लिए डेस्परेट ना होते। तुम कभी ना कहते यू ओनली लिव वंस, तुम कभी ना कहते यू आर ओनली यंग वंस, नहीं, यू विल बी यंग फॉर एवर इन जन्ना, जन्नत में तो जवानी ही जवानी है। कितना धोखा दिया शैतान ने तुमको, कितने तुम डेस्परेट हो गए दुनिया हासिल करने के लिए कि अल्लाह के हलाल हराम की अहकाम की तुमने फिक्र छोड़ दी। लव अन्न कुम कुन तुम तालमोन, काश के तुमने उस वक्त जाना होता। अब बताएं हमने जान लिया, कुरान आ गया हमारे सामने, हमने जान लिया ना, अल्लाह का करम एहसान है, अब किस चीज का इंतजार है? बस अमल शुरू। अफहसिब तुम, क्या तुमने समझ रखा था हमने तुमको यूं ही फजूल पैदा किया है और तुम्हें हमारी तरफ कभी पलटना नहीं? बस बाला और बढ़ता रहे अल्लाह, बादशाह हकीकी, कोई माबूद उसके सिवा नहीं, मालिक है अर्श बुजुर्ग का। और जो कोई अल्लाह के साथ किसी और को माबूद के तौर पे पुकारे जिसके लिए उसके पास कोई दलील नहीं तो उसका हिसाब उसके रब के पास है। इन्नहु ला युफ्लिहुल काफिरून, ऐसे काफिर कभी फला नहीं पाते। कौन फला पाता है? कद अफलहल मोमिनून, फला पाते मोमिन। कौन फला नहीं पाता? अल्लाह के अहकामात का इनकार करने वाले, अल्लाह का इनकार करने वाले फला नहीं पाते। तो फिर मोमिन की क्या दुआ है? वकुर रब्बि इग्फिर वरहम वअंत खैरुर राहिमीन, चलिए सब कहिए कहिए, रब्बि इग्फिर वरहम वअंत खैरुर राहिमीन, रब्बि इग्फिर वरहम वअंत खैरुर राहिमीन, रब्बि इग्फिर वरहम वअंत खैरुर राहिमीन। ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहिए, मेरे रब दरगुजर फरमा और रहम कर, और तू सब रहीमों से अच्छा रहीम है। मग़फ़िरत किस बात की? जो पिछले गुनाह हो चुके। और रहम क्या? कि अल्लाह आइंदा अमल की तौफीक अता फरमा दे। सूरत अन्नूर तिलावत सुनते हैं फिर आगे चलेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सूरतुन अन्ज़लनाहा वफ़रदनाहा वअन्ज़लना फ़ीहा आयातिम बय्यनातिन लअल्लकुम तज़क्करून। ये एक सूरत है जिसको हमने नाजिल किया है और इसे हमने फर्ज किया है और इसमें हमने साफ साफ हिदायत नाजिल की हैं, शायद के तुम सबक लो। तो हम देखेंगे कि सूरे नूर में कई अहकाम हैं जो कि आ रहे हैं और कुछ हदूद भी आ रही हैं, यानी कि अल्लाह की हद पनिशमेंट्स का भी जिक्र है और उन अहकामात का भी जिक्र है जो कि इसमें
اسی سے متعلق آئیں گے کہ جو ان احکامات پر عمل نہ کرے تو پھر اس کا نتیجہ کیا نکلے گا, اور پھر وہ برا نتیجہ جب نکلے گا احکامات پہ عمل نہ کرنے کا تو اس کی سزا بھی بہت سخت ہے. تو اس میں ہم کئی معاشرتی احکامات دیکھیں گے, اور عورت اور مرد کا ایک جائز تعلق, اس کی بھی جو بنیاد ہے وہ رشتہ نکاح پر ہونی چاہیے, اس کا بھی ذکر اس میں آئے گا. اور اس کی ضد کیا چیز ہے؟ نکاح کی ضد زنا ہے. اور سچی بات یہ ہے کہ انسان کی فطرت خود زنا کی حرمت کا تقاضا کرتی ہے کہ زنا حرام ہونا چاہیے, اس لیے کہ نوع انسانی کی بقا, انسانی تمدن کا قیام دونوں اس بات پر منحصر ہیں, اس پر ڈیپینڈنٹ ہے کہ ایک عورت اور مرد صرف لطف کے لیے, لذت کے لیے ایک دوسرے سے نہ ملے, کہ بس اس کے لیے ملے عارضی طور پہ, اس کے بعد جدا جدا ہو گئے. بلکہ ہونا یہ چاہیے کہ معاشرے میں ایک نظام ہونا چاہیے جو اس جسمانی رشتے کو پائیدار شکل دے اور تقدس عطا کرے, سینکٹیٹی ہونی چاہیے اس کی, اللہ کی طرف سے لائسنس ملنا چاہیے ان کو کہ ہاں اب تم دونوں جسمانی تعلق قائم کر سکتے ہو. اور کیوں اللہ تعالیٰ نے زنا کو حرام کیا, بات کیا ہے؟ بات ساری یہ ہے کہ جو اگلی نسل ہے, جو کہ بچہ ہے, انسان کا بچہ, اپنی زندگی, اپنی انسانی نشو نما کے لیے کئی برس کے لیے وہ ایک تربیت کا اور نگہداشت کا محتاج ہوتا ہے. زنا میں ہوتا یہ ہے کہ مرد ذمہ داری نہیں اٹھاتا اور عورت تنہا اس ذمہ داری کا بوجھ اٹھا رہی ہوتی ہے, اور وہ یہ کر نہیں پا رہی ہوتی, یہ کر نہیں سکتی, وہ تنہا بچہ نہیں پال سکتی جب تک مرد اس کا ساتھ نہ دے جو اس بچے کو دنیا میں وجود میں لانے کا سبب بنا. اور یہ معاہدے کے تحت ہونا چاہیے, یعنی بڑا ظلم ہے کہ ایک عورت کو بیوی بنائے بغیر ماں بنا دیا جائے, اور زنا یہی کرتا ہے, اور اسے پورے تمدن کی عمارت اور جو انسانیت کی فطرت ہے وہ مسخ ہوتی چلی جاتی ہے. اور زنا کی تباہ کاریاں یہ تو کھل کر آج ہمارے سامنے ہیں, کوئی اس کا انکار کر نہیں سکتا. جو اس کو گناہ نہیں بھی کہتے وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ اس کا ہمیں ذرا سد باب کرنے کی ضرورت ہے, اور ہمارے معاشرے کے اندر بہت خرابیاں ذہنی اور جسمانی اور دوسری پیدا ہو رہی ہیں. زنا سے قتل بھی بہت ہوتے ہیں زنا کی وجہ سے, اور ذہنی پریشانیاں بھی بہت ہوتی ہیں. بے حیائی جب معاشرے میں پھیلتی ہے تو بچوں کی ذہانت بھی متاثر ہوتی ہے. یہ بھی انہوں نے سروے کر کے دیکھا ہے کہ جو چھوٹی عمر میں اگر بچوں کو ایکسپوز کر دیا جائے پورنوگرافی پر, تو بچوں کی ذہانت اور ان کا جو مینٹل بیلنس ہے وہ ڈسٹارٹ ہو کے رہ جاتا ہے, اور وہ بچے جو ہیں ذہنی طور پہ پراگندہ ہو کے رہ جاتے ہیں. اور جب زنا پھیلتا ہے تو مرد بھی پریشان ہوتے ہیں, اور عورت پر بھی بہت اس کا برا اثر پڑتا ہے, اور خاندان کا ادارہ تباہی کی طرف چل پڑتا ہے. اور جو اللہ تعالیٰ نے مرد اور عورت کے رشتے کو, میاں بیوی کے رشتے کو, ہننا لباس لکم و انتم لباس اللہن, کہا کہ تم ان کے لباس اور وہ تمہارے لیے لباس ہیں, یہ لباس تار تار ہو کے رہ جاتا ہے. کب؟ کہ جب انسانوں کے جسموں سے لباس اترنا شروع ہو جائے تو عریانی زنا کی طرف لے کے جاتی ہے, اور پھر لباس و تقویٰ بھی روح نہیں پہنتی, وہ بھی اتار کر پھینک دیتی ہے. تو جب جسم پر لباس نہیں رہا اور روح پر بھی تقویٰ کا لباس نہیں رہا, تو ظاہر ہے انسٹیٹیوشن آف میرج تو سفر کرے گا, اور سب سے زیادہ انسیکیور عورت ہوتی ہے. وہی اپنا سینہ اپنے بچے کو دیتی ہے, وہی اپنی گود بچے کو دیتی ہے, وہی رات کو اس کے لیے جاگتی ہے, اور وہی دن میں کمانے نکل جاتی ہے, اور لٹرلی شی از لیفٹ ہولڈنگ دا بیبی. اور وہ جو کہ سبب بنا تھا وہ تو اسکاٹ فری چلا جاتا ہے, اور وہ کون سا خوش رہتا ہے, وہ کون سا تسکین پا رہا ہوتا ہے؟ نہیں, بڑھاپے میں اس کو بھی سنبھالنے والا دیکھنے والا کوئی نہیں ہوتا. تو پورے نظام کی سمجھیں کہ بنیاد ہل جاتی ہے زنا کی وجہ سے. تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جن گناہوں کو جرم بھی ڈکلیئر کیا گیا, دیکھیں سن اینڈ کرائم یہ دو الگ الگ ٹرمز ہیں. بہت سے سنز ہیں جو کرائم بھی ہیں, شراب نوشی مثال کے طور پہ, جیسے زنا کرنا یہ گناہ بھی ہے اور جرم بھی ہے اسلامی ریاست میں, لیکن ہر گناہ جو ہے وہ کرائم نہیں ہوتا, اور ہر کرائم گناہ نہیں ہوتا. مثال کے طور پہ باہر کے ملکوں میں دو شادیاں بیت وقت کرنا کرائم ہے, لیکن گناہ تو نہیں ہے اسلام کی نظر میں. تو دیکھنا یہ ہے کہ اسلام نے کون سے گناہوں کو کرائم کا درجہ دیا ہے, کون سے سنز کو کرائم بنایا ہے, وہ جو کہ پورے معاشرے کی صحت, اوور آل معاشرے کی ہیلتھ پر اثر انداز ہو رہے ہوتے ہیں, پورے معاشرے کو انسٹیبل کر رہے ہوتے ہیں. قتل ہے مثال کے طور پہ, شراب پینا ہے مثال کے طور پہ, یا زنا, تو اس پر سزا ہے. بہت بڑا گناہ کیا ہے؟ شرک, پتہ ہے نا ہمیں, اکبر الکبائر تو شرک ہے. اس کے بعد حقوق الوالدین, والدین کا حق ادا نہ کرنا, ان کے فرما برداری نہ کرنا. کوئی سزا رکھی, کوئی حد رکھی؟ نہیں رکھی.
ये पर्सनल मैटर है इंसान का, लेकिन ये बहुत बड़े बड़े क्राइम्स हैं। तो लिहाजा पहले हमने देखा शुरू से सूरह बकरा से जो शुरू किया सफर हमने, सूरह नूर पर हम पहुंच गए। कॉन्स्टेंटली अल्लाह ताला ने हमें बताया, हमारा माइंड बनाया, जहन साजी करी कि देखो शैतान क्या करता है, या मुरू बिल फाहशा वल मुनकर, वो तुमको बेहयाई का और मुनकर का हुक्म देता है। पहला हमला याद है क्या किया था, अम्मी अबू के ऊपर लिबास उतरवा दिए थे उसने, और फिर अल्लाह ने कहा हमसे देखो वला तक़रबुज़्ज़िना, यही नहीं कहा वला तफ़अलुज़्ज़िना, सूरे बनी इसराइल में कहा जिना के करीब फटकना भी नहीं, माहौल में इर्द गिर्द में एक बहुत जिना वाला माहौल नहीं बनना चाहिए, हर वक्त जिना की बातें और इस तरह के अल्फाज और इस तरह का एक वाइब्स का आना ये होना ही नहीं चाहिए, इसलिए कि फिर इसको एम्बाइब कर करके इंसान का रुझान जिना की तरफ चल पड़ता है। जैसे कि हदीस में आता है कि आंखें भी जिना करती हैं, कान भी करते हैं, जबान भी करती है, फिर मौका मिलता तो शर्मगा तस्दीक या तकजीब कर देती है। तो सारा मिजाज बना के मदीने का माशरा पाक साफ सुथरा अल्हम्दुलिल्लाह हो गया था, जिना को बुरा समझने लग गए थे, वरना इससे पहले अरबों के यहाँ जिना ऐसा ही कॉमन था जैसे आज दुनिया में कॉमन है। वो बिल्कुल बहुत ही प्रमिस्कस किस्म की सोसाइटी थी, सेक्सुअली बहुत लिबरेटेड थे वो लोग, सो कॉल्ड लिबरेशन था उनके यहाँ। तो उनको पहले बताया गया इस नुकसान के बारे में, पहले उनको अखलाकी तालीमात दी गई, इसलिए कि अखलाकी तालीमात दिए बगैर और माइंडसेट बनाए बगैर अगर तो ये सजाएं नाफिज कर दी जाती तो लोग रिबेल कर जाते। किसी ने कहा ना कि टेल ऑल द ट्रुथ बट लेट इट स्लांट, सच बताओ लेकिन धीरे धीरे बताओ, इसलिए कि अगर तो जो ट्रुथ का जो डेजल है, द ट्रुथ विल डेजल, अगर पूरे का पूरा सच बता दिया देन एवरी मैन विल बी ब्लाइंड, हर शख्स अंधा हो जाएगा। तो इस्लाम ने स्लांट किया ट्रुथ को, इवॉल्व किया आहिस्ता आहिस्ता, थोड़ा थोड़ा करके उनको समझाया। आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा फरमाती हैं अगर शुरू ही से लोगों से कह दिया जाता, डे वन से जैसे ही वही का आगाज हुआ कि शराब नहीं पियो, लोग जिद पकड़ लेते, कहते हम तो जरूर पियेंगे। अगर शुरू ही से उनसे कह दिया जाता जिना नहीं करो, लोग कहते हम तो जरूर करेंगे। तो आराम से आहिस्ता आहिस्ता थोड़ा थोड़ा करके बताने की जरूरत है ताकि लोगों को समझ में बात आए। और फिर जब वो निज़ाम अल्हम्दुलिल्लाह अपनी जगह इम्प्लीमेंट हो गया मदीने में, पूरे आबोताब से लोगों को नफरत हो गई जिना से, मौका मिलता तो भी ना करते, फिर अल्लाह ताला ने उस निजाम की हिफाजत के लिए सजाएं नाजिल कर दी डेटरेंट के तौर पे, ताकि ये चीज इसके करीब भी कोई ना फटके। तब ये सजा यहां पर अल्लाह ताला ने बताई, अज़ानियतु वज़ानी फजलिदु कुल्ला वाहिदिन मिन्हुमा मिअता जल्दा, जानिया औरत और जानी मर्द दोनों में से हर एक को 100 कोड़े मारो। कैसे मारो डिपेंड करता है वो किस कंडीशन में है, अगर कोई बहुत बूढ़ा है तो लाइटली मारे जाएंगे या थोड़े थोड़े करके मारे जाएंगे, अगर ताकतवर है सेहतमंद है जवान है तो फिर 100 के 100 लगा दिए जाएंगे। कैसे लगाए जाएंगे कि स्किन ब्रेक नहीं होनी चाहिए, हार पूरा खुलना नहीं चाहिए, लेकिन ये सजा नाफिज होनी चाहिए, इसलिए कि हदीस में आता है कि अल्लाह के एक हद को नाफिज करना 40 रातों की बारिश से ज्यादा बाबरकत है। ये डेटरेंट आप मुझे बताएं, आज अगर ये सजा नाफिज कर दी जाए मुझे बताएं कितनी औरतों की इज्जतें बचेंगी कि नहीं बचेंगी, क्या है आज हम रेप कल्चर देख रहे हैं कि नहीं, तो फिर उसमें फायदा होगा या नहीं होगा, यकीनन होगा। जिनके घरों में जिनकी माँ बेटियों की इज्जतों पर किसी ने हाथ डाला है वो कहेंगे 100 क्या 200 कोड़े लगाओ उनको, और जिस औरत की इज्जत गई है वो क्या कहेगी, यही कहेगी। और कंसेंसुअल मामला अगर हुआ है तो दोनों को लगेंगे, अगर तो एविडेंस आके नाफिज हो गया जो आगे हम देख लेंगे। इसके लिए सजा मिलने के लिए हद जारी होने के लिए जरूरी है कि 4 आई विटनेसेस हों, खुल्लम खुल्ला ये काम किया हो तब ये सजा नाफिज होगी। इसका मतलब क्या है, इट्स ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल कि कभी जो है ये इसके एविडेंस सामने आए, लेकिन फायदा क्या होगा, सारी पोर्नोग्राफी का कारोबार बंद होकर रह जाएगा। जब ये चीजें फिल्माई जा रही होती हैं और अल्लाह पनाह में रखे, अल्लाह अपने हिफाजत में हमको रखे, तो वो तो चार क्या, वो तो पता नहीं 10 लोग होते होंगे वहां पर जो इस एक्ट को अपनी आंखों से होता हुआ देख रहे थे, तो लिहाजा ये सब कुछ बंद होगा कि नहीं। तो हम माएं कितनी पुरसकून होंगी कि जब बच्चों ने फोन खोला हमें कोई खौफ नहीं होगा कि क्या देख लेंगे, अल्लाह जाने अब कौन सा आइकन जो है वो पॉप अप हो जाएगा और किस किस्म के बेहयाई के मनाजिर सामने आ जाएंगे, और बच्चे जा रहे हैं डे स्पेंड करने कहीं किसी अपने दोस्त के यहाँ तो अल्लाह जाने छुप छुप के क्या देखेंगे। अगर कम्फर्टर के अंदर उन्होंने फोन अपने हाथ में लिया हुआ है तो कम्फर्टर के अंदर फोन में क्या देख रहे हैं, सब इनसिक्योरिटीज खत्म हो जाएंगी।
बीवियां पुरसकून हो जाएंगी कि मेरे हस्बैंड जो हैं वो कोई गंदी चीजें नहीं देख रहे। कितनी ही शादियां बर्बाद हो रही हैं या टेंशन का बीवियां शिकार हैं कि शौहर जो है वो इस लत के अंदर मुब्तला हो चुके हैं, पोर्नोग्राफी के अंदर। तो सुकून होगा या नहीं होगा? बहुत होगा। ये तो नीड ऑफ द आवर है, ये तो करना ही चाहिए। मी टू मूवमेंट वालों को चाहिए फौरन कुरान खोलें और तकाजा करें अपनी हुकूमतों से कि आप इस पनिशमेंट को इम्प्लीमेंट करें। मुसलमान हैं तो भी, नहीं हैं तो भी करें। सारी दुनिया को चाहिए करें कि हमको ये सजा चाहिए ताकि हम महफूज हों। मर्दों के करियर बर्बाद हो गए हैं, झूठे इल्जाम उनके ऊपर लग गए हैं इसके, जिससे कि माहौल जो है वो समझे कि आजकल क्या सेक्सुअलिटी ऑन स्टेरॉइड्स है। लिटरली हर तरफ लगता है कि बस इसी किस्म की वाइब्स हैं जो कि आ रही हैं, चाहे वो बिलबोर्ड्स हों या वो कार्टून्स हों बच्चों के, या वो ड्रामे हों या कोई और चीज हो, हत्ता के खबरें, खबरें भी ऑलमोस्ट रेटेड होके रह गई हैं। पहले इंसान खबरें पढ़ता था, बीबीसी या सीएनएन या हम अपने मुल्क के अखबार पढ़ते थे, उसमें तो अब ऐसे खुले खुले किस्से आने लग गए हैं कि फिर तो लगता है कि कुछ एक्सट्रेटेड लिटरेचर की जरूरत ही नहीं रही। तो इन बातों को खोल खोल कर उनको डिस्कस करना, ये भी ऐसा माहौल फराहम कर रहा है। तो लिहाजा अब ये कैंसर इतना बढ़ गया है कि अब इलाज की जरूरत है, अब नेसेसरी सर्जरी करनी होगी। तो लिहाजा वो डिफरेंट, उसमें डिफरेंट तरह इम्प्लीमेंट होगा, लेकिन इसको इम्प्लीमेंट करना जरूरी है। अल्लाह ने कहा देखो तुम रहम मत खाना, क्यों? इसलिए कि आमतौर पर कहते हैं कि भाई मोहब्बत करने वाले हैं, कर रहे तो करने दो, कत्ल तो नहीं कर रहे ना, वॉर तो नहीं कर रहे, खाली मोहब्बत ही कर रहे हैं। तो इसलिए इंसानों के दिलों में बाज़ दफा नरमी आने लगती है। अल्लाह कहता है नहीं, अल्लाह के दीन के लिए उनके तुम्हारे दिल में नरमी नहीं आनी चाहिए। इन कुंतुम तुमिनूना बिल्लाहि वल यौमिल आखिर, अगर तुम अल्लाह और रोजे आखिर पर ईमान रखते हो और उस सजा को देते वक्त अहले ईमान का एक ग्रोह मौजूद रहे यानी इबरत के तौर पर। तो जिना बायस इबरत होना चाहिए, बायस इज्जत नहीं। जब जिना का जिक्र आए तो दिल मचल ना जाए कि ओ इसको मौका मिल गया, मेरे फ्रेंड को, मुझे मौका मिलता मैं भी करता, मेरी फ्रेंड को मौका मिला मुझे मिलता मैं भी कर लेती। जब गुनाह का जिक्र आए, सात सजा का जिक्र आए कि उसने जिना किया था फलां फ्रेंड ने, 100 लैशेज लगे उसको, तो सारा नफ्स दुरुस्त हो जाएगा, शैतान जो है वो सरपट भाग जाएगा, सब आपके दिमाग दुरुस्त हो जाएंगे, बिल्कुल सब अपनी फितरत से ऑटोमेटिकली कनेक्टेड हो जाएंगे। अज़ानी ला यंकिहु इल्ला ज़ानियतन अव मुशरिका, ज़ानी निकाह ना करे मगर ज़ानिया के साथ या मुशरिका के साथ, और ज़ानिया के साथ निकाह ना करे मगर ज़ानी या मुशरिक। क्यों? इसलिए कि बर्ड्स ऑफ अ फेदर फ्लॉक टुगेदर, बेशर्म को बेशर्म ही अच्छे लगेंगे, बेहया को बेहया ही अच्छे लगेंगे। तो जिना को किसके साथ अल्लाह ने यहाँ पे पैर किया है, देखिए जरा, शिर्क के साथ। जैसे कि शिर्क बदतरीन चीज है अकीदे के लिहाज से, अमल में जिना बदतरीन चीज है, बहुत बुरी चीज है। और ये जिना हुर्रिमा ज़ालिका अलल मोमिनीन, यह हराम कर दिया गया है अहले ईमान पर। अब एक और हद का जिक्र आ रहा है, जो लोग पाक दामन औरतों पर तोहमत लगाएं फिर चार गवाह ना लेकर आए उनको 80 कोड़े मारो। यानी इसको हद्द कज़फ कहा जाता है कि किसी ने इल्जाम लगा दिया किसी औरत के ऊपर, और बाय द वे मासूम औरत, बेकसूर औरत पर या बेकसूर मर्द पर जिना का इल्जाम लगाना ये कबीरा गुनाहों में से है, कबीरा गुनाहों में से, इट्स अ मेजर मेजर सिन। तो अगर ये मुझे बताएं कि आज अगर ये सजा इम्प्लीमेंट हो जाए तो मुझे बताएं सारा येलो जर्नलिज्म बंद होके ना रह जाए, और सारे जो पार्टीज के अंदर गॉसिप्स होती हैं सारी खत्म ना हो जाए। सूरह यूसुफ को जहन में ले आइए, अगर तो उस वक्त ये होता और जिसने कन्फेस किया था उस औरत ने खड़े होकर कि मैंने यूसुफ को रिझाने की कोशिश की, और जिस तरह औरतें जो है वो हरकतें कर रही थी और ये सारे स्कैंडल बन गया था कि ऐसे ऐसे काम हो रहे हैं, अगर ये हद पनिशमेंट होती तो सारा गॉसिप ठंडा पड़ चुका होता, मजाल ना होती कि किसी की बेटी पर उठ के कीचड़ उछाल दी कि वो पता नहीं ट्यूशन पढ़ने जाती है, पता नहीं क्या उसका चक्कर है, मैंने सुना अफेयर है उसका, मैंने सुना कि वो जो उसको बाहर लेकर गई थी अल्लाह जाने क्या मामला था, मे बी यू नेवर नो, मे बी शी वॉज एक्सपेक्टिंग, अल्लाह जाने, तोबा तोबा, अल्लाह बचाए, ऐसी बातें सब अंटियां चुप होकर रह जाएं, सब की जबानें बंद हो जाएं और कोई किसी की इज्जत पर बात ना कर सके। जहां किसी ने ये बात कही कहा जाए लाओ चार गवाह, नहीं लाए तुम चार गवाह तो चलो चल के तुम कोड़े खाओ फिर। तो ये इम्पॉर्टेंट है, जो नीड ऑफ दी आर है, हालात पुकार पुकार कर कह रहे हैं इस वक्त। कोई मुस्लिम नॉन मुस्लिम मानता है कुरान को नहीं मानता, इन चीजों का जरूर बंदोबस्त होना चाहिए।
तो जो लोग पाक दामन औरतों पे तोहमत लगाएं, सुमलम यह तो भी अरबाती शोहद पे चार गवाह ना लेकर आए, फजले दू हम समा नीना जल्दा, तो उनको 80 कोड़े मारो और उनकी शहादत कभी कबूल ना करो, और वो खुद ही फासिक हैं, सिवाय उन लोगों के जो इस हरकत के बाद तायब हो जाएं और इसलाह कर लें, तो अल्लाह जरूर उनके हक में गफूर और रहीम है। तो सब चटपटी बातों का दरवाजा बंद। अब एक और सेंसिटिव इशू, गैर तो चलो कोई काम कर रहा है तो उसके लिए गवाह नहीं ला सके, चलो खामोश हो गए, किसी के घर में ये मामला हो गया, किसी शौहर ने बीवी को अपनी आंखों से जिना करते देख लिया, या बीवी ने अपने शौहर को अपनी आंखों से जिना करते देख लिया, तो कौन जाके गवाह लेकर आएगा और फिर कैसे रह सकते हैं? इसलिए कि फिर वो बात याद कर लें, अजवाजी ताल्लुक का मतलब है कि घर में एक प्योर माहौल होना चाहिए, हया पर मबनी माहौल होना चाहिए, माँ और बाप में हया होनी चाहिए ताकि बच्चे की फितरत की हिफाजत हो सके, ताकि बच्चा एक सेहतमंद माहौल में परवरिश पा सके। तो घर के अंदर जब भी गंदगी है तो रिश्ता कायम ही कैसे रह सकता है? फिर नहीं रह सकता। लेकिन अब क्या करें, खुद तो कानून अपने हाथ में ले नहीं सकते, ये तो नहीं कहा इस्लाम ने कि किसी ने अपनी बीवी को ये काम करते देखा तो कुल्हाड़ी लेकर आ जाए और बीवी के टुकड़े कर दे। ऑनर किलिंग का कोई कॉन्सेप्ट इस्लाम में नहीं है, ये सरासर 100% जहालत है। सबर करना होगा, सबर जाके हुकूमत को बताना होगा, उसके बाद ये प्रोसीजर कोर्ट में होगा। Nobody can take law into their own hands. Nobody can do that. तो हमें भी कल्चर और इस्लाम इसमें फर्क करने की जरूरत है। हमारी यंगर जनरेशन क्यों इतनी ज्यादा मुतनफ़िर, क्यों इतनी बेजार हो रही है इस्लाम से? लगता है कि अल्लाह जाने क्या जहालत है इसके अंदर, हम डिफ्रेंशिएट नहीं कर पा रहे होते ना कल्चरल प्रैक्टिसेस में और ट्राइबल प्रैक्टिसेस में और इस्लामिक लॉज के अंदर। तो वी नीड नॉलेज। औरतों को तो खास तौर पर कुरान पढ़ना चाहिए, इसलिए कि मैक्सिमम शिकायतें औरतों को हैं इस्लाम से और शरीयत से। तो देखें यहाँ क्या प्रोसीजर बताया, क्या सिविलाइजेशन है। वल्लदीना यरमूना अज़वाजहुम, वल्लदीना यरमूना अज़वाजहुम वलम यकुल लहुम शुहदाउ इल्ला अन्फुसुहुम, और जो लोग अपनी बीवियों पर इल्जाम लगाएं और उनके पास खुद उनके अपने सिवा दूसरा कोई गवाह ना हो, तो उनमें से एक शख्स की शहादत यह है कि वो चार मरतबा अल्लाह की कसम खाकर गवाही दे कि वो अपने इल्जाम में सच्चा है। यानी चार विटनेसेस की जगह क्या है, चार कसमें अल्लाह के नाम की, क्या इन्नहु लमिनस सादिकीन, कि वो अपने इल्जाम में सच्चा है, और पांचवी बार कहे उस पर अल्लाह की लानत हो अगर वो अपने इल्जाम में झूठा हो। और औरत से सजा इस तरह टल सकती है। अच्छा, टल सकती है क्यों? लोग तो कहते हैं कि कुरान तो मर्दों को सपोर्ट करता है, बस तो कुरान को क्या कहना चाहिए था कि बस मियां ने कह दिया औरत तो होगी ही झूठी, अब तो बस मियां का कहा माना जाएगा, औरत को मौका नहीं दिया जाएगा। देखिए यहां पर गवाहियां बिल्कुल बराबर है, एक मर्द और एक औरत की। हर जगह औरत की गवाही मर्द के मुकाबले में आधी नहीं है कि दो औरतें होंगी। अब इस बीवी को जाकर कोई और औरत नहीं लेकर आनी अपने साथ कि तुम भी मेरी पाकदामनी की गवाही दो मेरे साथ। तो शौहर की गवाही और बीवी की गवाही कोर्ट के अंदर एब्सोल्यूट इक्वल, बिल्कुल बराबर। क्यों? ये अदल का तकाजा है। अब क्या होगा, वह यद्रो अनहल अदाब, और औरत इस सजा यानी बीवी इस सजा को यानी इस जो उसको मिलने वाली है इस टाल सकती है कि वो चार मरतबा अल्लाह की कसम खाकर शहादत दे ये शख्स अपने इल्जाम में झूठा है, और पांचवी मरतबा कहे इस बंदी पर अल्लाह का गजब टूटे अगर वो अपने इल्जाम में सच्चा है। और बार बार ये आयत हम पढ़ेंगे क्या, वलौला फज़लुल्लाहि अलैकुम व रहमतुहु, और अगर अल्लाह का फजल और अल्लाह की रहमत तुम पर ना होती इस मामले में, यानी तुम बहुत मुश्किल में पड़ गए होते, तो सूरह नूर क्या बनकर आई है, अल्लाह का फजल बनकर आई है, नूर बनकर आई है, रहमत बनकर आई है, और अल्लाह की अल्लाह ने तौबा का दरवाजा खुला रखा है अगर पिछली गलतियां हो गई। वह अन्नल्लाह तौवाबुन हकीम, हकीकत यह है अल्लाह बड़ा इल्तिफात फरमाने वाला और हकीम है। अच्छा जी, अब अगर ये डेड लॉक हो गया, शौहर ने भी कसमें खा ली, बीवी ने भी खा ली, अब क्या होगा, इसको लियान कहा जाता है। अब होगा ये कि गवर्नमेंट जो है, अदालत जो है, उनके दरमियान हमेशा की जुदाई डलवा देगी, यानी अब वो हमेशा के लिए जुदा हो जाएंगे, कभी भी वो दोबारा निकाह नहीं कर सकते। अब एक और वाक्य की तरफ यहां पर हम देखते हैं कि रुख मुड़ रहा है बात का। मामला ये हुआ कि आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा, जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवी अबू बकर सिद्दीक की बेटी थी रज़ियल्लाहु अन्हुम, तो उन पर मुनाफिकों ने जिना का इल्जाम लगा दिया,
और ये महीने भर तक ये अफवाहें मदीने में गर्दिश करती रहीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम परेशान रहे। आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा को पता चला तो कहती हैं, मैं तो इतना रोई, मुझे लग रहा था कि मेरा कलेजा ही फट जाएगा। मेरे माँ बाप मुझको संभालते थे, मैं अपनी अम्मी अबू के घर चली गई, अम्मी अबू भी रोते रहते थे और कुछ समझ ना आता था क्या करें। मुनाफिकों ने खूब उछाला बात को और चंद मोमिन भी उस बातों के तूफान में बहकर इस बात के कायल हो गए और बाकी मोमिन जो है वो सख्त परेशान थे, क्या करें क्या ना करें। एक तरफ किरदार आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा का और दूसरी तरफ ये इल्जाम जो उन पर लग रहा था, किसी तरह मैच नहीं हो रहा था, अकल कबूल करने को तैयार नहीं थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अनाउंस किया था मस्जिद में कि मैंने तो अपने घर वालों के अंदर कोई ऐब नहीं पाया, कोई खराबी नहीं पाई, लेकिन क्या कर सकते थे, आप सिर्फ शौहर तो नहीं थे, आप तो नबी भी थे, आपको तो इंसाफ के अदालत के तकाजे पूरे करने थे। आप सिर्फ एक शौहर होने के नाते अपनी फीलिंग के हिसाब से तो ये नहीं कह सकते थे कि नहीं आयशा ने कुछ कसूर नहीं किया, और जो आप जानते थे कि आयशा ने नहीं किया रज़ियल्लाहु अन्हा ने, लेकिन डिफेंड नहीं कर सकते थे। करते तो लोग कहते कि हाँ मियाँ डिफेंड नहीं करेगा तो कौन करेगा, अबू बकर डिफेंड करते तो लोग कहते हाँ बाप डिफेंड नहीं करेगा तो कौन करेगा, तो और हवा मिलती इल्जाम को, तो अब खामोश थे। फिर अल्लाह ताला ने ये आयात नाजिल फरमाई जो कि क़यामत तक पढ़ी जाएंगी और इसे आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा के ऊपर जो इल्जाम लगाया गया था वो दूर हो गया। फरमाया इन्नल लदीना जाउ बिल इफ्क उसबतुम मिनकुम, जो लोग ये बोतान घर लाए हैं वो तुम्हारे अंदर ही का टोला है। इस वाक्य को अपने अपने हक में शर मत समझो, बल्कि ये भी तुम्हारे लिए खैर ही है। क्या खैर निकली इसमें से? आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा का दर्जा मकाम बुलंद हुआ। वो 2210 अहादीस के रावियां हैं और हमें पता है कि जो बात उनके जबान से निकली बिल्कुल सच्ची, अल्लाह ने उनकी तस्दीक की, उनकी मासूमियत की, उनके किरदार की। अल्लाह ताला ने आयात नाजिल करी, मोमिनों को अल्लाह ताला ने सबक हासिल करने का मौका दिया और मुनाफिक खूब रुस्वा हो गए। और हमें भी सिखा दिया गया कि हरगिज़ तुम इस तरह की बातों में स्कैंडल्स के अंदर मुब्तला नहीं होना। लिकुल्लि इम्रिइन मिन्हुम मक्तसब मिनल इस्म, जिसने इसमें जितना हिस्सा लिया उसने उतना ही गुनाह का बार समेटा, और जिस शख्स ने इसकी जिम्मेदारी का बड़ा हिस्सा अपने सर लिया उसके लिए तो अजाब अजीम है। अब एक सबक है हम सबके लिए और पल्ले बांध लें कि हम कभी किसी की इज्जत के बारे में बात नहीं करेंगे, और इसके लिए बात क्या है, अल्फाज। सारा आगे मौजू जो है वो यही आ रहा है कि अकवाल पर तुम्हें कितनी तवज्जो देने की जरूरत है। तो जो मुंह से अल्फाज निकाल रहे हो हल्का मत समझना, पावर ऑफ वर्ड्स। स्कैंडल किससे बनते हैं? स्कैंडल बनते बोलने से, सिर्फ इज द पावर ऑफ वर्ड्स। तो उसको सोच समझ के इस्तेमाल करें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो शख्स जम्मा ले अपनी जबान और अपनी शर्मगाह के गलत इस्तेमाल, यानी गलत इस्तेमाल से इनको बचाएगा, जो शख्स जिम्मा ले ले अपनी जबान और अपनी शर्मगाह का कि ये दोनों गलत इस्तेमाल ना होंगी, तो आपने क्या फरमाया, अदमन लहुल जन्ना, मैं उसके लिए जन्नत की जमानत लेता हूँ, जन्नत की जमानत। तो लिहाजा ये दो गालों के दरमियान जो है हमें जबान की हिफाजत करनी है और इंशाल्लाह अपने इज्जत असमत की और दूसरे की इज्जत की हिफाजत करनी है। एक और हदीस में आता है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया जब आदमी सुबह करता है तो उसके सारे आजा आजिजी और लजाजत के साथ जबान से कहते हैं अल्लाह की बंदी हम पर रहम कर और हमारे बारे में अल्लाह से डर, क्योंकि हम तेरी ही साथ बंधे हुए हैं, तू ठीक रही तो हम ठीक रहेंगे और तू गलत चली तो हम भी यानी खमियाजा भुगतेंगे। तो देखें जिन्होंने गलत इल्जाम लगाया था क्या खमियाजा भुगता, खुद उन्होंने जिना नहीं किया था, 80 कोड़े किस पे पड़े, किस वजह से, जबान के गलत इस्तेमाल की वजह से, जबान गलत चली तो जिस्म ने भी सफर किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया छोटी सी हदीस है, तीन अल्फाज याद कर लें, हिफ्ज कर लें, क्या है, मन समता नजा, मन समता नजा, मन समता नजा, जो चुप रहा वो निजात पा गया। एक और हदीस में है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मैं तुमको दो खसलतें यानी दो एट्रीब्यूट्स, दो क्वालिटी बताऊं जो पीठ पर बहुत हल्की हैं और अल्लाह के मीजान में बहुत भारी होंगी। अबू ज़र कहते हैं मैंने अर्ज किया या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो दोनों खसलतें जरूर बता दीजिए। आपने फरमाया ज्यादा खामोश रहने की आदत और हुस्न अखलाक, और हुस्न अखलाक में टॉप पर क्या चीज है, सच और हया। आपने फरमाया कसम उस पाक जात की जिसके कब्जे में मेरी जान है,
مخلوقات کے اعمال میں یہ دونوں بے مثل ہیں, بے شم بہت اچھی ہیں. ایک دفعہ آپ نے ابو ذر غفاری کو اکیلے بیٹھے ہوئے دیکھا تو فرمایا کہ تم یہ الگ کیوں بیٹھے ہو؟ انہوں نے جواب دیا, یعنی کسی نے ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ کو تنہا بیٹھے ہوئے دیکھا تو پوچھا کہ ابو ذر آپ تنہا کیوں بیٹھے ہیں؟ تو ابو ذر نے جواب دیا, میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے, آپ فرماتے تھے برے ساتھیوں کی ہم نشینی سے اچھا رہنا بہتر ہے, اور اچھے ساتھی کے ساتھ بیٹھنا تنہائی سے بہتر ہے, اور کسی کو اچھی بات بتانا خاموش رہنے سے بہتر ہے, اور بری بات بتانے سے بہتر خاموش رہنا ہے. کتنی پیاری انسٹرکشنز ہیں, کتنی گہری ہیں اور کتنی مشکل ہیں, لیکن کر لیں گے تو بہت کچھ بھلا ہو جائے گا. تو اب یہ باتوں کا طوفان تھا جو کہ پیدا ہوا, تو اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا, لولا اس سمے تم ہودن المؤمنون والمؤمنات بانفسهم خيرا وقالوا هذا افك مبين. جس وقت تم لوگوں نے اس کو سنا تھا, یعنی وہ واقع افق, وہ اسکینڈل سنا تھا, اس وقت سنتے ہی اس وقت کیوں نہ مومن مردوں اور مومن عورتوں نے اپنے آپ سے نیک گمان کیا اور کیوں نہ کہہ دیا کہ یہ سری بہتان ہے. وہ لوگ اپنے الزام کے ثبوت میں چار گواہ کیوں نہ لائے؟ اب کہ جبکہ وہ گواہ نہیں لائے تو اللہ کے نزدیک وہی جھوٹے ہیں. اگر تم لوگوں پر دنیا اور آخرت میں اللہ کا فضل اور اس کا رحم و کرم نہ ہوتا, دیکھیں پھر وہی آیت آ گئی, ولولا فضل اللہ علیکم ورحمتہ فی الدنیا والآخرہ, اللہ کا فضل تم پر دنیا اور آخرت میں نہ ہوتا, اس کا رحم و کرم تم پر نہ ہوتا, تو جن باتوں میں تم پڑ گئے تھے ان کی پاداش میں بڑا عذاب تم کو آ لیتا. ذرا غور تو کرو, تم اس وقت کتنی سغلتی کر رہے تھے جبکہ تمہاری ایک زبان سے دوسری زبان اس جھوٹ کو لیتی چلی جا رہی تھی, اور تم اپنے منہ سے وہ کچھ کہے چلے جا رہے تھے جس کے متعلق تم کو کچھ علم نہیں تھا. وَتَحْسَبُونَهُ هَيِّنًا, تم اس کو معمولی سمجھ رہے تھے. زنا کی بات معمولی بات ہوتی ہے, کسی پر الزام لگانا معمولی بات ہوتی ہے؟ نہیں, وَهُوَ عِنْدَ اللَّهِ عَظِيمٌ, حالانکہ اللہ کے نزدیک بہت بڑی بات تھی. سب کیا پورے مدینے کا معاشرہ انوالو ہو گیا تھا؟ کیا اخباروں میں اسکینڈل چھپنے شروع ہو گئے تھے؟ آف کورس ناٹ. اور پتہ نہیں انسان کی کیا ویکنیس ہے, جتنا با عزت انسان ہو اس کے بارے میں کوئی اسکینڈل بنے وہ اتنے ہی لوگوں کو اچھا لگتا ہے. جو جتنا نیک ہو اس کی برائی سننے کا اتنا ہی شوق ہوتا ہے, سچی یا جھوٹی اس کی کمزوریوں کے ٹوہ میں اتنا ہی پڑتے ہیں. اور شیطان کو جو کام پسند ہیں, سب سے زیادہ اس کو یہ کام پسند ہے کہ نیک لوگوں کی اگر کوئی خرابی ہے جینوئن, اس کو ایکسپوز کر دیا جائے یا جھوٹے جھوٹے الزام لگا کر ان کو بدنام کر دیا جائے. اس لیے کہ نیک لوگ بدنام ہو جائیں گے, آبویسلی دین بدنام ہو جائے گا, لوگ دین کی طرف سے جو ہے وہ بس ڈسلوژن ہو جائیں گے, تعلیمات چھوڑ دیں گے, اور جب اللہ کی بات نہیں مانیں گے تو شیطان کو کھل کر کھیلنے کا موقع مل جائے گا. تو کہا یہ بہت بڑی بات تھی, یعنی اگر سزا نہ دی جاتی تو پھر زنا کی باتیں وبا کی شکل اختیار کر لیتی, ایپیڈیمک بن جاتی, یہ پینڈیمک بن جاتی جو کہ آج بن گئی ہیں. پوری دنیا زنا کی لپیٹ میں ہے, آج کوئی جگہ خالی نہیں. اگر ہم کسی گناہ کے بارے میں آج تصور کریں کہ کون سا گناہ سب سے زیادہ دنیا میں ہو رہا ہے, چاہے وہ کرائم کہیں چاہے سن کمبائن کریں, وہ زنا ہے. اسی کی اور اسی کی وجہ سے اور کئی گناہ جو ہیں اور کئی کرائمز ہیں جو کہ وجود میں آ رہے ہیں. کتنا انسانیت کتنی بے چین ہے اس کی وجہ سے, تو اس کے علاج کی ضرورت ہے. تو کہا کہ تم معمولی سمجھتے تھے, وَهُوَ عِنْدَ اللَّهِ عَظِيمٌ, حالانکہ اللہ کے نزدیک وہ بڑی بات تھی. کیوں نہ اس کو سنتے ہی تم نے کہہ دیا, ما یکون لنا ان نتکلم بهذا, یہ ہم کو زیب نہیں دیتا کہ ہم ایسی باتیں نکالیں. دیکھیں جس کے اندر سیلف ریسپیکٹ ہوتی ہے نا, وہ دوسروں کی بھی عزت کرتا ہے. جس کے اپنے ہی اندر جو ہے وہ عزت نفس نہیں ہے تو اوروں کی کیا عزت کرے گا. تو بات یہ ہے, کسی نے کہا نا کہ اوروں کی عزت کیا جانے, کمزور جو انسان ہوتے ہیں. اتنے بڑے الزام کسی کی بیٹی, کسی کے بیٹے, کسی کی بیوی اور کسی کے شوہر کے لیے لگا دینا, جو منہ میں آئے بولتے چلے جانا اور سوچنا نہیں کہ ایک ایک لفظ ہے جو کہ تل رہا ہے اور اس کا اللہ کے آگے کھڑے ہو کے حساب دینا ہے. تو اچھا معاشرہ, سوفسٹیکیٹڈ معاشرہ, سویلائز متقی معاشرہ کیسا ہوتا ہے؟ گندی بات سن کے ان کو ریولوشن ہو جاتا ہے. جیسے گندگی کا ڈھیر دیکھ کے ہم کو کنکنی آتی ہے, ہم کہتے ہیں مجھے دیکھا نہیں جا رہا, تو ایسی بات سن کے کان بند کر لیں کہ مجھ سے نہیں سنا جا رہا, پلیز میرے سامنے نہیں, ایسی باتیں میرے سامنے نہ کرنا. کیسے تم نے کیوں نہ کہا کہ ما یکون لنا ان نتکلم بهذا, ہم کو ایسی بات زبان سے نکالنا زیب نہیں دیتا. سبحانک ھذا بہتان عظیم, سبحان اللہ یہ تو ایک بہت بڑا بہتان ہے.
यादुकुमुल्ला, अल्लाह तुमको वास कह रहा है, वॉन कर रहा है, नसीहत कर रहा है, अंतऊदु लिमिस्लिही अबदा, आइंदा कभी ऐसी हरकत ना करना, इन कुन तुम मोमिनीन, अगर तुम मोमिन हो तो कौन करेगा ऐसी बातें जो मोमिन नहीं होगा। वो युबय्यिनुल्लाहु लकुमुल आयात, अल्लाह तुमको साफ साफ हिदायत देता है, और वो अलीम और हकीम है। इन्नल्लज़ीन युहिब्बून अन तशी अल्फाहिशतु फिल्लज़ीन आमनू लहुम अज़ाबुन अलीमुन फिद्दुनिया वल आखिरा, जो लोग चाहते हैं ईमान लाने वालों के गुरों में फोहश फैले, वो दुनिया और आखिरत में दर्दनाक सजा के मुस्तहिक हैं। फहाशी, इसको एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं है, बेशर्मी की बातें, ऐसा लिबास जो सरासर बेशर्मी पर मुश्तमिल हो, जो जिस्म को बिल्कुल नुमाया करके दिखा दे, फिगर हगिंग ड्रेसेस या ट्रांसपेरेंट ड्रेसेस या रिवीलिंग ड्रेसेस, या गुफ्तगू के अंदर गंदी बातें, बेशर्मी की बातें करना, या लतीफे बयान करना, या आर्टिकल्स या टॉक शोज जिनमें गंदी गंदी बातें की जाएं। आप जरा सी देर के लिए इमेजिन कीजिए अपने घरों को, हमारे घर की जितनी गंदगी होती है कहाँ रखते हैं? डस्टबिन के अंदर। डस्टबिन को कहाँ रखते हैं? नजरों से दूर, और उसके ऊपर ढकना ढांक के रखते हैं, उसकी स्मेल भी ना आए, देखना तो बहुत दूर की बात है। ये क्या है? ये सही फितरत है, सही मिजाज है, गंदगी अच्छी नहीं लगती इंसान को। अब इमेजिन करें कि हम किसी के घर जाएं और हम वहां पर बैठें और वो अपना डस्टबिन लाके बीचम बीच रख दें, और डस्टबिन में से बच्चे का पैंपर या गंदा पैड या सड़े हुए फलों के छिलके या बदबूदार चीजें जो उसके अंदर पड़ी हुई हैं और गटर का जो उसके अंदर कचरा पड़ा है वो निकाल निकाल कर डिस्कस किया जा रहा है, और कह रहे हैं कि तो मॉडर्निटी है, बी लिबरल, और बुरा भला हमको कहे कि आपको क्या हो गया, हाउ बैकवर्ड यू आर, इज़न्ट दिस अ रियलिटी? ऑफ कोर्स दैट इज अ रियलिटी, लेकिन उसको इस तरह डिस्कस तो नहीं करेंगे, उसको इस तरह से टॉक शोज का और मजलिसों का और महफिलों की गुफ्तगू का मौजू तो नहीं बनाएंगे। इंसान की फितरत घिन खाती है गंदी बातों से। हाँ, जब बिल्कुल फितरत ही मस्क हो जाए, डिस्टॉर्ट हो जाए, तो फिर ये मामला हो जाता है कि वो बातें गंदी लगती भी नहीं बल्कि मॉडर्न, रियलिस्टिक, लिबरल, एजुकेटेड होने की अलामत बन जाती हैं। ज़य्यना लहुम शैतानु आमालहुम, शैतान ने उनके आमालों को कितना खूबसूरत और कितना मुज़य्यन कर दिया है। तो लेबल के पीछे आप नजरिया और आइडियोलॉजी भी जरा देख लिया करें कि लेबल तो बहुत अच्छा लगाया है, पीछे क्या गंदगी छुपी हुई है इसके। तो लिहाजा जो लोग इस तरह फहाशी फैलाते हैं तो क्या है, उनके लिए अजाब है दुनिया में भी और आखिरत में। दुनिया तो अजाब भुगती रही है इस बेहयाई का, और आखिरत की सजा तो आनी बाकी है। तो लिहाजा मर्द हो या औरत, दोनों को हया का एहतमाम करने की जरूरत है। जवान सीखें यूसुफ अलैहिस्सलाम से, मरियम अलैहिस्सलाम से, और हर उम्र के लोग सीखें। हमारे दीन की सिफत है हया, और हमें हया ही को प्रमोट करना है। एक औरत होने के नाते घर से निकलते हुए जरूर अपने लिबास पर नजर डाल दिया करें, इतना चुस्त नहीं होना चाहिए कि अंग अंग नजर आ रहा हो, इतने फिटिंग के कपड़े नहीं होने चाहिए। और ये इस तरह के हम आजकल भी देखते हैं लिबास के, कुछ ट्राउजर्स टाइप हैं जिसको कि टाइट्स कहते हैं, और वो वाकई इसमें बामुसम्मा है, अपने नाम के साथ पूरा पूरा वो जस्टिस और इंसाफ कर रहे हैं कि वो इस कदर मुंडे हुए होते हैं जिस्म के साथ कि एक एक शेप, एक एक चीज नजर आ रही होती है। तो ये अंदाज, ये तो घर के महरम मर्दों के आगे भी नहीं कर सकते हम, कहां सड़क पर चल पड़े इस हुलिये के अंदर। चंद औरतें इस तरह करती हैं, और कितनी औरतें जो हैं वो उसकी सजा भुगतती हैं और उनके ऊपर हमले हो जाते हैं। तो वी नीड टू बी रिस्पॉन्सिबल। हया क्या है? इस सोशली रिस्पॉन्सिबल बिहेवियर। अपने आप को भी बचाएं, दूसरों को भी बचाएं, दोनों को बचाने की जरूरत है। लोगों को टेम्प्ट ना करें, और ना हम किसी टेम्पटेशन में पड़े, ना मर्द टेम्पटेशन में पड़े, ना औरतें पड़े, दोनों अपनी अपनी जिम्मेदारी बताएं। तो सबसे पहले देखें अल्लाह ने किसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी रखी है जहां ये सूरत शुरू हुई, गवर्नमेंट की। अगर गवर्नमेंट ही प्रमोट कर रही है इस बेहयाई को तो बाकी लोग क्या करेंगे? फिर कुछ नहीं कर सकते। तो फिर लिहाजा गवर्नमेंट लेवल पर इसको रोकने की जरूरत है। मूवीज हैं, वीडियोज हैं, और आप पढ़ के देखें वो बताएंगे कि 60s में, 70s में टेलीविजन प्रोग्राम्स, उनमें जो चीजें यानी कि लेट नाइट दिखाई जाती थी जिसमें कि था कि ये रेटेड हैं और ये बच्चे नहीं देख सकते, अब आजकल वो जो फैमिली आवर्स हैं उसमें वो सारी चीजें दिखाई जा रही हैं, और कोई किसी को शर्म, किसी को हया नहीं आती। गंदगी का मामला ये होता है, गटर की बदबू थोड़ी देर बुरी लगती है, फिर बैठे रहे गटर के पास तो बू आनी बंद हो जाएगी, डिसेंसिटाइज हो गए हैं ऐसी बातें। तो बच्चे डिसेंसिटाइज हो गए हैं, और छोटे छोटे बच्चे इतना एक्सपोज हो गए हैं इन चीजों के अंदर कि फिर वो एक्सपेरिमेंट्स करने लग गए एक दूसरे के ऊपर,
और उनके अंदर ये जज्बात इतने बढ़ गए हैं कि उनकी आगे तरक्की जो है वो जहनी तौर पे वो नहीं कर पा रहे, वो जहनी मरीज बन रहे हैं। तो ये है फहाशी का नुकसान, बहुत बुरी चीज़ है। अल्फाज के अंदर, लतीफ़ों के अंदर, या बाज़ दफ़ा गुफ्तगू में ऐसे ही चलते फिरते बहुत मोहतात होने की ज़रूरत है। वो अल्फाज मत लेकर आए जिसमें कि बेहयाई की या ज़िना की बू पाई जाती है, उनसे भी दूर रहें। और ये हिस कब पैदा होती है? ये उस वक्त पैदा होती है जब हम अल्लाह की रहमत के करीब आते चले जाते हैं, जिससे कि अल्लाह को हया बहुत पसंद है और शैतान को बेहयाई बहुत पसंद है। और हया तेज़ी से जाती है, तेज़ी से आती है, तो जब वो आने लग जाती है पता चल जाता है। बिलबोर्ड्स वगैरह को देखें, अगर कहीं लगता है कि ये सही नहीं है तो ज़रूर उसके बारे में बात करनी चाहिए। एड्स वगैरह को देखें, अगर लगता है कि चीज़ सही नहीं तो उसके बारे में अवेयरनेस कैंपेन चलानी चाहिए, वरना क्या होगा? दुनिया और आखिरत में अल्लाह ताला ने कहा कि उनके लिए दर्दनाक अजाब है। वल्लाहु यअलमु व अंतुम ला तअलमून, अल्लाह जानता है और तुम नहीं जानते। वलौला फ़ज़लुल्लाहि अलैकुम व रहमतुहू, और अगर अल्लाह का फजल और उसका रहम ना होता तो क्या होता? अल्लाह सूरह नूर नाजिल ही ना करता, अल्लाह ताला अहकामात बताते ही नहीं तुमको, तुम दुनिया में धक्के खाते रहते। जो दुनिया धक्के खा रही है अल्लाह के इन पैगामात को निगलेक्ट करके। وَأَنَّ اللَّهَ رَؤُوفٌ رَحِيمٌ, حق یہ ہے کہ اللہ بہت شفیق اور رحیم ہے۔ یا ایھا الذین آمنوا لا تتبعوا خطوات الشیطان ومن یتبع خطوات الشیطان فإنه یأمر بالفحشاء والمنکر ولولا فضل اللہ علیکم ورحمته ما زکا منکم من احد ابدا ولکن اللہ یزکی من یشاء واللہ سمیع علیم۔ ऐ लोगो जो ईमान लाए हो, शैतान के नक्श कदम पर मत चलो, उसकी पैरवी कोई करेगा तो वो तो उसको फोहश और बदी ही का हुक्म देगा। और अल्लाह का फजल और उसका रहमो करम तुम पर ना होता तो तुम में से कोई शख्स पाक ना हो सकता था, मगर अल्लाह ही जिसको चाहता है पाक कर देता है, और अल्लाह सुनने और जानने वाला है। तो मुझे बताएं, क्या ऐसे हो सकता है कोई चीज जो है वो खाली बड़ों के देखने की हो, बच्चों के देखने की ना हो? ऐसे हो सकता है? नहीं हो सकता। जो चीज़ हम बच्चों के साथ बैठ के नहीं देख सुन सकते वो हम तन्हाई में भी नहीं कर सकते। और जो मामला शौहर बीवी के साथ होता है, जैसी गुफ्तगू शौहर बीवी एक दूसरे के साथ तन्हाई में करते हैं, वो किसी और के आगे दोहरा देना, उसको बेडरूम का डिस्कशन ड्राइंग रूम में ले जाना या मीडिया के ऊपर ले जाना या सोशल उसके ऊपर ले जाना, सारे नेटवर्क के ऊपर, ये सब बेहयाई है। तो लिहाजा हया पैदा करें, हया अपने अंदर, और इसकी अवेयरनेस क्रिएट करें। बाहर के मुल्कों में जो लोग अल्लाह को भी नहीं मानते वो भी कह रहे हैं हम कुरान लेकर बैठे हैं और हम नहीं सोचते इन चीज़ों के बारे में। हर एक अपनी अपनी जिम्मेदारी देखे, ना मर्द औरतों को कहें ना औरतें मर्दों को कहें। हम ना मर्दों के लिए कुछ कर रहे हैं, ना हम ये कहेंगे कि हम मर्दों के लिए टेम्पटेशन बन रही हैं तो ऐसे ऐसे ड्रेस ना हो, बेकार की बातें। और ना मर्द कहें कि मैं औरतों के लिए टेम्पटेशन बन रहा हूँ। नहीं, असल मोटिवेशन होना क्या चाहिए? अल्लाह की रहमत, अल्लाह का फजल, अल्लाह ने कहा है ना इसलिए मुझे करना है, बात इतनी सी है। वल्लाहु समीउन अलीम, अल्लाह सुनने और जानने वाला है। तो में से जो लोग साहिब फजल और साहिब मकदरत हैं वो इस बात की कसम ना खा बैठे कि अपने रिश्तेदार मिस्कीन और महाजिर फी सबीलिल्लाह लोगों की मदद ना करेंगे, उन्हें माफ कर देना चाहिए और दरगुजर करना चाहिए। तो ये मामला क्या हुआ? मामला ये हुआ कि अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु के रिश्तेदार इसमें इन्वॉल्व हो गए थे। अबू बकर का दिल टूटा, उन्होंने कहा कि मैं अब इसकी मदद नहीं करूंगा। तो अल्लाह ताला ने ये आयात नाजिल करी कि नहीं, अब जो है जरा अब डैमेज कंट्रोल होना चाहिए, जो हो चुका सो हो चुका, अब इसके रिपरकशंस और जो है इसकी रिवरेशंस माशरे के अंदर नहीं रहनी चाहिए, अब हीलिंग प्रोसेस शुरू हो जाना चाहिए। भाई एक हो गया स्कैंडल, खत्म हो गई बात, सजाएं मिल गई, गेट ऑन विथ लाइफ। एक गम को पाल के ना बैठो, अब एक खराबी की वजह से और खराबियां कहीं वजूद में ना आने लग जाएं। तो देखते हैं हुकूमती अदल और जाती एहसान, इसका कॉम्बिनेशन है। कहा कि नहीं, तुम अब वो करते रहो, नेकी करते रहो, इससे दिल जुड़ जाएंगे। वल याफू वल यस्फहू, माफ कर देना चाहिए, दरगुजर कर देना चाहिए। अल्लाह तुहिब्बून, क्या तुम नहीं चाहते, तुमको अच्छा नहीं लगता? यग़फिर अल्लाह लकुम, कि अल्लाह तुमको माफ करे। कौन नहीं चाहता अल्लाह मुझे माफ करे? तो जो चाहता है अल्लाह मुझे माफ करे तो उनको माफ कर दे जिन्होंने हमारे साथ ज्यादती करी। वल्लाहु गफूरुर रहीम, अल्लाह की सिफत यह है कि वो गफूर और रहीम है। जो लोग पाक दामन बेखबर मोमिन औरतों पर तोहमतें लगाते हैं, उन पर दुनिया और आखिरत में लानत की गई है और उनके लिए बड़ा अजाब है।
अभी आपको बात बताई थी, हदीस में आता है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया पाक दामन औरतों पर तोहमत लगाना उन 7 कबीरा गुनाहों में से है जो मुंह बेकात है, तबाहकुन नेकियों को खत्म कर देती हैं। 1,00,000 तहज्जुद हो और उम्रे हो और हज हो और नमाजें और जक़ात और रोजे और ललतुल कदर की रातें सब हो आमाल नामे में और एक बेकसूर औरत या मर्द पर जिना की तोहमत लगाई है तो वो सारी नेकियों पर भारी हो जाएगा। ये एक गुना, इतनी खतरनाक बात है, इतना हमें वॉचफुल होने की जरूरत है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया एक पाक दामन औरत पर तोहमत लगाना 100 बरस के आमाल को गारत कर देने के लिए काफी है, तो बी केयरफुल। यौम तशहदु अलैहिम अलसिनतुहुम व अयदीहिम व अर्जुलुहुम बिमा कानू यअमलून, वो उस दिन को ना भूल जाएं जब उनके अपनी जबानें और उनके अपने हाथ पांव उनके करतूतों की गवाही देंगे। उस दिन अल्लाह वो बदला उनको भरपूर दे देगा जिसके वो मुस्तहिक हैं। وَيَعْلَمُونَ أَنَّ اللَّهَ هُوَ الْحَقُّ الْمُبِينُ, और उनको उस वक्त मालूम हो जाएगा अल्लाह ही हक है सच को सच कर दिखाने वाला। तो क्या ख्याल है उस दिन के बारे में, कामयाब होना चाहते हैं, चाहते हैं कि हक मेरे हक में फैसला हो, तो आज इस हक को मान लें, ना दाएं देखें ना बाएं, ना पोस्टपोन करें, ना आगे का सोचें, ना ये सोचें कि हज के बाद कर लूंगी उम्र के बाद कर लूंगी, हियर एंड नाउ, अभी फौरन। क्यों? इसलिए कि अलखबीसात लिलखबीसीन वलखबीसून लिलखबीसात वत्तय्यिबात लित्तय्यिबीन वत्तय्यिबून लित्तय्यिबात, खबीस बातें या खबीस औरतें खबीस मर्दों या खबीस लोगों के लिए हैं, और खबीस मर्द खबीस औरतों के लिए, पाकीजा औरतें या पाकीजा बातें पाकी उनके लिए मगफरत है और रिज़्क़े करीम। अब जब अल्लाह ताला ने ये सारा जिक्र यहाँ फरमा दिया तो अब यहाँ से हम देख रहे हैं कि अल्लाह ताला हमें माशरे की तथहीर का पाकी का एक निज़ाम दे रहा है जिसका आगाज नज़र की हिफाजत से है। कहते नज़र की हिफाजत करो, और उसका आगाज क्या होगा, कैसे इम्प्लीमेंट करवाया कि जब तुम किसी के घर में दाखिल हो तो इजाजत लेकर जाओ, ऐसा ना हो तुम बगैर इजाजत अपनायत के नाम पे किसी के घर में दाखिल हो जाओ और वहां खवातीन इस हुलिये में हो कि जो मुनासिब ना हो और तुम्हारी नजर उन पर पड़ जाए। तो लिहाजा ये घर की प्राइवेसी की हिफाजत की जा रही है। अब देखिए क्या पोस्ट मॉडर्न है इस्लाम, उस जमाने में अहकाम दिए जा रहे हैं जब दरवाजे भी नहीं होते थे और पर्दे भी नहीं होते थे, तो कहा कि खंकार के या किसी भी तरीके से तुम पहले इजाजत लेके इत्तला देकर फिर तुम घरों में दाखिल होना ताकि नजर जो है तुम्हारी कहीं गलत चीज के ऊपर ना पड़ जाए। इतनी अल्लाह ने औरत की हिफाजत की है, इतनी कीमती चीज है, इतनी कीमती, और घरों की प्राइवेसी की हिफाजत की गई है। या अय्युहल्लज़ीना आमनु, ऐ लोगों जो ईमान लाए हो, ला तदखुलु बुयूतन गैरा बुयूतकुम, अपने घरों के सिवा दूसरे घरों में दाखिल मत हो जब तक के घर वालों की रजा ना ले लो और घर वालों पर सलाम ना भेजो। यानी किसी और के घर में जाते हुए ये करो, लेकिन सहाबा का मामला ये था अपने घर में भी आते थे तो फिर जरा सा गला खंकार के या थोड़े कदमों की चाप पैदा करके आते थे कि अपने घर में जो महरम खवातीन भी हैं, अपनी बेटियां या बहुएं या बहनें या माँ, वो भी अपने आप को संभाल लें, वो भी अपने आप को प्रॉपर कर लें, उनको एम्बेरसमेंट ना हो, ये उनका मामला था। और आज भी हम देखते हैं कि हमारा अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल करम से मर्दों का मामला ये होता है जब घरों में आते हैं नॉक करके या कदम या चाबी रखते हैं तो बेटियों को सबको अंदाजा होता है कि अब्बू आ गए हैं, दुपट्टा लेने का वक्त है, ऐसे बैठे हैं वैसे हैं, तुम ठीक होके बैठ जाएं। अल्हम्दुलिल्लाह ज़ालिकुम खैरुल लकुम लअल्लकुम तज़क्करून, ये तरीका तुम्हारे लिए बेहतर है, तवक्को है कि तुम इसका ख्याल रखोगे। फिर अगर तुम वहां किसी को ना पाओ तो दाखिल मत हो जब तक तुमको इजाजत ना दे दी जाए, और अगर तुमसे कहा जाए कि वापस चले जाओ तो वापस हो जाओ। ये रेयरली होगा, कभी कभार कोई सिचुएशन ऐसी है कि घर वाले ये सोचते हैं कि हम इस वक्त मेहमान नवाजी नहीं कर सकते, हम मेहमान का हक अदा नहीं कर सकते, कोई क्राइसिस है घर में, कोई प्रॉब्लम है, कोई परेशानी पड़ी हुई है, और कहा जाए फर्जी हो, हम गए किसी के यहाँ मिठाई का डब्बा और फूलों का गुलदस्ता लेके और कहा किसी ने इंटरकॉम से फर्जी हो लौट जाओ, रोते धोते बातें बनाते और आके गाड़ी के अंदर फौरन टेक्सटिंग ना शुरू कर दें कि दीन वाले हैं कितने रूड हैं, देखो जरा क्या कहा मुझसे, ये उनका हक है। ये देखे इतना अल्लाह ने डिफेंड किया घर की प्राइवेसी को, ये हमारी प्राइवेट स्पेस है अपनी, हम कहते हैं ना माई ओन स्पेस, ये तो आज की इस्तलाहात है, ये तो उस जमाने की बातें अल्लाह ने बताई।
तो जब कभी कभार ऐसा मौका हो, एक तो कभी मुसलमान ऐसे करता नहीं, तो खुशी कितनी मजबूरी है जो उसने कहा कि सॉरी मैं इस वक्त नहीं मिल सकती या नहीं मिल सकता, तो बुरा नहीं मानो, कहा फर्ज हुआ अज़का लकुम, ये तुम्हारे लिए ज्यादा पाकीज़ा तरीका है। वल्लाहु बिमा तअमलूना अलीम, जो कुछ तुम करते हो अल्लाह उसको खूब जानता है। अलबत्ता तुम्हारे लिए इसमें कोई मुजायका नहीं है कि ऐसे घरों में दाखिल हो जाओ जो किसी के रहने की जगह ना हो और जिनमें तुम्हारे फायदे या काम की कोई चीज़ हो, यानी पब्लिक स्पेसेस वगैरह जिस तरह से हैं तो वो उसमें कर लें तो कोई हर्ज नहीं, वहाँ चले जाओ। स्कूल्स वगैरह, हॉस्पिटल्स हैं या एयरपोर्ट्स, ही तो ज़ाहिर है यहाँ तो इजाज़त नहीं लेनी होती, लेकिन क्या होता है कि हॉस्पिटल्स वगैरह में भी बाज़ दफ़ा कहाँ क्या लिखा होता है दरवाजों के ऊपर कि जी डू नॉट डिस्टर्ब, डू नॉट एंटर, जरूर दरवाजा खोल के देखने की कोशिश करते हैं कि अच्छा क्या है इसके अंदर। जैसे कि लिखा होता है ना कि वेट पेंट डू नॉट टच, जरूर टच करेंगे कि अब गीला है कि सूख चुका, ये इंसान की क्यूरोसिटी है। तो कहा कि नहीं, अगर किसी जगह हम सपोजिंग जाते हैं और वहां लिखा है कि फॉर स्टाफ ओनली, मत खोलें उसको, नहीं जा सकते। लेकिन जनरल पब्लिक प्लेसेस में ऑब्वियसली कोई इजाजत लेने की जरूरत नहीं। कितना अल्लाह देखे ना, अंजलना इलैकुम आयात मुबय्यिनात, ये है खुली खुली आयात नाजिल की अल्लाह ताला ने। वल्लाहु यालमु मा तुबदून व मा तक्तुमून, अल्लाह खूब जानता है जो कुछ तुम छुपा जाहिर करते हो और जो कुछ के छुपाते हो। अब पहले किसके, अच्छा अब वापस जाए पलट के, अल्लाह ने सबसे पहले जिना की रोकथाम और हया का माहौल पैदा करने में किसको रिस्पॉन्सिबल बनाया था, गवर्नमेंट को। उसके बाद फिर तशियर फाहिशा का जिक्र आया, ये किसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, सोसाइटी एट लार्ज के, ऐसे मैगजीन्स, ऐसे टॉक शोज, ऐसी गुफ्तगू, ऐसी बातें नहीं होनी चाहिए, तो सोसाइटी को रिस्पॉन्सिबल बनाया। अब नंबर थ्री, अब देखिए ऊपर से नीचे आ रहे हैं, अब इंडिविजुअल्स की तरफ आ रहा है कुरान, और इंडिविजुअल्स में किसको पहले, अब मर्दों को खिताब किया जा रहा है। कुल लिल मोमिनीन, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मोमिन मर्दों से कह दीजिए, या गुद्दु मिन अबसारिहिम, अपनी नजरों को बचा के रखें, अपनी नजरों में से बचा के रखें, यानी औरतों को ना घूरें। एक औरत होने के नाते हम अच्छी तरह जानती हैं कि घूरना किस कदर हमको अजियत देता है, और ये सात पर्दों में भी अगर कोई औरत है उसको भी कोई घूर रहा है तो भी उसको अजियत महसूस होती है। हाथ नहीं लगाया, आंखें इंसान को लगता है जैसे कि एक्सपोज हो गया इंसान। तो क्या यहां लिखा है अल्लाह ताला ने कि अगर ए मर्दो ए मोमिनो, अगर कोई औरत मिनी स्कर्ट पहन के जा रही है तो तुम बिल्कुल घूर सकते हो, अगर उसने बिकिनी पहनी पर तो जरूर ही देख सकते हो, खूब नजर जमा के देखना, औरत का कसूर है, कहा ही अल्लाह ने। अल्लाह ने क्या कहा, वो सर से पैर बुरके में है, उसने सात बुरके पहने हुए हैं, या उसने बिकिनी पहनी है, या गुद्दु मिन अबसारिहिम, तुमको नजरों को बचा के रखना है, कैसी नजर, जिसमें कि हविस हो, लालच हो, गंदी नजर, कि जो औरत का जिस्म चीर दे, उसको लगे कि इन कपड़ों के अंदर से चीरती हुई नजर मुझ तक पहुंच गई है, मक्खियों की तरह गंदी भिनकती हुई नजरें, मत मेरी बंदियों को अजियत देना तुम, उनको घूर घूर के, ईफ टीजिंग, कहाँ के सीटियां बजाना, कहाँ के जाते जाते कोहनियां मार देना, नाउज़ुबिल्ला के चुटकियां ले लेना, नाउज़ुबिल्ला, ये आगे हम पढ़ लेंगे मुनाफिकों के तरीके हैं, ये सूरह अज़ाब में आ जाएगा। ईव टीजिंग करना, कॉलेज के बाहर खड़े हो जाना, सीटियां बजाना, गाड़ी साथ साथ चलाना, नाउज़ुबिल्ला। तो ये तो सोच लें फिर मर्द के अल्लाह के यहाँ क्या हिसाब देंगे। तो अपनी नजरों में से बचाना है गंदी नजर। अब अगर कोई डॉक्टर है, आई डॉक्टर, अब पेशेंट आ गई खातून, ओके यबुद्दु मिन अबसारिहिम, अल्लाह का बंदा आंख उठाकर ही नहीं देखता भाई, अब तो देखो, चौकीदार है उसको तो देखना है सबको, कौन आ रहा है कौन जा रहा है, पुलिस वाले को देखना है, या कहीं अगर पासपोर्ट वगैरह वेरिफिकेशन के लिए, आईडी कार्ड वेरिफिकेशन के लिए है, फिर तो देखना ही देखना है भाई। तो हर देखना मना नहीं है, गलत देखना मना है। या वो दो मिन अबसारिहिम, मोमिन मर्दों से कही अपनी नजरें बचा के रखें, और कहा कि नाउज़ुबिल्लाह पोर्नोग्राफी देखें, और मजलिस महफिल में बैठ बैठ के देखें, और कमेंट्स करें नाउज़ुबिल्लाह, सोच लें फिर जरा। एक हदीस है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम लोग पराई औरतों से ताल्लुक रखने से बचो तो तुम्हारी औरतें दूसरे मर्दों से ताल्लुक रखने से महफूज रहेंगी। क्या बात है। और तुम अपने वालदैन के साथ अच्छा सलूक करो तो तुम्हारी औलादें तुम्हारे साथ अच्छा सलूक करेंगी, और जिस आदमी के पास उसका मुसलमान भाई माफी मांगने के लिए आए तो उसकी गलती माफ कर देनी चाहिए और उसका उज़्र कबूल कर लेना चाहिए, चाहे वो सही कह रहा हो या गलत। अगर कोई शख्स माफी ना दे तो हौज़े कौसर पर मुझ तक नहीं पहुंच सकेगा। तो मर्द सुन लें,
يغضوا من أبصارهم نظروں کو بچا اپنی نظروں میں سے بچا کے رکھیں ويحفظوا فروجهم اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں کیسے کریں شرمگاہوں کی حفاظت کیسے کریں کہ سوائے اپنی لیگل ویڈڈ وائف سے کسی سے تعلق نہیں کر سکتے نہیں رکھ سکتے نہ فزیکل نہ ایموشنل ایموشنل افیئرس کا سنا ہوگا آپ نے ایموشنل افیئرس ہونے لگ گئے کہتے ہیں جی یہ تو ہماری پلیٹونک دوستی ہے بس میں کسی لڑکی سے ایسی چیٹنگ کرتا رہتا ہوں نہیں کر سکتے نہ محرم کے ساتھ یہ پلیٹونک ریلیشن شپ ہوتی کس طرح سے ہے اللہ سے بڑھ کر جانتے ہیں کیا تو ہرگز ان کو اجازت نہیں نہ وہ کسی غیر محرم عورت کا سطر دیکھ سکتے ہیں نہ کسی غیر نہ کسی دوسرے مرد کا سطر دیکھ سکتے ہیں لاکر روم کلچر نہیں ہے کہ مرد جو ہے وہ سب کے سامنے اپنے آپ کو ایکسپوز کر دیں اس لیے کہ فرینڈز ہیں لاکر روم میں ہیں فٹ بال ٹیم ہے تو سب چینجنگ روم کے اندر نعوذ باللہ برہنہ نیکڈ ہوتے چلے جا رہے ہیں حد درجے کی بے شرمی ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا ہے کہ دو مرد بھی ایک چادر کے اندر جسم جوڑ کے نہ لیٹیں دو عورتیں بھی ایک چادر کے اندر جسم جوڑ کے نہیں لیٹے ہیں شیطان ٹیمپٹیشن سے مبتلا کرے گا دور رہنا چاہیے تو ہم بعض دفعہ سمجھتے ہیں ساری پابندیاں بس عورتوں کے اوپر ہیں بھائی عورت اپنے آپ کو کتنا بھی ڈھانک لے عورت کتنی باہیا ہو جائے جب مرد بے شرم بے حیا گورنے والے ہوں گے تو عورت کی عزت کبھی محفوظ نہیں رہ سکتی اللہ نے قوام بنایا ہے اللہ نے درجہ دیا ہے ان کو اور ان کو جب جو ہی باحیا نہیں ہے تو آگے پیچھے کون سی حیا آئے گی کسی کے اندر تو اپنی ذمہ داری کو پہچانیں اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں کوئی افیئر نہیں ہو سکتا کوئی گندی چیز نہیں دیکھ سکتے کوئی اپنے آپ کو سٹیمولیٹ نہیں کر سکتے اس طرح سے اپنی حفاظت کریں ذالک ازکا لہم یہ ان کے لیے زیادہ پاکیزہ ہے ان اللہ خبیر بما یصنعون جو کچھ وہ کرتے ہیں اللہ کو اس کی خبر ہے یصنعون لفظ تو دیکھیں کتنا گہرا ہے صنعت کہتے ہیں بنانے کو امیجنیشن کو کیا کچھ فینٹیسائز کرتے ہیں عورتوں کے بارے میں اللہ کو پتا ہے اور یہ مردوں کے اندر یہ چیز زیادہ ہوتی ہے وہ بہت فینٹیسائز کرتے ہیں نعوذ باللہ کسی عورت کو دیکھ لیا اچھی لگ گئی اپنے خیالات میں اپنے امیجنیشن میں وہ سارے مراحل طے کر جائیں گے اس کے ساتھ نعوذ باللہ اس معصوم کو پتا بھی نہیں اللہ سے دعا کریں اللہ تعالیٰ کوئی مرد میرے بارے میں سوچے بھی نہ کسی کے ذہن میں اللہ میرا خیال بھی کبھی نہ آئے اللہ سے گڑ گڑا کہ میں اور آپ دعا کریں کہ اللہ میری عزت کی حفاظت کر جو میں خود کر سکتی ہوں وہاں تک میں کروں اور اللہ جہاں میرا کوئی اختیار نہیں جہاں میری پہنچ نہیں اللہ تو بچا لے مجھ کو کوئی میرے بارے میں نہ سوچے کبھی اور بس یہ دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ بس میں اپنے شوہر کے لیے سجوں اللہ بس میں اپنے شوہر کے لیے مجھ سے زیادہ حسین اور کوئی نہ ہو اللہ مجھے ایسا بنا دے کہ میرا شوہر کسی اور کو نہ دیکھے اور میرا شوہر مجھ کو اتنا اچھا لگے کہ اللہ میں کسی مرد کو نظر اٹھا کے بھی نہ دیکھوں کوئی مجھ کو اچھا نہ لگے بس میں اپنے شوہر ہی کی امیجنیشن کی زینت بنوں اس کے بستر کی زینت بنوں اور اس کے جذبات کی تسکین کا سہارا بنوں اور ذریعہ بنوں اور مجھے کچھ نہیں چاہیے میرے رب اللہ ہماری پاکی کی حفاظت فرمائے اس لیے کہ عورت بہت مظلوم ہے سچی بات اتنا ظلم ہے عورت پہ انسان کے لٹرلی میں تو رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں کبھی انسان ڈیلیبریٹلی تو نہیں پڑھتا لیکن کبھی نظر پڑی جاتی ہے ان چیزوں پہ نا ایسے آرٹیکلس آئی جاتے ہیں کیا حال ہے گھروں کے اندر محفوظ نہیں ہے چھ چھ مہینے کی بچیاں محفوظ نہیں ہیں نیو بورن محفوظ نہیں ہیں نعوذ باللہ 80 سال کی عورتیں وہ جو کہ وینٹیلیٹرس پر پڑی ہیں وہ محفوظ نہیں ہیں ایک لڑکی جو وینٹیلیٹر پر پڑی ہے بالکل ویجیٹیٹو اسٹیٹ کے اندر ہے وہ پریگننٹ ہو گئی اس نے بچہ ڈیلیور کر دیا وہ جو اٹینڈنٹ تھا اللہ جانے کیا کچھ اس کے ساتھ معاملہ ہوتا رہا تو پتہ انسان کی روح کانپتی ہے کہ نہیں تو ہم ایک دوسرے کی عزت کی حفاظت کریں نا اور مردوں کو اللہ نے ان کو قوام بنایا محافظ بنایا ہے کیسے بھیڑیے بن گئے ہیں کیا ماحول ہے جو ان کو ایسا بنا رہا ہے کدھر گئی ان کی وہ پاکیزہ فطرت کدھر گئے یوسف ہمارے آج کے دور کے کدھر ہے موسیٰ ہمارے دور کے کہاں ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی مرد جو کنواری لڑکی سے زیادہ حیادار تھے کہاں ہیں عثمان کا نام لینے والے اشدہم فی الحیا کے حیا میں سب سے زیادہ جو شدید ہیں وہ عثمان رضی اللہ عنہ ہیں کہ فرشتے بھی ان سے حیا کیا کرتے تھے کہاں ہیں اللہ کے بندے اللہ حیا کرتا ہے تو کہاں مردوں میں حیا چلی گئی بہادری کے نام پہ اور بہت زیادہ میچو بننے کے نام پہ حیا چھوڑ دی انہوں نے کہ جو جتنا بڑا ہیرو ہوگا جو جتنا بڑا کسی فائٹر پائلٹ کا فائٹر ایروپلین کا پائلٹ ہوگا اتنا بدتمیز اور بے حیا اور عورتوں کو گھورنے والا اور فلرٹ کرنے والا ہوگا یہ تو کوئی معیار نہیں ہے بہادری کا یا اعلیٰ ہونے کا تو لہٰذا وہ سب بتا کر اب چوتھے درجے پر کس کس کی اب پھر دوبارہ دہرائیے
सबसे पहले किसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी? गवर्नमेंट, देन सोसाइटी एट लार्ज, नंबर तीन मर्दों की, नंबर चार अब औरतों की रिस्पॉन्सिबिलिटी बताई जा रही है मेरी और आपकी। वकुल लिल मोमिनात, कौन कह रहा है? कौन कह रहा है? अल्लाह। कौन है वो? मेरा रब, मेरा मालिक, मेरा खालिक, मुझसे मोहब्बत करने वाला, मेरा वली। किससे कहलवा रहा है? मेरे प्यारे नबी से। अल्लाह पाक नबी पाक से कहलवा रहा है अपने पाक कलाम के अंदर कि मेरी पाक बंदियों से कह दीजिए मैं और आप इंशाल्लाह और हमारी बेटियां और हमारी बहनें और हमारी नस्लें। वकुल लिल मोमिनात, और कह दीजिए ए नबी मोमिन मोमिन औरतों से यगदुन मिन अबसारिहिन, कि अपनी नजरें बचा के रखें। कौन सी नजरें? इन लस्ट की, हविस की, लालच की नजर ना डालें गैर महरम मर्द के ऊपर, ना जीते जाते मर्द के ऊपर, और ना उसकी तस्वीर के ऊपर, और ना जो टीवी पर नजर आ रहा है उस पर, ना शरीफ मर्द को नजर भर के ज्यादा देखें और बदमाश को तो बिल्कुल ही ना देखें। तो ये नहीं कहा अल्लाह ने कि बस बदमाश को ना देखें और शरीफों को देखती रहे। कितना अच्छा दर्स देते हैं, इतना अच्छा बोलते हैं, कितने अच्छे इस्लामिक टीचर हैं और देख रहे हैं, ख्वाब देख रहे हैं। नहीं, यगदुन मिन अबसारे हैं। अगर टेम्पटेशन है दिल में कुछ चीज महसूस हो रही है किसी इस्लामिक स्कॉलर को देख के, नहीं देखें। और बहुत सारी औरतें हैं जो कि दर्ज दे रही हैं औरतों की बात सुन लें, अगर मर्द की शक्ल देखकर या मर्द की आवाज सुन के दिल में शैतान गुदगुदी कर रहा है तो मत अपने आप को इस फितने के अंदर मुब्तला करें बल्कि छोड़ दें। यगदुन्ना मिन अबसारिहिन, अपनी नजरें बचा के रखें, और यहफज़ना फुरूजहुन, और अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करें। और आगे मजीद एडिशनल रिस्पॉन्सिबिलिटी दी जा रही है, यहां तक तो मर्द औरत की बिल्कुल इक्वल रिस्पॉन्सिबिलिटी। अब आगे क्या जिम्मेदारी दी जा रही है? जीनत छुपाने की। क्यों? इसलिए कि औरत बहुत खूबसूरत है, मर्द कम खूबसूरत है। आमतौर पर जानवरों के अंदर मेल ज्यादा खूबसूरत रंगीन होता है लेकिन इंसानों में औरत ज्यादा खूबसूरत है, और वो जीनत का शौक भी रखती है। बिल्कुल करे जीनत, अल्लाह ने उसके लिए जीनत उतारी है, सोना रेशम मेरे आपके लिए पैदा कर दिया, मेकअप लिपस्टिक अच्छे कपड़े चूड़ियां अल्हम्दुलिल्लाह झुमके और पायल और पाजेब और सब चीज मेरे आपके लिए है। इतना कहा कि बस वहां खाली एक्सपोज करें जहां अल्लाह ने कहा, वहां नहीं करें जहां अल्लाह ने रोक दिया। क्यों कहा? इसलिए कि औरत के अंदर एक ख्वाहिश है टेम्प्ट करने की और औरत के अंदर ख्वाहिश है एक्सपोज करने की। ये बताएं बड़ी बड़ी पार्टीज होती हैं और मर्द क्या लिबास पहनते हैं? चेहरे की टिकिया और इतने हाथ नजर आ रहे होते हैं, होता है कि नहीं? उनकी टाई यहां से बंधी हुई होती, पूरे ढके हुए होते, और खवातीन कितना कुछ उन्होंने दिखाया बहुत है। कभी मर्दों को तो देखा नहीं हमने मिनी स्कर्ट या हॉल्टर पहने हुए। अब खैर अब जमाना बदल रहा है, अब कुछ का कुछ हो रहा है, जेंडर फ्लूइडिटी जिसको कहते हैं, लेकिन भारत होता आमतौर पर यह है। तो औरत में टेंडेंसी है कपड़े उतारने की, अपना जिस्म दिखाती है, तो उसको कॉन्शियस किया कि नहीं करना। वला युबदी ना जीनता हूं, और अपना बनाव सिंगार ना दिखाएं सिवाय उसके जो कि खुद ही जाहिर हो जाए, और अपनी सीनों पर अपनी ओढ़नियों के आंचल डाले रखें। ये घर के अंदर भी होना चाहिए कि औरतें अपने सीने को ढांक के रखें। वला युबदी ना जीनता हूं, और अपने बनाव सिंगार को जाहिर ना करें मगर इन लोगों के सामने। कौन है वो? शौहर, बाप, शौहरों के बाप, अपने बेटे, शौहरों के यानी सौतेले बेटे, भाई, भाइयों के बेटे यानी भतीजे, बहनों के बेटे यानी भांजे, अपने मेलजोल यानी अच्छी शरीफ औरतें, अपने ममलूक, ये तो कैटेगरी है ही नहीं अब गुलामों की, और वो जेर दस्त मर्द जो किसी और किस्म की गर्ज ना रखते हों, यानी ऐसे मर्द जो कि बेहद बूढ़े हैं या वो घर के पुराने खानदानी नौकर हैं, कभी घर की औरतों को नजर उठा के नहीं देखते और घर में कभी कभी उनका आना जाना किचन वगैरह तक रहता है, तो ठीक है उनकी थोड़ी सी रिलैक्सेशन है। अब इतफ़लिल्लज़ीन लम यज़हरु अला अवरातिन निसा, और जो बच्चे औरतों के पोशीदा बातों से अभी वाकिफ ना हो, इसने एज नहीं बताई, ये नहीं कहा 12 साल 13 साल 15 साल। अगर कोई 8-9 साल का भी लड़का है और नाउज़ुबिल्ला एक्सपोजर की वजह से उसको औरतों के छुपे मामला का सब पता चल गया, सेक्सुअल चीजों के बारे में आगाह हो गया, स्कूल में उसको सारी सेक्स एजुकेशन दे दी गई और सब तस्वीरें दिखा दी गई कि कैसे ये मामला किया जाता है, तो उससे भी मुहतात रहना है। वला यद्रिबना बिअर्जुलिहिन्ना लियुलिमा मा युख्फीना मिन ज़ीनतिहिन, और अपने पांव जमीन पर मारती ना चलें कि अपनी वो जीनत जो उन्होंने छुपा रखी हो उसका लोगों को इल्म हो जाए। एक्चुअली बात यह है कि औरत होने के नाते बाज़ दफा हमें खुद अपनी अहमियत और अपनी कशिश का अंदाजा नहीं हो पाता। हम कहते हैं सो व्हाट, इसमें से क्या फर्क पड़ता है, तो शायरी उठा के पढ़ लें,
और ख़ासतौर पर जो उर्दू शायरी है बड़ी रंगीन बड़ी रोमांटिक है, चूड़ियों की छनक और झुमके का हिलना और झूमर का चमकना और पाजेब का पैरों के अंदर बजना, इससे मर्दों के दिलों पर बिजलियाँ गिर जाती हैं। तो अपनी अहमियत को समझें। अल्लाह ने कहा कि जो तुम्हारी जीनत है उसकी भी आवाज़ मर्दों तक ना जाओ, वो डिस्ट्रैक्ट हो जाएंगे, तुम्हारी ज़ात की तरफ तवज्जो आ जाएगी और मोमिन औरत होने के नाते तुमको ये गैर नापसंदीदा तवज्जो अच्छी नहीं लगेगी तुमको। तो लिहाजा ये जूती की टिक टिक या जेवर की छनकार ये भी ना करो। इसी में ये चीज़ भी शामिल है कि खुशबू तेज़ लगाकर बाहर नहीं जाना चाहिए कि मर्दों को वो खुशबू भी पहुँच जाए। और जो कसूर हो गया वो हो गया। व तूबू इलल्लाही जमीअन अय्युहल मोमिनून, ए मोमिनो सब मिलकर अल्लाह के हुजूर तौबा करो, लअल्लकुम तुफ्लिहून, तवक्को है कि तुम फलाह पाओगे। तो औरत और मर्द के दरमियान अल्लाह ने एक बावकार ग्रेसफुल इंटरेक्शन का तरीका बता दिया। ये अल्लाह ताला ने तरीका हमको दे दिया ताकि एक दूसरे के लिए आजमाइश ना बने, ना औरतों की वजह से मर्दों के करियर बर्बाद हों और ना मर्दों की वजह से औरतों के करियर बर्बाद हों। दोनों की इज्जत इम्पॉर्टेंट है, मर्द की भी और औरत की भी, दोनों के अपने अपने मामला जो हैं वो महफूज हो जाएंगे। तो एक ग्रेसफुल तरीका है, ये बड़ा मिश्योर तरीका है और एक अच्छे माशरे में संजीदा माशरे में सिविलाइज सोसाइटी के अंदर इस तरह का डिसिप्लिन होना ही चाहिए। इस सोशली रिस्पॉन्सिबल बिहेवियर, इसमें कोई जेंडर का ताल्लुक नहीं है कि वो करें वो ना करें, नहीं, हम खुद अपनी फितरत को देख लें और हमें ये बात समझ में आ जाएगी कि ये चीज़ें तो होनी ही चाहिए। और जब ये नहीं इनको मानते तो फिर अपनी तरफ से तजर्बे करते हैं, कभी एक एक्सट्रीम पर कभी दूसरी एक्सट्रीम पर जाते हैं और उसके बाद फिर कितने ही घराने जो हैं वो तबाह होते चले जाते हैं, जो कि आज भी हम देख रहे हैं कि फलाह नहीं है, फलाह आएगी ही नहीं जब तक ये लौट कर इसकी तरफ नहीं आएंगे, अल्लाह के कलाम की तरफ। अब एक और तरीका माशरे की तथहीर का, पाक साफ रखने का, कि लोगों को अनमैरिड नहीं छोड़ो माशरे के अंदर, शादियां कर दिया करो मुनासिब वक्त पर। व अनकहुल अयामा मिनकुम वस्सालिहीन मिन इबादिकुम व इमाइकुम, और तुम्हें से जो लोग मुजर्रद हों अपने लौंडी गुलाम और तुम्हारे लौंडी गुलामों में से जो सालेह हों उनके निकाह कर दो, और अगर वो गरीब हों तो अल्लाह अपने फजल से उनको गनी कर देगा, अल्लाह बड़ी वसत वाला और हलीम है। और जो निकाह का मौका ना पाएं उनको चाहिए इफ्फत माँ भी इख्तियार करें, यहाँ तक कि अल्लाह अपने फजल से उनको गनी कर दे। तो लिहाजा बात यह की जा रही है कि शादियों को डिले नहीं करना चाहिए, वरना इससे भी खराबियां पैदा होती हैं। और हदीस में आता है कि अगर कोई रिश्ता आए ये तुम्हारी बेटी या बहन के लिए और तुम उस लड़के के अखलाक से और दीन से मुतमईन हो तो निकाह कर दो। तो लिहाजा बाकी किस्मत है, कितना पैसा और क्या होना है वो सब अल्लाह मालिक है, वो तो होगा, तुम्हें देखने की क्या चीज है, दीन देखो अखलाक देखो। अब आगे मुकातिबत का कानून आ रहा है। मुकातिबत क्या, कि कोई गुलाम अपने मालिक से ये कहता था कि मैं इतनी रकम कमाकर आपको दूंगा और आप मुझको आजाद कर दीजिएगा। इसी से हमें अंदाजा हो रहा है कि इस्लाम ने किस तरह स्लेवरी को रफ्ता रफ्ता लिक्विडेट किया। ये पहले ये चीज नहीं थी, इस्लाम ने ये कानून मुकातिबत इंट्रोड्यूस किया। والذين يبتغون الكتاب مما ملكت ايمانكم فكاتبوهم, और तुम्हारे ममलूकों में जो मुकातिबत की दरख्वास्त करें उनसे मुकातिबत कर लो, अगर तुमको मालूम हो कि उनके अंदर भलाई है और उनको उस माल में से दो जो अल्लाह ने तुमको दिया है। अब एक और कैटेगरी औरतों की, अल्लाह ने मलका सबा के किरदार से लेकर और कनीज और लॉन्डी से लेकर और ये कैटेगरी तक कुरान में औरतों के बयान कर दी, जो कि समझे सबसे ज्यादा गिरी पड़ी कैटेगरी समझी जाती है, जिसको कि तवाइफ कहा जाता है, प्रोस्टिट्यूट्स। तो ये प्रोस्टिट्यूशन में कौन करवाता है, प्रोस्टिट्यूशन कौन करवाता है, गैंग्स पूरे पूरे बने, मॉडर्न स्लेवरी की एक ये भी एक शक्ल है दुनिया के अंदर, पूरे पूरे गैंग्स हैं औरतों और बच्चों को एक्सप्लॉयट करते हैं और उनसे ये काम करवाते हैं। हमारे यहाँ देखें जो डबल स्टैंडर्ड्स हैं कि जो नाच रही है वो तो बहुत बुरी औरत है, और जो नाच देख रहे बैठा हुआ वो कैसा है, वो तो बड़ा अच्छा है, बड़ा पाक है। जो फिल्मों के अंदर नाच रही है गा रही है वो तो कहते हैं गंदी, और जो फिल्में देख रहे हैं वो कैसे हैं, सोचे ना। तो ये डबल स्टैंडर्ड्स क्यों हैं? तो अल्लाह का यहाँ पर रुख देखें गुस्से का किसकी तरफ है। उस जमाने में कुछ लोग थे कि जो कनीजें ले लिया करते थे और कनीजों से पेशा करवाया करते थे। अल्लाह ताला किस कदर तरस और रहम और हमदर्दी और मोहब्बत के साथ इन ख़वातीन की तरफ मुखातिब हो रहा है और उनके अल्लाह ताला उनके हुकूक का दिफा कर रहा है
उनके बिहाफ पर मर्दों से खिताब कर रहा है अल्लाह ताला कि तुम बाज आ जाओ इस गंदे पेशे से, वला तुकरिहु फतयातिकुम अलल बिगा, और अपनी लौंडियों को अपने दुनियावी फायदों की खातिर कहबा गरी पर मजबूर, यानी प्रोस्टिट्यूशन पर मजबूर नहीं करो। किससे बात कर रहा है अल्लाह? मर्दों से। ऑन हूज बिहाफ? औरत। कौन सी औरत? बेगम साहब? नहीं, वो बेचारी औरत जो मजबूर खिलौना बन गई। कोई औरत अपनी मर्जी से जिस्म फरोशी का पेशा इख्तियार कर नहीं सकती, उसकी नेचर के खिलाफ है, जुल्म है उसके ऊपर, सितम है उसके ऊपर। तो अल्लाह ताला कैसे जुल्म कबूल कर सकता है, कैसे जुल्म बर्दाश्त कर सकता है? इस्लाम तो अदल कायम करने आया है, जुल्म मिटाने आया, किसी कैटेगरी को नहीं छोड़ा। तो कहा कि अरद ना तहसन लितबतहु अरद अल हयात दुनिया, और तुम दुनियावी फायदों के लिए उनको तुम कहबागारी प्रोस्टिट्यूशन पे मजबूर मत करो, जबकि वो खुद पाक दामन रहना चाहती हों। वह मैं युकरे हुन, और जो को उनको मजबूर करे, फइन्नल्लाह मिन बादी इकराहिहिन, तो अल्लाह उनके इस जबर के बाद क्या है उन औरतों के लिए? गफूर रहीम, गफूर रहीम है। और किस पर गुस्सा करेगा अल्लाह? उन मर्दों पर जिन्होंने ये हरकतें करवाई, जो बाजार की रौनक थे, वो अल्लाह के आगे जवाब देंगे। وَلَقَدْ أَنزَلْنَا إِلَيْكُمْ آيَاتٍ مُبَيِّنَاتٍ وَمَثَلًا مِنَ الَّذِينَ خَلَوْا مِن قَبْلِكُمْ وَمَوْعِظَةً لِّلْمُتَّقِينَ, हमने साफ साफ हिदायत देने वाली आयात तुम्हारे पास भेज दी हैं, और उन कौमों की इबरतनाक मिसालें भी हम तुम्हारे सामने पेश कर चुके जो तुमसे पहले गुजरी हैं, और वो नसीहतें हमने कर दी हैं जो कि मुत्तकियों के लिए होती हैं। अभी नसीहतों पर क्यों अमल करो? क्यों? अल्लाह की खातिर, अल्लाह की खातिर जो मेरा आपका रब है, जिसके सामने खड़े होकर हमें हिसाब देना है, सब वहीं पर खड़े होंगे। अल्लाह से नूर मांगे, अल्लाह से हिदायत का नूर मांगे, नेकियों का नूर मांगे, हया का, इंसाफ का, अदल का नूर मांगे, इसलिए कि हर खैर, हर नूर, हर भलाई का सरचश्मा कौन है? अल्लाह। अल्लाहु नूरु समावाति वल अर्द, अल्लाह आसमान और जमीन का नूर है। उसके बगैर तो जहालत के और जुल्म के अंधेरे ही अंधेरे हैं। और शैतान ने क्या सुझा दिया कि मेरे पीछे चलो तो रोशनी होगी, लिबरल होगे, एनलाइटेंड मॉडरेशन आएगी, और तुम्हारी अकलें रोशन हो जाएंगी। और कहा कि अल्लाह के अहकामात पे अमल करोगे तो जिंदगी गमों के, दुखों के अंधेरों में डूब जाएगी। कितना धोखा दिया! अल्लाह नूर है, शैतान नहीं। अल्लाह नूर समावाति वल अर्द, अल्लाह आसमान और जमीन का नूर है। कायनात में उसके नूर की मिसाल ऐसी है जैसे कि ताक में चिराग रखा हो, चिराग एक फानूस में हो, फानूस का हाल ही जैसे कि मोती उसकी तरह चमकता हुआ तारा, और वो चिराग जैतून के एक ऐसे मुबारक दरख्त के तेल से रोशन किया जाता हो जो ना शर्की ना गर्बी, जिसका तेल आप या भड़का पड़ता हो चाहे आप उसको ना लगे। इसी तरह रोशनी पर रोशनी बढ़ने के तमाम असबाब जमा हो गए। अल्लाह अपने नूर की तरफ जिसकी चाहता है रहनुमाई करता है, और वो लोगों को मिसालों से बात समझाता है, और वो हर चीज से खूब वाकिफ है। अल्लाह ताला से दुआ करें, अल्लाहुम्मा जाल फी कल्बी नूरा वफी बसरी नूरा वफी समई नूरा। अल्लाह ताला चारों तरफ बस नूर ही नूर कर दे, मेरे दिल में, मेरी समात, मेरी बसारत, मेरे बालों, मेरी खाल, दाएं बाएं, आगे पीछे, ऊपर नीचे। अल्लाहुम्मा जाल फी कल्बी नूरा, अल्लाह मेरे दिल में नूर पैदा कर दे। अल्लाहुम्मा आतिनी नूरा, अल्लाह ताला हम मुझको नूर अता फरमा दे। और अल्लाह ताला हमें वही के नूर से फैजियाब होने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह पूरे माशरे को, पूरे मुमालिक को, पूरी दुनिया को अल्लाह ताला अपने अहकामात, अपनी हिदायत, अपनी किताब के नूर में ले आए, और अल्लाह ताला हमें इस नूर को फैलाने में अपना हिस्सा डालने वाला बनाए। अल्लाह ताला हमको छोटे छोटे चलते फिरते छोटे छोटे चिराग बना दे, जहां जाएं अपने हाल हुलिये से, अपने आदात, अपने तौर तरीके, अपनी स्पीच से हम इस्लाम की रोशनी फैलाते चले जाएं। देखिए, इंसानियत मुंतजर है, इंसानियत बहुत दुखी है, इंसानियत बहुत मजलूम है। वो किसी का इंतजार कर रहे हैं कि कोई सेवियर आ जाए और उनको बचाए और राह दिखाए। इस मौके को हाथ से जाने ना दें। उस चिड़िया की तरह इब्राहिम अलैहिस्सलाम के किस्से में जिसकी बात आती है कि सारे जानवर मिलकर इब्राहिम अलैहिस्सलाम को जलाने के लिए जो आग बनाई गई थी उसको बुझाने की कोशिश करने लग गए। एक चिड़िया छोटी सी अपने चोंच में पानी लेकर चली, लोग हंसने लग गए जानवर उसके ऊपर कि तुम्हारे इस चोंच के पानी से इतना बड़ा अलाव बुझ जाएगा क्या? तो उसने कहा, कोई बात नहीं, बुझता या नहीं बुझता मुझको नहीं पता, लेकिन मैं ये चाहती हूँ कयामत के दिन मेरा नाम आग बुझाने वालों में लिखा जाए, आग भड़काने वालों में नहीं।
तो हमें कोई दावा नहीं है कि हम कोई तब्दीली ले आएंगे, लेकिन अल्लाह के यहाँ हम इस जुल्म और इस सितम और इस बेहयाई, इस फहाशी और इस जना की आग बुझाने वालों में अपना नाम लिखवाना चाहती हैं। जिद ना बनाएं इसको, ये कोई मैन वर्सेस वुमन, गॉड वर्सेस ह्यूमन नहीं है, इसको ना बनाएं, ये पर्सनल ईगो का इशू नहीं बनाएं। प्लीज लुक एट द ब्रॉडर पिक्चर, प्लीज आप फैक्ट्स एंड फिगर्स देखें और आप देखें स्टेटिस्टिक्स क्या बता रहे हैं हमको। प्लीज़ हम अपने दिमाग को खोलें, इस कुरान के नूर से अपने अकलों को मुनव्वर करें, ये इल्म हासिल करें और फैलाएं, और फिर इस नूर को लेकर और दुनिया में जहाँ जहाँ तक ले जा सकते हैं ले जाएं। वयज़रिबुल्लाहुल अम्साला लिन्नास, अल्लाह लोगों को मिसालों से बात समझाता है। वल्लाहु बिकुल्ली शैइन अलीम, और वह हर चीज़ से खूब वाकिफ़ है। उसके नूर की तरफ हिदायत पाने वाले उन घरों में पाए जाते हैं जिन्हें बुलंद करने का और जिनमें अपने अपने नाम की याद का अल्लाह ने इज़्ज़त दे दिया है। उनमें ऐसे लोग सुबह शाम उसकी तस्बीह करते हैं जिन्हें तिजारत और खरीदो फरोख अल्लाह की याद से और इकामत नमाज और अदाए ज़कात से गाफिल नहीं करती। यखाफून, डरते रहते हैं। यौमन, उस दिन से। ततकल्लबु फीहिल कुलूबु वल अबसार, जिस दिन के दिल उलट जाएंगे और दीदे पथरा जाने की नौबत आ जाएगी। और ये सब कुछ इसलिए करते हैं ताकि अल्लाह उनके बेहतरीन आमाल की जजा उनको दे और मजीद अपने फजल से नवाजे। वल्लाहु यरज़ुकु मन यशाउ बिगैरि हिसाब, अल्लाह जिसको चाहता है बेहिसाब अता करता है। अल्लाह ताला हमको बेहिसाब नेकियों की तौफीक अता फरमा दे, अल्लाह बेहिसाब हमको अजर दे, अल्लाह हमसे खूब खूब अपने दीन की तबलीग का काम ले ले। इसके बरक्स कौन लोग हैं? वल्लदीना कफरू, इसके बरक्स जिन्होंने कुफर किया, उनके आमाल की मिसाल ऐसी है जैसे बेदश्तो आप में सराब मिराज के प्यासा उसको पानी समझे हुए था, लेकिन जब वहां पहुंचा तो कुछ भी ना पाया, वहां उसने अल्लाह को मौजूद पाया जिसने उसका पूरा पूरा हिसाब चुका दिया। और अल्लाह को हिसाब लेते कुछ देर नहीं लगती। या फिर उसकी मिसाल ऐसी है जैसे गहरे समंदर में अंधेरा के ऊपर एक मौज छाई हुई है, उस पर एक और मौज और उसके ऊपर बादल ज़ुलमातुन बादुहा फौका बाद, तारीख पर तारीखी मुसल्लत है, ना अपने घर के माहौल में कभी हिदायत मिली, ना हया घर में देखी, और ना कभी हिदायत का कोई लफ्ज़ कानों पर घर में पड़ा, ना माशरे में, ना स्कूल में, ना अपनी सोशल लाइफ, ना अपनी कंपनी में, ना किसी ऐसी सोहबत ऐसी मजलिस में जाने का इत्तेफाक हुआ कि जहां अल्लाह का कलाम सुनाया जाता था, कुछ भी ना मिला। इज़ा अख़रजा यदहु लम यकद यराहा, आदमी अपना हाथ निकाले उसको भी ना देख पाए। यानी जब कुरान का नूर नहीं होता, फितरत का नूर नहीं होता, इंसान अपने आप को नहीं पहचान पाता, हैवान बन जाता है, जानवर बन जाता है, बिल्कुल जानवरों से रहनुमाई लेने लगता है। कहते हैं बर्ड्स एंड बीज डू इट, वो कहते हैं कि जानवर कौन सी शादी करते हैं, जानवर कौन सा लिबास पहनते हैं, जानवर को रहनुमा बना लेता है और अल्लाह को रहनुमा, अल्लाह को हादी नहीं बनाता। अपने आप को भूल जाता है कि मैं निरा हैवान नहीं हूं, बल्कि अपने आप को जानवर ही बना लेता है, खुद ही अपने आप को भूल गया। लम यकद यराहा, अपना हाथ नजर नहीं आ रहा। जैसे अल्लाह ने नूर ना बख्शा, उसके लिए कोई नूर नहीं। अल्लाह हमें से अपनी पनाह में रखे। क्या तुम देखते नहीं हो? अलम तरा अन्नल्लाह युसब्बिहु लहु मन फिस समावाति वल अर्दि वत्तैरु साफ्फात कुल्लुन कद अलिमा सलातहु वतस्बीहहु वल्लाहु अलीमुम बिमा यफ़अलून। क्या तुम देखते नहीं हो? अल्लाह की तस्बीह कर रहे हैं वो सब जो आसमानों और जमीन में हैं, और वो परिंदे जो पर फैलाए उड़ रहे हैं, हर एक अपनी नमाज और तस्बीह का तरीका जानता है। ये सब कुछ जो कुछ करते हैं अल्लाह उसे बाखबर है, और ये सब जो कुछ करते हैं अल्लाह उसे बाखबर है। आसमानों और जमीन की बादशाही अल्लाह ही के लिए है और उसी की तरफ सबको पलटना है। तो जब हम कभी परिंदों को देखें तो याद करें कि चूं चूं काएं काएं जो टैटें जो कर रहे हैं अल्लाह की तस्बीह भी कर रहे हैं साथ साथ। कोयल कूक रही है ना, आजकल बहुत कोयल की कूक सुनाई देती है, अल्लाह की तस्बीह कर रही है। तो हम भी सुभान अल्लाह पढ़ लिया करें ताकि कायनात के साथ सिंक्रनाइज हो जाएं, हम आहंग हो जाएं। सारी कायनात मुस्लिम है तो हम काफिर बनकर ऑड वन आउट क्यों बने, फसाद क्यों क्रिएट करें? अलम तरा अन्नल्लाह युज़्ज़ी सहाबा, क्या तुम देखते नहीं? अल्लाह बादल को आहिस्ता आहिस्ता चलाता है, फिर उसके टुकड़ों को बाहम जोड़ता है, फिर समेट कर एक कसीब अबर बना देता है, फिर तुम देखते हो उसके खौल में से बारिश के कतरे टपकते चले आते हैं। हमारा मामला ये है ना, आयतें सुनते हैं सुनते हैं सुनते हैं,
दिल पर असर करती हैं करती हैं करती हैं, फिर याद आती हैं आती हैं आती हैं, फिर वो याद और वो आयात, फिर वो आहिस्ता आहिस्ता अमल में कन्वर्ट होना शुरू होता है और फिर खैर हमसे बरसना टपकना जाहिर होना शुरू हो जाता है नेकियों की शक्ल में। वो ينزل من السماء من جبال فيها من برد فيصيب به من يشاء ويصرف عن من يشاء, और वो आसमान से उन पहाड़ों के बदौलत जो उसमें बुलंद हैं ओले बरसाता है, फिर जिसे चाहता है उनका नुकसान पहुंचाता है और जिसे चाहता है उनसे बचा लेता है। उसकी बिजली की चमक नगाहों को खीरा किए देती है, रात और दिन का उलट फेर वही कर रहा है, उसमें एक सबक है आंखों वालों के लिए। और अल्लाह ने हर जानदार को एक तरह के पानी से पैदा किया, कोई पेट के बल चल रहा है जैसे क्रीपर्स हैं, तो कोई दो टांगों पर जैसे इंसान है, कोई चार टांगों पर जैसे चौपाए हैं। जो कुछ वो चाहता है पैदा करता है, मिलीपीट सेंटीपीट उसी ने पैदा किया, 100 टांगे किसी के 1000 टांगे। इन अल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर, वो हर चीज पर कादिर है। لقد انزلنا آيات مبينات, हमने साफ साफ हकीकत बताने वाली आयात नाजिल कर दी हैं। والله يهدي من يشاء الى صراط مستقيم, आगे सिरात मुस्तकीम की तरफ हिदायत अल्लाह ही जिसको चाहता है देता है, तो चाहे कि अल्लाह हमें हिदायत दे अल्लाह देगा। ويقول آمنا بالله وبالرسول, ये लोग कहते हैं हम ईमान लाए अल्लाह और रसूल पर और हमने इताअत कबूल करी, मगर उसके बाद उनमें से एक गुरोह इताअत से मुंह मोड़ जाता है। ऐसे लोग हरगिज़ मोमिन नहीं हैं। जब इनको बुलाया जाता है अल्लाह और उसके रसूल की तरफ ताकि रसूल उनके आपस के मुकदमों का फैसला करें, तो उनमें से एक फरीक कतरा जाता है। अलबत्ता अगर हक उनकी मवाफिकत में हो तो रसूल के पास बड़े इताअत केश बनकर आ जाते हैं। क्या उनके दिलों को मुनाफिकत का रोग लगा हुआ है, या ये शक में पड़े हैं, या उनको ये खौफ है कि अल्लाह और उसका रसूल इन पर जुल्म करेगा। बल उलैका हुमुल ज़ालिमून, असल बात ये है कि जालिम तो ये खुद हैं, यानी कि जो अल्लाह के अहकामात को जालिमाना करार देते हैं या पिक एंड चूज करते हैं, जबान से दावा करते हैं मुसलमान हैं और अहकामात को नहीं मानते, तो ये तो मुनाफिकत है। और फिर अल्लाह को जालिम कह देते हैं और इंसानों को अपना रहनुमा बना लेते हैं, खूब एक्सप्लॉइट होते हैं इंसानों के हाथों। फरमाया बल उलैका हुमुल ज़ालिमून, ये तो खुद ही जालिम है। ईमान लाने वालों का काम तो ये है कि जब वो अल्लाह और रसूल की तरफ बुलाए जाएं ताकि रसूल उनके मुकदमे का फैसला करे, तो वो कहते हैं, क्या कहते हैं, समयना व अताना, हमने सुना और इताअत की, व उलैका हुमुल मुफ्लिहून, ऐसे ही लोग फलाह पाने वाले हैं। وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ, और जो अल्लाह और रसूल की इताअत करे, وَيَخْشَ اللَّهَ, और अल्लाह से डरे, وَيَتَّقْهِ, और उसका तक्वा इख्तियार करे, فَأُولَئِكَ هُمُ الْفَائِزُونَ, तो वही तो कामयाब होने वाले हैं। ये मुनाफिक अल्लाह के नाम से कड़ी कड़ी कस्में खाकर कहते हैं कि अगर आप हुक्म दें तो हम घरों से निकल खड़े हों, इनसे कहो कस्में ना खाओ, तुम्हारी इताअत का हाल मालूम है, तुम्हारे करतूतों से अल्लाह बेखबर नहीं है, कहो अल्लाह के मुती बनो और रसूल के ताबे फरमान बनो, तो हमसे क्या कहा जाए, नाते ना पढ़ो, ऊंचे ऊंचे दावे ना करो नातों के अंदर, रसूल के मोहब्बत के दावे और बातें और वादे अमल करके दिखाओ, अमल करके। लेकिन अगर फ़ैन तवल्लव, लेकिन अगर तुम मुंह फेरते हो तो समझ लो रसूल पर जिस फर्ज का बार रखा गया उसका वो जिम्मेदार है और तुम पर जिस फर्ज का बार डाला गया उसके जिम्मेदार तुम। وَإِن تُطِيعُوهُ, अगर तुम उसकी इताअत करोगे, कौन है ये हु, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तहतदू, तो हिदायत पाओगे, नहीं करोगे इताअत नहीं हिदायत पाओगे, बातें बनाते रहो, बातों से कोई जन्नत में नहीं जाता, अमल से जाता है, ईमान से जाता है। وَمَا عَلَى الرَّسُولِ إِلَّا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ, वरना रसूल की जिम्मेदारी इससे ज्यादा कुछ नहीं कि साफ साफ पैगाम पहुँचा दें। अल्लाह ने वादा फरमाया है तुम में से उन लोगों के साथ जो ईमान लाए और नेक अमल करें कि वो उनको इसी तरह जमीन में खलीफा बनाएगा जिस तरह इनसे पहले गुजरे हुए लोगों को बना चुका है, और उनके लिए उनके उस दीन को मजबूत बुनियादों पर कायम कर देगा जैसे अल्लाह ने उनके हक में पसंद किया है, और उनकी मौजूदा हालत खौफ को अमन से बदल देगा। बस वो मेरी बंदगी करें और मेरे साथ किसी को शरीक ना करें, और जो उसके बाद कुफुर करे तो ऐसे ही लोग फासिक हैं। नमाज कायम करो, जकात दो और रसूल की इताअत करो, लअल्लकुम तुरहमून, उम्मीद है तुम पे रहम किया जाएगा,
جو لوگ کفر کر رہے ہیں ان کے متعلق اس غلط فہمی میں نہ رہو کہ وہ زمین میں اللہ کو عاجز کر دیں گے. ان کا ٹھکانہ دوزخ ہے اور بہت برا ٹھکانہ ہے. اے لوگوں جو ایمان لائے ہو, لازم ہے کہ تمہارے مملوک اور تمہارے وہ بچے جو بھی عقل کی حد کو نہیں پہنچے ہیں تین اوقات میں اجازت لے کے تمہارے پاس آیا کریں. ابھی کس کی بات کی جا رہی ہے؟ یہ گھروں کے اندر ایک پروٹوکول قائم کیا جا رہا ہے کہ بیڈ رومز کے اندر بچے جب پیرنٹس بیڈ روم کے اندر ہوں, اسپیشلی تین اوقات جو یہاں آ رہے ہیں, ان میں نوک کیے بغیر پرمیشن لیے بغیر داخل نہ ہوں. وہ کیا ہے؟ من قبل صلاۃ الفجر, صبح کی نماز سے پہلے, اور دوپہر کو جب کہ تم کپڑے اتار کر رکھ دیتے ہو. اس عام طور پہ ہوتا ہے نا, دوپٹے اتار کے ہم سائڈ پہ رکھ دیتی ہیں, مرد اپنے کرتے یا شرٹس وغیرہ اتار کے رکھ دیتے ہیں, یعنی ریلیکس ہو جاتے ہیں. اور پھر ہو سکتا ہے وہ اوقات ہوں جب شوہر بیوی اپنا کوئی معاملہ کرنا چاہیں, اس میں اگر بچے آ جائیں تو بچے بھی امبیرس ہوں گے, ماں باپ بھی بہت زیادہ امبیرس ہوں گے. تو پرائیویسی کی حفاظت کی ہے, تو گھروں کے اندر بھی پرائیویسی کی ایک حد تک سرٹن ٹائمنگز کے اندر اس میں اللہ تعالیٰ نے اس کو محفوظ جگہ قرار دیا ہے. اور تیسرا وقت کیا ہے؟ وَمِن بَعْدِ صَلَاةِ الْعِشَاءِ, اور عشاء کی نماز کے بعد. یہ تین وقت تمہارے لیے پردے کے وقت ہیں. اس کے بعد وہ بلا اجازت آ جائیں تو نہ تم پر گناہ ہے نہ ان پر, تمہیں ایک دوسرے کے پاس بار بار آنا ہی ہوتا ہے. اس لیے اللہ تمہارے لیے اپنے ارشادات کی توضیح فرماتا ہے اور وہ علیم اور حکیم ہے. اور جب تمہارے بچے عقل کی حد کو پہنچ جائیں تو چاہیے اسی طرح اجازت لے کر آیا کریں جس طرح ان کے بڑے اجازت لیتے رہے. اس لیے اللہ اپنی آیات تمہارے سامنے کھولتا ہے اور وہ علیم اور حکیم ہے. اور جو عورتیں جوانی سے گزری بیٹھی ہوں, نکاح کی امیدوار نہ ہوں, اس کی کیا انڈیکیشن ہے بتائیں کہ جوانی چلی گئی اور نکاح کی امید نہیں رہی؟ یہ ہے کہ اگر 50 سال کا آدمی آ کر دادی اماں کہہ دے تو برا نہ لگے, یہ اس کی نشانی. اور میں خیال کوئی عورت شاید ہی کبھی اس عمر کو پہنچتی ہو جب تک اس کا دماغی توازن درست ہے, جب تک تو وہ یہ چاہتی ہے کہ میں اپنے بیٹے کی بہن لگوں, چھوٹی بہن لگوں تو اور بھی اچھا ہے, اور میں اپنے پوتے کی امی لگوں, اور میں اپنی میاں کی بیٹی لگوں. شوق تو سب کو یہی ہوتا ہے اس چیز کا. تو کوئی بات نہیں, 70 سال کی ہو گئی ہیں, بال ڈائی کرتی ہیں اور اپنی کریم شریم لگا کے اپنے آپ کو اچھا سا رکھتی ہیں اور میک اپ کرتی ہیں اور زیور پہنتی ہیں, تو اللہ نے منع تو نہیں کیا. تو جب جوان لگ رہی ہیں, جوان بننے کے ارمان شوق ہیں, تو جوان عورتوں والے احکامات جو ہیں وہ امپلیمنٹ ہوں گے. لیکن بڑھیا پھوس ہو گئی ہیں, بال سفید, آنکھوں سے نظر نہیں آتا, جھریاں, کمر جھک چکی ہے, لاٹھی ٹیک کے چلتی ہیں, مرد نظر ہی نہیں آ رہا, تو خواہش کیا پیدا ہوگی؟ اس کو دیکھ کر کوئی مرد جو ہے بےچارہ ترس کے سوا اور عزت کے سوا کوئی اور جذبہ مرد کے دل میں آتا نہیں. وہ عمر پہنچ جائے تو پھر کیا ہے؟ فرمایا تو اگر وہ اپنی اوپر والی چادر اتار کے رکھ دیں تو کوئی گناہ نہیں, بشرط یہ کہ زینت کی نمائش کرنے والی نہ ہوں, تاہم وہ بھی حیاداری ہی برتیں تو ان کے حق میں اچھا ہے. اللہ سب کو سنتا اور جانتا ہے. کوئی حرج نہیں اگر کوئی اندھا یا لنگڑا یا مریض کسی کے گھر سے کھا لے, اور نہ تمہارے اوپر اس میں کوئی مذائقہ ہے کہ اپنے گھروں سے کھاؤ یا اپنے باپ دادا کے گھروں سے یا ماں نانی بھائیوں بہنوں چچاؤں پھوپھیوں ماموں یا اپنی خالاؤں کے گھروں سے یا ان گھروں سے جن کی کنجیاں تمہاری سپردگی میں ہوں یا اپنے دوستوں کے گھروں سے. اس میں بھی کوئی حرج نہیں کہ تم مل کر کھاؤ یا الگ الگ. البتہ جب گھروں میں داخل ہو تو اپنے لوگوں کو سلام کیا کرو, دعائے خیر اللہ کی طرف سے مقرر فرمائی ہوئی بڑی بابرکت اور پاکیزہ. تو بات کیا ہے کہ سوشلائزنگ سے اللہ منع نہیں کر رہا, بس ان آداب ان اصولوں کو ان احکامات کو پیش نظر رکھو. اور اسلام کو تو سوشلائزنگ بہت اچھی لگتی ہے. اور دوسری بات, سلام ضرور کرنا چاہیے, یہ بڑی بابرکت دعا ہے, اس سے بڑی برکت آتی ہے زندگی کے اندر. گھر میں کبھی لڑائیاں جھگڑے محسوس ہونا, آپ کو کثرت سے سلام شروع کر دیں, فون پر بھی سلام کیا کریں, گھر میں داخل ہوں سلام کریں. کذالک یبین اللہ لکم الآیات لعلکم تعقلون, اسی طرح اللہ تمہارے سامنے آیات بیان کرتا ہے, توقع ہے کہ تم سمجھ بوجھ سے کام لوگے. مومن تو اصل میں وہی ہیں جو اللہ اور اس کے رسول کو دل سے مانیں, اور جب کسی اجتماعی کام کے موقع پر رسول کے ساتھ ہوں تو اس کی اجازت کے بغیر نہ جائیں. جو لوگ آپ سے اجازت مانگتے ہیں وہی اللہ اور رسول کے ماننے والے ہیں. بس جب وہ لوگ کسی کام کے لیے اجازت مانگیں تو اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جس کو آپ چاہیں اجازت دے دیں, اور ایسے لوگوں کے حق میں دعائے مغفرت کریں, اللہ یقیناً غفور اور رحیم ہے. پھر جماعتی نظم سکھایا جا رہا ہے کہ جس کو جو رسپانسبلٹی دی ہے بلا وجہ وہ چھٹی نہ کیا کرے,
अथॉरिटी से पूछे पहले, हायर अथॉरिटी से, और अगर वो अथॉरिटी परमिशन दे तब जाए। और फिर भी दीन के काम की खास तौर पे बात है कि क्यों छोड़कर गए, अपनी पर्सनल नीड को कलेक्टिव नीड के, दीन के नीड के ऊपर तरजीह क्यों दी, तो कहा अल्लाह के रसूल से कि माफी इस्तगफार करें उनके लिए, अल्लाह उनको माफ करे कि अपनी जात को तरजीह क्यों दी इस्लाम के काम पर इन्होंने। ला तजअलु दुआ रसूल बैनकुम का दुआ इबादकुम बादा, मुसलमानों अपने दरमियान रसूल के बुलाने को आपस में एक दूसरे का सा बुलाना मत समझ बैठो, अल्लाह उन लोगों को खूब जानता है जो तुम में से ऐसे हैं एक दूसरे की आड़ लेकर चुपके से सुटक जाते हैं। मुनाफिक करते थे रसूल की हुक्म की खिलाफ वर्जी, रसूल के हुक्म की खिलाफ वर्जी करने वालों को डरना चाहिए वो किसी फितने में गिरफ्तार ना हो जाए या उन पर दर्दनाक अजाब ना आ जाए। अला इन्ना लिल्लाहि मा फिस समावाती वल अर्द قد يعلم ما انتم عليه ويوم يرجعون اليه فينبئهم بما عملوا والله بكل شيء عليم। खबरदार रहो आसमान और जमीन में जो कुछ है अल्लाह का है, तुम जिस रविश पर भी हो अल्लाह उसको जानता है, जिस रोज तुम उसकी तरफ पलटोगे वो तुमको बता देगा तुम क्या कुछ कर आए हो, और वो हर चीज का इल्म रखता है। सूरत फुरकान तिलावत सुनते शुरू करते हैं। تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا। سورة الفرقان بسم الله الرحمن الرحيم। تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا। بہت متبرک بہت بابرکت ہے وہ اللہ وہ ہستی جس نے یہ فرقان اپنے بندے پر نازل کیا تاکہ سارے جہان والوں کے لیے نذیر ہو। دیکھیں بتائیں کس کو برکت اچھی نہیں لگتی, ہم کیسے مبارکباد دیتے ہیں خوشی کے موقع پہ। برکت کیا ہے کہ کوئی چیز اللہ نے ہم کو دی اور اس کا جو فائدہ اللہ نے لکھا تھا وہ بھرپور فائدہ ہم کو مل گیا। और बरकत नाप तोल में नहीं आती, हम कहते खाने में बरकत हो गई, खुशियों में बरकत हो गई, खुशी के मौके पे हम कहते हैं मुबारक मुबारक, ईद मुबारक, शादी मुबारक, तरक्की मुबारक, फिर कुरान मुबारक बहुत मुबारक, जिस हस्ती पर नाजिल हुआ बहुत मुबारक, जिस जगह नाजिल हुआ बहुत मुबारक, जो लेकर आए जिब्रील वो कितने मुबारक, और उस हस्ती का तो कहना ही क्या जिसने के नाजिल किया। तो जो बरकत चाहता है, खुशखबरियां चाहता है, खुशियां चाहता है और मुबारकबादें चाहता है कि क़यामत के दिन जन्नत में और क़यामत के दिन कब्र से उठे तो फरिश्ते मुबारकबाद उसको दें और जन्नत में वो मुबारकबाद उसको दें, तो उसको चाहिए इस किताब से अपना दामन वाबस्ता कर ले, अमल शुरू कर दे। अल्लज़ी लहू मुल्कु समावाती वल अर्द, वो जो जमीन और आसमानों की बादशाही का मालिक है, जिसने किसी को बेटा नहीं बनाया, जिसके साथ बादशाही में कोई शरीक नहीं, जिसने हर चीज को पैदा किया और उसकी एक तकदीर मुकर्रर कर दी। लोगों ने उसको छोड़कर ऐसे माबूद बना लिए जो किसी चीज को पैदा नहीं करते बल्कि खुद पैदा किए जाते हैं, जो अपने लिए किसी भी नफे या नुकसान का इख्तियार नहीं रखते, जो ना मार सकते हैं ना जिला सकते हैं ना मरे को फिर उठा सकते हैं, तो फिर करने का काम क्या है बताएं। अल्लाह की फरमाबरदारी करो ना, किसी के इख्तियार में कुछ नहीं, किसी और को अल्लाह की जगह मत खड़ा करना, किसी और को हाकिम ना बनाना। وقال الذين كفروا, जिन लोगों ने नबी की बात मानने से इनकार कर दिया है वो कहते हैं ये फुरकान एक मन घड़क चीज है जिसे इस शख्स ने आप ही घड़ लिया है और कुछ दूसरे लोगों ने इस काम में इसकी मदद की है, बड़ा जुल्म और सख्त झूठ है जिस पर ये उतर आए हैं। कहते हैं ये पुराने लोगों की लिखी हुई चीजें हैं जिनको ये शख्स नकल कर आता है और वो उसको सुबह शाम सुनाई जाती है। ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनसे कहिए इसे नाजिल किया है उसने जो जमीन और आसमानों का भेद जानता है, ये हकीकत ये है वो बड़ा गफूर और रहीम है।
कहते हैं कि कैसा रसूल है जो खाना खाता है, बाजारों में चलता फिरता है, क्यों ना उसके पास कोई फरिश्ता भेजा गया जो उसके साथ रहता और ना मानने वालों को धमकाता, या और कुछ नहीं तो इसके लिए कोई खजाना ही उतार दिया जाता, इसके पास कोई बाग होता जिससे इत्मीनान के साथ रोजी हासिल करता। यानी पैसा और ईमान इनके ख्याल में हम वजन चीजें थी, सिनोनिमस थी, कि ईमान वालों को पैसे वाला होना चाहिए, कोई जरूरी नहीं। وقال الظالمون ان تتبعون الا رجلا مسحورا, और जालिम कहते हैं तुम लोग एक सहर ज़दा आदमी के पीछे लग गए हो, देखो कैसी अजीब अजीब हुज्जतें ये लोग आपके आगे पेश कर रहे हैं, ऐसे बहके हैं कि कोई ठिकाने की बात इनको सूझती ही नहीं। तबारक अल्लज़ी, बड़ा बाबरकत है वो जो अगर चाहे तो इनकी तजवीज करदा चीजों से भी ज्यादा बढ़ चढ़ कर आपको दे सकता है, एक नहीं बहुत से बाग जिनके नीचे नहरें बहती हों और बड़े बड़े महल। असल बात यह है ये लोग उस घड़ी को चुटला चुके हैं, और वो जो उस घड़ी को चुटलाए उसके लिए हमने भड़कती हुई आग मुहैया कर रखी है, वो जब उनको दूर से देखेगी तो ये उसके गजब और जोश की आवाजें सुनेंगे। ये नहीं कहा कि वो जहन्नम को देखेंगे, क्या कहा? जहन्नम उनको देखेगी। मखलूक है, हवास है, सेंसेस है उसके, बोलती भी है देखती भी है, और क्या सुनेंगे? उसके गजब और जोश की आवाजें सुनेंगे। وَإِذَا أُلْقُوا مِنْهَا مَكَانًا ضَيِّقًا مُقَرَّنِينَ دَعَوْا هُنَالِكَ ثُبُورًا, और जब ये दस्त व पा बस्ता हाथ पांव बंधे उसमें एक तंग जगह में ठूंसे जाएंगे तो अपनी मौत को पुकारने लगेंगे, उस वक्त कहा जाएगा आज एक मौत को नहीं बहुत सी मौतों को पुकारो। ये किसका अंजाम होगा? कि जो शरीयत की पाबंदियां बर्दाश्त ना कर सके, उछल उछल के उसके खिलाफ तकरीरें करते थे और अल्लाह पर एतमाद भरोसा नहीं किया, अल्लाह इनको जालिम लगा, आज जहन्नम में जकड़े पड़े हैं हमेशा के लिए। कुल अज़ालिका खैरुन अम जन्नतुल खुल्दिल्लती वुअदल मुत्तकून, इनसे पूछो ये अंजाम अच्छा है या वो अबदी जन्नत जिसका वादा खुदा तरस परहेजगारों से किया गया, जो उनके अमल की जजा और उनके सफर की आखिरी मंजिल होगी, जिसमें उनकी हर ख्वाहिश पूरी होगी, जिसमें वो हमेशा हमेशा रहेंगे, जिसका अता करना आपके रब के जिम्मे एक वाजिबुल अदा वादा है। और वो दिन होगा जबकि आपका रब इन लोगों को भी घेर लाएगा और इनके माबूदों को भी बुला लेगा जिनको आज ये अल्लाह को छोड़ के पूज रहे हैं, फिर वो उनसे पूछेगा क्या तुमने मेरे इन बंदों को गुमराह किया था या खुद राह रास्ते से ही भटक गए थे। वो अर्ज करेंगे पाक है आपकी जात, हमारी तो ये मजाल ना थी कि आपके सिवा किसी को अपना मौला बनाए, मगर आपने इनको और इनके बाप दादा को खूब सामान्य जिंदगी दिया, हत्ता कि ये सबक भूल गए और शामत ज़दा होके रहे। यूं चुटला देंगे वो तुम्हारे माबूद तुम्हारी उन बातों को जो तुम आज कह रहे हो, फिर ना तुम अपनी शामत को टाल सकोगे ना कहीं से मदद पा सकोगे। और जो भी तुम में से जुल्म करने वाला होगा उसको हम सख्त अजाब का मजा चखाएंगे। वमा अरसलना क़ब्लक मिन अल-मुरसलीन इल्ला इन्नहुम लयाकुलून अत्ताम व यमशून फिल अस्वाक व जअलना बअदुकुम लिबअदिन फितना अतस्बिरून व काना रब्बुका बसीरा। और ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपसे पहले जो रसूल हमने भेजे वो सब भी खाना खाने वाले और बाजारों में चलने फिरने वाले लोग थे, तो फिर रसूल कैसे हो गए बताएं? रसूल क्या हमें रोकने आते हैं बाजारों से? क्या खाना खाने से रोकने आते हैं? नहीं, वो हमको तरीका सलीका सिखाने आते हैं कि बाजारों का क्या प्रोटोकॉल है, बाजारों का क्या तरीका होना चाहिए, कैसे कारोबार करो, ये सिखाने आते हैं। खाने से रोकने नहीं आते, क्या खाओ कितना खाओ ये बताने आते हैं कि कहीं दुनिया की बदभरे परहेजी तुमको बीमार ना कर दे, तो लिमिट्स बताने आते हैं, बेहतरीन तरीके से खाना खाने, बेहतरीन तरीके से बाजारों में कारोबार करने के तरीके सिखाने आते हैं। कदर करो उनकी। वजअलना बअदुकुम लिबअदिन फितना, दरअसल हमने तुम लोगों को एक दूसरे के लिए आजमाइश का जरिया बना दिया है, हकीकत है, मर्द औरत के लिए, औरत मर्द के लिए, खानदान वाले हमारे लिए, हम खानदान वालों के लिए, काफिर मोमिन के लिए, मोमिन काफिर के लिए, सब एक दूसरे के लिए आजमाइश है। मोहब्बतों की आजमाइशें हैं, रिश्तों की आजमाइशें हैं, और नफरतों की भी आजमाइशें हैं, अकीदे की भी आजमाइश है। अब क्या करना है? अतज़बिरून, क्या तुम सब्र करते हो? शौहर बीवी के लिए आजमाइश, बीवी शौहर के लिए, जी सब्र करते हैं, किस पर? अल्लाह के अहकाम पर, अल्लाह की इताअत पर, तो ठीक है। वकाना रब्बू का बसीरा, तुम्हारा रब सब कुछ देखता है, अल्लाह
हमें बेहतरीन हालत में देखे और हम इसके बारे में मोहतात रहे कि अल्लाह ताला हमें देख रहा है और हम बेहतरीन अमल कर लें। वाखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह।